Hello everyone, welcome to the online session of clinical examination for FCPS Cardiology 2020. My name is Dr. Haseeb Raza and I am working as Cardiac Electrophysiology Fellow at National Institute of Cardiovascular Diseases, Karachi. Today, the topic of discussion is coronary angiograms, their discussion and decision making. And for this discussion, we have Dr. Arsalan Masood. Dr. Arsalan Masood is working as Associate Professor of Cardiology and Director Cath Lab at Jinnah Hospital, Lahore. He is coronary and peripheral endovascular interventionist and having multiple research papers on his name. So let's meet Dr. Arsalan. Assalamu alaikum, Dr. Arsalan. Kaise hain aap? Assalamu alaikum, ji. Thank you, Dr. Haseeb. Thanks for giving me this opportunity to address everybody. Welcome all juniors, colleagues, and friends. I'm grateful to Dr. Haseeb for providing me this opportunity. He has been doing this tremendous job of getting everybody on this forum. They're arranging so beautiful academic activities. And I'm also thankful to Mrs. Hainoon for sponsoring these activities. So Dr. Haseeb, do we have enough audience right now? I cannot okay, see. So people are coming right now. I can see there are almost 77 participants. And meanwhile, I will request you to set your PowerPoint presentation. I will request our participants that you can put your questions in the question and answer panel. And I will take these questions after the after Dr. Arsalan completes his talk on the coronary angiograms. और हमेशा की तरह मेरी कोशिश होगी कि आपके जितने भी कन्फ्यूजन्स हैं, जितने भी सवाल हैं, मैं उन सब सवाल के जवाब डॉक्टर अरसलान से ले सकूँ. सो डॉक्टर अरसलान, वी हैव नाउ ऑलमोस्ट 90, बस 100 के करीब होने वाले हैं. सो आई थिंक वी शुड स्टार्ट. आई थिंक इट विल बी अ वेरी वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये हमेशा कन्फ्यूजन रहती है के खासतौर पे डिसीजन मेकिंग में, कि हमने आखिर टिल्ट किस तरफ करना है, कैबेज की तरफ जाना है या मल्टीवेसल पीसीआई की तरफ जाना है, या जो थर्ड ऑप्शन है कि मेडिकल मैनेजमेंट ही काफ़ी है. सो डॉक्टर अरसलान विल बी गोइंग टू डिस्कस ऑल दीस थिंग्स. सर, ओवर टू यू. जी जरूर. सो इफ द ऑडियंस इज लिसनिंग टू मी, आई वुड लाइक कि अगर बहुत जरूरी कोई चीज़ हो तो यू कैन ऑलवेज स्टॉप अस, यू कैन राइट इन द चैट पोर्शन के यहाँ पे रुकना चाहिए, कुछ डिस्कस करने की जरूरत है. लाइक कैंडिडेट्स नो द बेस्ट के जहाँ पे ज़्यादा कंसंट्रेट करने की जरूरत होती है. तो इट्स बीन 8-9 ईयर्स के हम लोग इस फेज से गुजर गए हैं एग्जाम की, तो अब थोड़ा सा एग्जामिनर मोड में इन चीज़ों को देखें. तो आई वुड लाइक कि आप एज कैंडिडेट्स जिन चीज़ों को समझें कि इन पर ज़्यादा कंसंट्रेट करने की जरूरत है, तो डू स्टॉप अस एंड वी वुड लाइक टू आंसर योर क्वेश्चंस इन बिटवीन एज वेल. डॉक्टर अरसलान, कैन यू प्लीज रेज योर वॉइस अ बिट. सो कैन यू हियर मी नाउ? जी जी, मच बेटर. काफी आवाज. हाँ, क्योंकि मुझे वो रिस्पांस आ रहा है कि सर अरसलान काइंडली अ बिट लाउडर. ओके, सो दोबारा देख लें अगर सबको आवाज आ रही है, इतना काफी और ऊंचा बोला जा सकता है. इतना इतना काफी है, इतना आई थिंक इट इज ऑप्टिमम. सो दोस हु डोंट नो मी, आई एम अरसलान सूद एंड वर्किंग एज एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ कार्डियोलॉजी एट अल अहमद मेडिकल कॉलेज एंड जिन्ना हॉस्पिटल. एंड टुडे वी विल बी डिस्कसिंग द कॉर्निंग एंजियोग्राम, दिस डिस्कशन एंड डिसीजन मेकिंग, स्पेशली इन रिगार्ड टू व्हाट कम्स इन योर लॉन्ग केसेस. CPSP examination. So, background, what do examiners expect when they show you an angiographic study? So, they are basically assessing two things. They are assessing you how you basically how you assess and comprehend the angiographic findings, and how do you plan a reasonable revascularization strategy. So, when you guys are going to come in practice and in these days as well, you can see that 70-80% of all your cardiovascular burden is related to ischemic heart disease, and every day you have to give decisions regarding revascularization strategies. So if fortunately or unfortunately you come across a long case of ischemic heart disease and the patient has already gone angiogram and the examiners do show you the CD, rest assured that they are going to assess you on these points. And if we feel like that this guy is not able to treat the patients adequately, it's very difficult that you are going to get through it, because it is going to be on one side your bread and butter,
in your career. On the other side, it's very important for patient safety as well, that you guys must be able to at least look at the CD, make a comprehensive report, and give a reasonable revascularization strategy. Because 80% of you are going to maybe, inshallah, start your private practices the very next day when you get your FCPS degree. So what are the learning objectives of today's session? This session is planned to be around 60 to 90 minutes. It can be shortened if you get bored. It can be prolonged if you ask me. So there is no fixed time limit at Dr. C. told me. So, jaise aap chahenge. Aaj hum kya kar rahe honge? First of all, we would like to make you recognize corneal angiographic views. Then you should be able to describe the location and characteristics of corneal lesions after this session. Should be able to make a concise statement regarding all the composite angiographic findings. And then you should be able to suggest a revascularization approach that is patient ke liye CABG better hai, angioplasty better hai, dono ho sakti hain, ifs and buts. And in the end, you should be able to defend your suggested approach. Aap jo bhi approach hai uske bare mein confident rahe. Just like aap, hum as examiner jab kisi candidate ko dekhte hain, तो कॉन्फिडेंस बहुत मैटर करता है कि कल को ये बंदा इंडिपेंडेंट अपनी क्लिनिक पे बैठ के जब कोई सीडी देखेगा पेशेंट को क्या राय देगा कि क्या करवाना चाहिए और उसको कैसे डिफेंड करें. सो यू गाइस मस्ट बी एबल टू डिफेंड योर अप्रोच. और आई विल लाइक के कोशिश तो की है कि ये सारे पॉइंट्स आप प्रैक्टिस करके जाएं आज. फर्स्ट ऑफ ऑल एंजियोग्राफिक व्यूज. एज वी ऑल नो द बेसिक कंपोनेंट्स ऑफ एंजियोग्राफी मशीन. नीचे की तरफ एक रेडिएशन सोर्स हुआ करता है. Can you guys see my mouse cursor? Yes, it is visible. Okay, you can change it to the laser pointer as well. Okay, so it's much visible. So this is the radiation source, and this one is the image intensifier that captures the images. In simple terms, we can say that this is your camera. This is the light source, and this is the camera. So all the angiographic views depend upon ki aapka camera kahan pe hai, in which direction you are looking at the heart. So this camera is can either be tilted cranially or caudally, and then it can be rotated sideways, right-sided and left-sided. So most of the angiographic views are made on, if you talk of REO and LEO projections, right anterior oblique, 30 to 40 degrees right anterior oblique, and similarly 30 to 40 degrees left anterior oblique. Rarely, very rarely, we go on to right angles 90 degrees, jo ki aaj hum isme discuss nahi karenge. We will stick ourselves to the commoner angulations, which are 30 to 40 degrees LAO, 30 to 40 degrees RO, likewise 30 to 40 degrees cranial and 30 to 40 degrees caudal. आज की प्रेजेंटेशन में यही एक स्लाइड आप बस याद करके जाएं तो काफी है. जो इसके बाद जाना चाहें तो चले जाएं, आधा काम यही है. सो याद रखें, क्या याद रखना है? सर्क एंड क्रक्स फॉलो द कैन. इससे क्या मुराद है मेरी? सर्क मीन्स सर्कमफ्लेक्स आर्टरी, क्रक्स मीन्स द क्रक्स ऑफ रेड कॉर्निया आर्टरी. क्रक्स होपफुली ज़्यादातर लोगों को पता होगा, नहीं भी पता बता देते हैं. क्रक्स इज द पोर्शन जहाँ पे पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी एंड पोस्टीरियर लेफ्ट वेंट्रिकल ब्रांच ये मिलती हैं. ये वाली जगह द जॉइनिंग ऑफ दिस PDA एंड PLV, इसको क्रक्स बोला जाता है. सो द सर्कमफ्लेक्स और क्रक्स ये हमेशा कैमरा को फॉलो करती हैं या इमेज इंटेंसिफायर को फॉलो करती हैं. ये कैसे होता है अभी हम आगे बात करें. सो बाई कैम वी मीन इमेज इंटेंसिफायर, सर्क एंड क्रक्स. अभी आगे हम देखेंगे इस कॉन्सेप्ट को. अगर आप याद रखें तो एंजियोग्राफिक व्यूज आप एंगल्स पढ़े बगैर ही डिटरमिन कर सकते हैं कि एग्जामिनर ने जो व्यू लगाया है या जो टोक्स में ईवन आया हुआ है व्यू, ये कौन सा व्यू है. कुछ ना कुछ आइडिया जरूर हो सकता है. आई होप मेरी आवाज काफी आ रही है. वॉल्यूम ठीक है डॉक्टर सी? जी सर, वॉल्यूम ठीक है, बट इट विल बी मोर बेटर अगर थोड़ा सा मजीद लाउड हो जाए तो. ओके फाइन. सो व्हेन वी टॉक ऑफ लेफ्ट सिस्टम, लेफ्ट कॉर्निया सिस्टम, ये यूजली फर्स्ट व्यू इज दिस AP caudal व्यू. बाय AP मीन्स एंट्रोपोस्टीरियर एंड caudal. इसका क्या मतलब है कि जो कैमरा है वो नीचे फुट की तरफ है, फुट एंडेड है, राइटवर्ड और राइट लेफ्टवर्ड टिल्टेड नहीं है. सो इट इज स्ट्रेट इन द हॉरिजॉन्टल एक्सिस बट टुवर्ड्स द फुट, एंटीरियर पोस्टीरियर caudal. सो जैसे कि हमने बात किया था कि सर्कमफ्लेक्स इज गोइंग टू फॉलो योर कैम. सो हियर इज योर कैम, कैमरा, इमेज इंटेंसिफायर, ये बिल्कुल नीचे है पेशेंट के फुट की तरफ. सर्कमफ्लेक्स भी बिल्कुल सीधी फुट की तरफ जाती है, आपको नजर आएगी ऐसे, एटलीस्ट द प्रॉक्सिमल एंड मिडल पोर्शन ऑफ सर्कमफ्लेक्स. डिस्टल सर्कमफ्लेक्स की हम बात नहीं करेंगे.
So most of your circumflex will be straight down, AP caudal. आपका कैमरा भी फुट की तरफ है, सर्कमफ्लेक्स भी फुट की तरफ जाती है. सो इस पिक्चर को देखें, सर्कमफ्लेक्स बिल्कुल सीधी हो, फुट की तरफ जा रही हो, यू कैन से दिस इज जस्ट प्लेन कॉडल व्यू, एपी कॉडल व्यू. नेक्स्ट वन, अगर इसी कैमरा को थोड़ा सा राइट पे टिल्ट कर दें, नाउ वी आर टॉकिंग ऑफ राइट एंड लेफ्ट विद रिस्पेक्ट टू द पेशेंट, नॉट टू आवर सेल्फ. हमारा राइट लेफ्ट नहीं, पेशेंट के राइट लेफ्ट की बात है. सो पेशेंट के राइट की तरफ आर ए ओ चले जाएँ तो यही सर्कमफ्लेक्स थोड़ी सी राइट पे चली जाती है. इफ़ यू कंपेयर दिस पिक्चर विद दिस प्रीवियस वन, इसमें देखें सर्कमफ्लेक्स कैसी थी, और बहुत ज़्यादा ऑब्वियस तो नहीं लेकिन थोड़ी सी इस तरफ टिल्ट हो गई. और इसका फ़ायदा क्या हुआ, आप इसको कंपेयर करें, ये सर्कमफ्लेक्स की ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांच है, कोई थर्ड या फोर्थ, वन टू थ्री फोर्थ, फोर्थ मार्जिनल ब्रांच ऐसे जा रही है आगे, और ये थोड़ी सी जंबल अप नज़र आ रही है. जब आप कैमरा घुमा के इसको आर ए ओ पे ले आते हैं तो ये ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांचेस काफ़ी ओपन अप हो जाती हैं. So these RAO caudal angulations are meant to clarify mid to distal obtuse marginal lesions. बाकी इन दोनों भी views में आपको क्या अच्छा नज़र आता है, left main all of it starting from the ostium, then the left main trunk, then its bifurcation into LAD circumflex. You can have a very good look at proximal LAD, you can have beautiful look at proximal circumflex. अभी ये हम divisions की भी बात करेंगे, how to divide the arteries into proximal, distal and middle mid segments. So you can have a very good view at the proximal and mid segment of circumflex artery and its branches, proximal LAD or left main, aur isko rightward tilt kar dein, obtuse marginal zyada achhi nazar aayegi. Acha ab isi camera ko dusri ki taraf hum chale jate hain, left side pe thoda sa tilt kar dein LAO. Isme kya hoga, kyunki ab ye camera left ki taraf chala gaya, circumflex bhi left ki taraf drag hogi, jis taraf camera jayega usi taraf circumflex drag hogi. Jab circumflex left ki taraf drag hoti hai तो ये इस पर्टिकुलर एंजियोग्राफिक रिकॉर्डिंग में इतना अच्छा नहीं नज़र आ रहा. आगे हम देखेंगे लेफ्ट मेन की बाइफर्केशन बड़ी अच्छी नज़र आती है. सो दिस इज़ अ वेरी गुड, यू कैन से द बेस्ट व्यू टू लुक एट लेफ्ट मेन बाइफर्केशन, जिसमें आप लेफ्ट मेन बाइफर्केशन रिवर्सलाइजेशन स्ट्रेटजीज को डिसीजन कर सकते हैं. प्रॉक्सिमल एलईडी और सर्कमफ्लेक्स अच्छी नज़र आ रही है. इसके अलावा और इसमें क्या अच्छा नज़र आएगा, अगर किसी पेशेंट की सर्कमफ्लेक्स डोमिनेंट है तो डोमिनेंट सर्कमफ्लेक्स गोज लाइक दिस, जो कि इस पेशेंट की नहीं है. अगर होती तो इस तरफ जा रही होती, वो जो आगे की तरफ जा रही सर्कमफ्लेक्स है वो इस एलियो कॉडल व्यू में बड़ी अच्छी खूबसूरत नज़र आ जाती है. अब इस पेशेंट की नहीं है, जिस पेशेंट की होगी आपको अच्छी नज़र आएगी. सो अगेन व्हेन द कैमरा गोज टुवर्ड्स द फुट, यू गेट डाउनवर्ड फेसिंग सर्कमफ्लेक्स आर्टरी इन द मिडल. व्हेन द कैमरा इज little bit tilted towards the right, circumflex goes towards right and your obtuse marginal branches get more clearer. And when the camera goes towards the left, your circumflex follows it and goes towards left, and now the bifurcation of left main is quite clear and the distal portion of circumflex can also be visualized. So har view mein to aapka target ek segments hote hain coronary arteries ke, jo ki aapko thoda sa yaad rakhne ki zarurat hai, practice karne ki zarurat hai. Ye exam mein aksar pucha jata hai ki bhai ye lesion is jagah aa raha hai artery ke, to aap kaun se views mein visit dekhna chahiye. So these three views are related to circumflex, left main and proximal LAD. Ab hum cranial views ki taraf jaate hain left system mein. Jab camera cranial chala, you Dr. Sun, sorry for interruption. I thought ki main saath hi isse related baat hai to abhi question kar leta hu. Dr. Sayed Waqar Ahmed hai hamare saath and he is asking, sir, in comparison to AP caudal, it's easier to tell whether the other view is RAO caudal or not. However, is there any other way of telling that it is RAO caudal if it is the first view shown? At times it gets really difficult. आगे एक दो मैं views दिखाऊंगा, recordings हम देखेंगे जिसमें वाकई मुश्किल हो जाता है. थोड़ा सा spine से आप अंदाजा लगा सकते हैं, अगर आपको spine नजर आ रहा हो कि middle में नजर आ रहा है या एक side पे tilted नजर आ रहा है spine, उसे अंदाजा लगा सकते हैं. वरना heart की आपकी orientation पे depend करता है. At times आपका AP caudal और RAO caudal, अगर आपको एंगुलेशन शो नहीं हुई तो यू मे गेट कंफ्यूज, लेकिन रेस्ट शोर इसकी वजह से कोई भी आपको डिसक्रेडिट कभी नहीं करेगा, क्योंकि एवरीबॉडी नोज, कोई प्रोफेसर भी बैठे होंगे तो एनीबॉडी कैन गेट कंफ्यूज विद दिस, कि ये एपी कॉडल है या आरए कॉडल है. और एंड इट्स नो बिग डील, आपको ये पता होना चाहिए कि आपको क्या सेगमेंट क्लियर करना है और उसके लिए क्या करने की ज़रूरत है. आरएओ पे जाएंगे तो क्या क्लियर होगा, एलएओ पे जाके क्या क्लियर होगा, इट डजंट मेक प्रैक्टिकली एनी डिफरेंस. ओके, एट टाइम्स आई एग्री, इट इज, यू कैन कंटिन्यू सर. So when the camera goes cranially towards the head, अब कैमरा क्योंकि हेड की तरफ गया है तो क्या होगा, सर्कमफ्लेक्स को अपनी तरफ ड्रैग करेगा. सो नाउ द सर्कमफ्लेक्स इज जंबल्ड अप टुवर्ड्स द हेड, ऊपर चलेगी.
एंड रिमेंबर सर्कमफ्लेक्स और एलईडी की आपस में दुश्मनी होती है. जब भी सर्कमफ्लेक्स ऊपर जाती है एलईडी नीचे को आने की कोशिश करती है, वाइस वर्सा सर्कमफ्लेक्स डाउनवर्ड जाए एलईडी ऊपर जाती है. अगर सर्कमफ्लेक्स को आप लेफ्ट की तरफ लेके जाएं एलईडी उल्टी साइड सिंपल मूव करती है राइटवर्ड एंड वाइस वर्सा. अब आप देख रहे हैं क्रेन एपी क्रेनियल बिल्कुल हेड की तरफ कैमरा है तो आपकी सर्कमफ्लेक्स बिल्कुल दरमियान में ऊपर इकट्ठी होगी, एलईडी से ऑपोजिट बिल्कुल नीचे जाएगी. सो इस व्यू में एलईडी का प्रॉक्सिमल सेगमेंट और मिडल सेगमेंट आपको मिडल ऑफ द स्क्रीन पे नजर आएगा. डिस्टल सेगमेंट कुछ पेशेंट्स में बिल्कुल ऐसे नीचे ड्रैग करता है, कुछ में थोड़े लेफ्ट पे चला जाता है. एटलीस्ट योर प्रॉक्सिमल एंड मिडल एलईडीज आर ब्यूटीफुली डिस्प्लेड इन दिस एपिक्रेनियल व्यू. यू कैन हैव अ वेरी गुड लुक एट द ब्रांचेज ऑफ एलईडी. इस राइट साइड पे सेप्टल ब्रांचेज निकलती हैं, लेफ्ट साइड पे डायगनल ब्रांचेज निकलती हैं और डायगनल्स के ऑस्टियल लिगेंड्स को भी आप अच्छा क्लैरिफाई कर सकते हैं. इसी तरह एलईडी प्रॉक्सिमल और एलईडी मिड की इंटरवेंशंस के लिए एपिक्रेनियल व्यू बड़ा अच्छा व्यू है. एट टाइम्स कुछ पेशेंट्स में सर्कमफ्लेक्स प्रॉक्सिमल एलईडी को शेडो कर देती है. तो इन दोज केसेस दिस व्यू इज नॉट गुड फॉर इंटरवीनिंग इन प्रॉक्सिमल एलईडी या प्रॉक्सिमल एलईडी का लिगेंड क्लियर करने के लिए. अगर सर्कमफ्लेक्स ओवरलैप आ रही है देन यू हैव टू स्विच टू द अर्लियर कॉडल व्यूज. कॉडल व्यूज प्रॉक्सिमल एलईडी बड़ी अच्छी दिखाते हैं, ऑस्टियल एंड प्रॉक्सिमल एलईडी. सो इट वेरीज पेशेंट टू पेशेंट. एपिक्रेनियल व्यूज मे शो प्रॉक्सिमल एलईडी वेरी वेल, इट मे नो शो प्रॉक्सिमल एलईडी वेरी वेल. एट लीस्ट इट शोज द मिडल एलईडी एंड होल ऑफ द डिस्प्ले एलईडी वेरी वेल इन द मिडल ऑफ द स्क्रीन. सो दिस वॉज एपिक्रेनियल. अगर अब आप इस कैमरे को राइट और लेफ्ट टिल्ट करेंगे तो क्या होगा, लेट्स सी. कैमरा इज टिल्टेड टुवर्ड्स राइट. अब कैमरा राइट की तरफ गया है, अगेन सर्कमफ्लेक्स इज गोइंग टू गेट ड्रैग टुवर्ड्स राइट. इससे इस वाली पिक्चर को आप कंपेयर करें, सर्कमफ्लेक्स थोड़ी सी राइट पे चली गई है और एलईडी को क्या होगा, ऑपोजिट मूव करेगी. सो एलईडी इज गोइंग टू मूव टुवर्ड्स लेफ्ट. सो सर्कमफ्लेक्स हैज मूव टुवर्ड्स द कैमरा राइट साइड, एलईडी हैज गॉन टुवर्ड्स द लेफ्ट साइड. इफ यू कंपेयर, यहाँ पे एलईडी काफ़ी हद तक स्क्रीन के मिडल में थी, यहाँ एलईडी लेफ्ट की तरफ चली गई. सो प्रैक्टिकली दिस व्यू इज कि इस व्यू की सिग्निफिकेंस क्या है. दिस व्यू इज अगेन यूज टू विजुलाइज एलईडी एंड डू इंटरवेंशन ऑफ मिड एंड डिस्टल एलईडी. उसी तरफ जाएं, अगर ये कैमरा आप लेफ्ट की तरफ ले जाते हैं एलईओ के लिए लेफ्ट, अगेन क्योंकि कैमरा लेफ्ट की तरफ गया सर्कमफ्लेक्स लेफ्ट की तरफ एंड अपवर्ड्स ड्रैग हो जाएगा. सो सर्कमफ्लेक्स इज कंटिन्यूसली फॉलोइंग दिस कैमरा वेयर एवर इट गोज. अब क्योंकि सर्कमफ्लेक्स लेफ्ट की तरफ आई है तो एलईडी इज गोइंग टू ड्रिफ्ट टुवर्ड्स द ऑपोजिट साइड एंड दैट इज द राइट साइड. इफ यू कंपेयर दिस एलईडी विद दिस पोजीशन तो डेफिनेटली दिस एलईडी हैज नाउ शिफ्टेड टुवर्ड्स राइट. अब ये व्यू कहाँ यूज होता है, जब एलईडी राइट की तरफ ड्रिफ्ट करती है तो एलईडी की बाइफर्केशन बड़ी अच्छी क्लियर हो जाती है. हियर यू कैन सी कि इधर स्टीनोसिस है टाइट, एलईडी का भी स्टीनोसिस है और जो डायगोनल ब्रांच बड़ी सी निकल रही है इसकी भी ऑस्टियल स्टीनोसिस है. यहाँ पे ये बाइफर्केशन एंगल बड़ा वाइड आपको नजर आ रहा है जो कि इसमें किसी हद तक कम था और इस वाली में और कम था. सो अगर आपने इस बाइफर्केशन को स्टेंटिंग प्लान करनी हो तो दिस इज नॉट अ वेरी गुड व्यू, दिस इज एन एडिक्वेट व्यू एंड इट दिस कैन बी वेरी वेल व्यू. खास तौर पे अगर आपने स्टेंट प्लेस करना हो इस डायगनल की ऑस्टियम पे तो ये एलियो क्रेनियल आपको बड़ा अच्छा था. कभी कभी इस तरह के एपिक्रेनियल व्यूज में डायगनल का ऑस्टियम इज हिडन बिहाइंड द एलईडी, देन इफ यू गो ऑन टू एलियो क्रेनियल दिस बाइफर्केशन इज ब्यूटीफुली ओपन्ड अप. इसके अलावा इस व्यू के याद रखें दो चीज़ें और इम्पॉर्टेंट. दिस इज वन ऑफ द व्यूज दैट शोज द लेफ्ट मेन ऑस्टियम वेरी वेल. तो अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि विच इज़ द बेस्ट व्यू टू लुक एट लेफ्ट मेन ऑस्टियम, यू कैन से एलियो क्रेनियल और प्लेन एलियो एज वेल. लेफ्ट मेन ट्रंक और लेफ्ट मेन बाइफर्केशन के लिए कॉडल व्यूज अच्छे हैं जिसमें स्पाइडर व्यू यानी एलियो क्रेनियल का जिक्र किया जाता है, लेकिन एलईडी ऑस्टियम के लिए बेस्ट व्यू इज योर एलियो क्रेनियल. सो एलियो क्रेनियल की दो इंपॉर्टेंस हमने अभी तक बात कर ली, एक तो एलईडी डायगनल की बाइफर्केशन बड़ी अच्छी दिखाता है, सेकेंड इज लेफ्ट मेन ऑस्टियम बड़ी अच्छी दिखाता है. थर्ड, जिन पेशेंट्स में सर्कमफ्लेक्स डोमिनेंट होती है उनमें डिस्टल पोर्शन ऑफ सर्कमफ्लेक्स बड़ा अच्छा नजर आता है. इस पेशेंट की डोमिनेंट नहीं है, हम आगे किसी पेशेंट की देखेंगे डेफिनेटली जिसमें डोमिनेंट सर्कमफ्लेक्स होगी तो सर्कमफ्लेक्स की आगे जाके बाइफर्केशन बड़ी क्लियर नजर आती है लेफ्ट पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी में एंड लेफ्ट पोस्टीरियर वेंट्रिकुलर ब्रांच. तो द थर्ड थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिगार्डिंग एलियो क्रेनियल, इट इज अ वेरी गुड व्यू टू ओपन अप एलईडी एंड डायगनल बाइफर्केशन, इट इज अ वेरी गुड व्यू फॉर लेफ्ट मेन ऑस्टियम
and then it is a very good view to look at circumflex distal. ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि ये सर्कमफ्लेक्स डोमिनेंट है या नहीं डोमिनेंट, कैंडिडेट्स कंफ्यूज होते हैं, कुछ क्लियर मैसेज नज़र नहीं आ रहा होता. ये जो व्यूज़ हैं कॉर्डल जो हमने देखे थे, इसमें कुछ एग्जामिनर पूछ लेते हैं सर्कमफ्लेक्स डोमिनेंट है या नहीं है. अगर आप बड़े क्लियर कट हैं कि बड़ी सीट आपको सर्कमफ्लेक्स आगे जाती नज़र आ रही है, तो आप कह सकते हैं इट मे बी डोमिनेंट. लेकिन डेफिनेट आपसे पूछा जाए कि डेफिनेटिव अपनी आप राय दें, तो यू हैव टू टेल द एग्जामिनर दैट आई वुड लाइक टू हैव LAO cranial projection like this one. So this is the one view जो आपका decide करता है कि circumflex dominant है या नहीं LAO cranial projection. By this I'm going to move towards right coronary artery. अगर कोई बहुत कुछ important बात है anybody wants to interrupt us, so you are most welcome. Left system की angulation की हमने बात कर ली है. So you can continue please. Okay. So let's move on to right coronary artery. Right coronary artery के views. So this is the workhorse or the basic view of right coronary artery, जो कि एंजियोग्राम आप सब करते हैं तो आपको पता है engagements करते हैं आप LAO plane angulation में. Left system भी LAO में engage होता है और right coronary artery भी LAO में engage किया जाता है. तो जब right coronary artery engage हो जाती है, उसी में आप वहीं के वहीं जो projection लेते हैं LAO plane, ना cranial, ना caudal plane, LAO 30 और LAO 40. इस तरह की RCA नज़र आती है. RCA का C याद रखें, राइट कॉर्नियल आर्टरी आपको सी की तरह नज़र आती है, ए ब्यूटीफुल सी. सो इस सी में आपको क्या क्या अच्छा नज़र आता है? राइट कॉर्नियल आर्टरी का ऑस्कियम, प्रॉक्सिमल राइट कॉर्नियल आर्टरी, मिडल राइट कॉर्नियल आर्टरी, डिस्टल राइट कॉर्नियल आर्टरी. डिस्टल मोस्ट एट टाइम्स अच्छी नहीं नज़र आती, ये बाइफर्केशन अच्छी नहीं नज़र आती. अब शुरू में मैंने आपको स्लाइड दिखाई थी जिसमें मैंने आपको बोला था कि याद रखें सर्क एंड क्रक्स फॉलो द कैमरा. अब क्रक्स, दिस इज द क्रक्स वेयर राइट कॉर्नियल आर्टरी डिवाइड्स इनटू पोस्टीरियर डिसेंडिंग एंड PLV. This crux is going to follow this camera. So इस basic projection के बाद LAO के बाद second most common projection ली जाती है LAO cranial. Cranial में इस camera का थोड़ा सा head wise tilt कर दिया जाता है like 25-30 degrees. जब आप इसको cranially move करते हो तो ये crux थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है और इसकी branches बड़ी अच्छी नज़र आती है. RCA कि जो बाइफर्केशन है वो बड़ी अच्छी नज़र आ रही थी, PDA एंड PLV ब्रांचेस. इसका थोड़ा सा एक डाउनसाइड क्या होता है कि आपकी जो प्रॉक्सिमल और मिडल RCA है थोड़ी जंबल्ड अप हो जाती है. तो दिस व्यू इज नॉट एक्सीलेंट टू गो हेड विद एनी डिसीजन मेकिंग इंटरवेंशन ऑफ राइट कॉर्नरी द प्रॉक्सिमल एंड मिडल राइट कॉर्नरी आर्टरी, बट इट इज़ एन एक्सीलेंट व्यू टू लुक एट और इंटरवीन डिस्टल राइट कॉर्नरी आर्टरी. सो आपने क्रक्स को ओपन करने के लिए थोड़ा सा इसको उठा दिया. आगे आप एक और एंगल देखें, यहाँ पे क्या किया गया है, इस कैमरा को और ऊपर ले गए हेड की तरफ. अब क्योंकि ये बिल्कुल क्रेनियल पे चला गया है, ये क्रक्स को और ड्रैग कर देगा ऊपर अपनी तरफ, तो ये RCA की बाइफर्केशन मजीद भी ओपन. सॉरी डॉक्टर सलान, कैन यू रिपीट, कैन यू गो बैक 1 to 2 minutes? ओके. सो जल्दी से मैं दोबारा बता दूं, हमने स्टार्ट किया था कि द वर्क हॉर्स और द मोस्ट कॉमन व्यू ऑफ राइट कॉर्नियल आर्टरी इज दिस LAO प्रोजेक्शन, जिसमें कैमरा इज टुवर्ड्स द लेफ्ट और RCA आपको एक सी की तरह नज़र आती है, जिसमें आप प्रॉक्सिमल मिड और डिस्टल RCA को बड़ा अच्छा देख सकते हैं, लेकिन एट टाइम्स RCA की बाइफर्केशन अच्छी नहीं नज़र आती. इफ़ यू वॉन्ट टू क्लियर अप दिस बाइफर्केशन एंड डिस्टल PDA एंड डिस्टल PLV, थोड़ा कैमरा आप अपर टिल्ट करेंगे. जब कैमरा अपर टिल्ट होगा, ये क्रक्स भी अपर टिल्ट होगा और क्रक्स की जो आगे दोनों डिवीजंस हैं वो बड़ी अच्छी नज़र आने लगी. दिस वे यू कैन हैव अ ब्यूटीफुल लुक एट होल ऑफ द पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी, होल ऑफ द PLV, जो कि रेगुलर LAO व्यू में अक्सर ओवरलैप हो जाती हैं जंबल्ड अप. अगर कुछ पेशेंट्स में मजीद इनको क्लियर करने की ज़रूरत हो, यू कैन गो ओवर टू मजीद इस कैमरा को ऊपर की तरफ रोटेट करें, बिल्कुल हेड की तरफ ले जाएं. जब आप इसको बिल्कुल हेड की तरफ ले जाएंगे तो ये क्रक्स और ओपन अप हो जाएगा और PDA और PLV आर्टरीज मजीद बेहतर आपको नजर आने लगे. इसके बाद राइट कॉर्नियल आर्टरी का एक इंपॉर्टेंट प्रोजेक्शन रह जाता है जो कि इससे ऑपोजिट है. दिस वाज द LAO प्रोजेक्शन एंड नाउ सॉरी दिस इज द RAO प्रोजेक्शन. अब रिमेंबर, कैमरा आपका राइट की तरफ आया है तो क्रक्स भी राइट की तरफ खींचा चला जाएगा. जब क्रक्स आपका यहाँ कहीं था क्रक्स और वो जंबल्ड अप होके RCA के पीछे छुप गया. इस व्यू का मकसद क्या है? RCA का मिडल वाला जो स्ट्रेट वाला पोर्शन है इसको क्लियर करना. Whenever you have a lien in this straight portion of RCA and you want to have another look or you want to clarify this segment of RCA, RAO is the excellent view.
जब आर ओ व्यू आप लेते हो तो ये स्ट्रेटिश पोर्शन ऑफ आर सी ए बड़ा अच्छा क्लियर हो जाता है। उसकी दूसरी इंपॉर्टेंस, कुछ पेशेंट्स में राइट कॉर्नियल आर्टरी की बड़ी सिग्निफिकेंट बड़ी बड़ी मार्जिनल या राइट वेंट्रिकुलर ब्रांचेस होती हैं जो कुछ इस तरह से निकल रही, इस तरफ से। जब आप इस तरह का व्यू लेते हो तो आपको मार्जिनल ब्रांचेज बड़ी क्लियर इस तरह निकलती ही नजर आती हैं आर सी ए से, राइट वर्ड जा रही है, क्योंकि आर सी ए के इस तरफ राइट वेंट्रिकल है और इस तरफ लेफ्ट राइट एट्रियम। राइट कॉर्नियल आर्टरी रन्स इन राइट एट्रियो वेंट्रिकुलर ग्रूव, सो अबव दिस आर्टरी इज राइट एट्रियम एंड बिलो दिस आर्टरी इज राइट वेंट्रिकल। सो व्हाटएवर वेसल फॉलोज दिस कोर्स इट हैज टू बी राइट वेंट्रिकुलर ब्रांच और यू कैन से मार्जिनल ब्रांच। सो दिस आरईओ प्रोजेक्शन इज वेरी गुड फॉर दिस स्ट्रेट पोर्शन ऑफ आरसीए एंड फॉर डिस्टल पोर्शन ऑफ आरसीए यू कैन हैव एलईओ क्रेनियल और एपी क्रेनियल जहां पे क्रक्स ऊपर खींच लेती है। बाकी रूटीन व्यू आरसीए का ये वाला है जिसमें आरसीए सी की तरह नजर। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द कॉर्नी सेगमेंट्स ब्रीफ सा। ये एग्जाम में अक्सर हो जाता है कि आप पिन पॉइंट करते हैं कि सर यहाँ पे लियन है, टाइट लियन है, एलईडी का पोर्ट प्रॉक्सिमल है, मिड है, डिस्टल है। थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है, एग्जामिनर आपसे पूछते हैं कि ये प्रॉक्सिमल है या मिड है या डिस्टल है, तो इसकी डिवीजन कैसे की जाती है। जल्दी से इसकी बात कर लें। लेफ्ट मेन इज वेरी इजी। लेफ्ट मेन जहाँ से एओर्टा से अराइज होती है, दिस कॉल्ड लेफ्ट मेन ऑस्टियम। देन इज द बॉडी ऑफ लेफ्ट मेन, ऑल्सो कॉल्ड द ट्रंक ऑफ लेफ्ट मेन, एंड देन दिस लेफ्ट मेन यूजली बाइफर्केट्स इनटू लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग एंड सर्कमफ्लेक्स। इन सम केसेस वी हैव अ थर्ड आर्टरी व्हिच इज कॉल्ड रेमस इंटरमीडियस। सो लेफ्ट मेन का तो सिंपल है सेगमेंट्स। लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग भी यूजली आप लोगों को पता है कि लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग राइट साइड पे सेप्टल ब्रांचेस देती है। एंड फर्स्ट बिग सेप्टल परफोरेटर से पहले पहले का जो पोर्शन है जो रेड नजर आ रहा है, दिस इज कॉल्ड प्रॉक्सिमल एलईडी। डायगनल के साथ आप एलईडी की कोई भी डिवीजन नहीं करते हो, फर्स्ट डायगनल सेकेंड डायगनल के रिलेशन से प्रॉक्सिमल मिड डिस्टल बिल्कुल डिवाइड नहीं किया जाता। एलईडी का एक ही लैंडमार्क है, वो है फर्स्ट सेप्टल परफोरेटर। स्टार्टिंग फ्रॉम द ऑस्टिंग अप टू फर्स्ट सेप्टल परफोरेटर इज कॉल्ड प्रॉक्सिमल एलईडी। बाकी अब जो आपकी एलईडी रह गई है, मिड और डिस्टल में डिवाइड करना एक आर्बिट्रेरी चीज़ है, कोई क्लियर कट लैंडमार्क नहीं है। यूजली इसको टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर दिया जाता है, जितनी एलईडी बची है उसको आप हाफ में डिवाइड कर दें। मिडल वाला पोर्शन इज मिड सेगमेंट एंड रेस्ट इज योर डिस्टल सेगमेंट, और बिल्कुल एंड पे जाके इज कॉल्ड एपिकल सेगमेंट। सर्कमफ्लेक्स की बात करें, सर्कमफ्लेक्स का देखें कुछ पोर्शन होता है जो स्ट्रेट नीचे आ रहा हो, उसके बाद सर्कमफ्लेक्स कंटिन्यू करे तो वो इस तरफ को कंटिन्यू करेगा अगर डोमिनेंट हो, इस तरफ को इसकी ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांचेस है। तो ये जो स्ट्रेटिश पोर्शन ऑफ सर्कमफ्लेक्स है जो कोई यूजुअल कॉर्नियल व्यूज में नजर आता है, यू सिंपली हैव टू डिवाइड इट इनटू टू आर्बिट्रेरीली इक्वल सेगमेंट। ऊपर वाला सेगमेंट इज द प्रॉक्सिमल वन एंड द लोअर वन इज मिडल वन। डिस्टल सर्कमफ्लेक्स ये स्ट्रेट पोर्शन के बाद होगी अगर आ रही होगी, और वो इस तरह जाएगी इस तरह, जो कि इस पिक्चर में नहीं नजर आ रही। तो सर्कमफ्लेक्स का जो स्ट्रेट पोर्शन है उसको आप दो में डिवाइड कर दें। ऑस्टियम से दरमियान तक प्रॉक्सिमल सर्कमफ्लेक्स होगी, दरमियान से जहाँ पे ये स्ट्रेटिश खत्म हो रहा है पोर्शन वो मिडल सेगमेंट होगा, उसके बाद सर्कमफ्लेक्स विल आइदर कंटिन्यू एज ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांच इस तरफ को, या अगर सर्कमफ्लेक्स डोमिनेंट है या बड़ी है तो कंटिन्यू करेगी इस तरफ को। रिमेंबर सर्कमफ्लेक्स आर्टरी रन्स इन लेफ्ट एट्रियो वेंट्रिकुलर ग्रूव, एंड लेफ्ट एट्रियो वेंट्रिकुलर ग्रूव की एनाटॉमी ही यही है कि वो यहाँ से आके इस तरफ को जाएगी। अगर जाएगी तो सर्कमफ्लेक्स से लेफ्ट जाती हुई जो भी आपको ब्रांचेस नजर आएंगी वो ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांचेस हैं, सर्कमफ्लेक्स खुद से इस तरफ कभी भी नहीं जाएगी। सर्कमफ्लेक्स कंटिन्यू करेगी तो वो स्ट्रेट नीचे आके राइट की तरफ मूव करेगी। लेट्स मूव ऑन टू राइट कॉर्नियल आर्टरी। राइट कॉर्नियल आर्टरी अगेन, राइट कॉर्नियल आर्टरी का शुरू में एक हॉरिजॉन्टल सेगमेंट है, उसके बाद एक वर्टिकल सेगमेंट है, उसके बाद ये टर्न ले जाती है टुवर्ड्स लेफ्ट। सो इसको हम उल्टा डिवाइड कर लेते हैं। ये जो स्ट्रेटिश पोर्शन है जहाँ पे ख़त्म हो रहा है, यहाँ से डिस्टल राइट कॉर्नियल आर्टरी स्टार्ट, यहाँ से यहाँ तक सारी डिस्टल राइट कॉर्नियल आर्टरी है अप टू इट्स बाइफर्केशन। इस बाइफर्केशन के बाद नीचे वाली ब्रांच इज पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी एंड द अपर वन इज पोस्टीरियर लेफ्ट वेंट्रिकुलर ब्रांच। इससे आप पीछे आ जाएं तो बाकी आपकी राइट कॉर्नियल आर्टरी जितनी बची है इसको आप अगेन टू में डिवाइड कर लें। ऊपर वाला पोर्शन इज द प्रॉक्सिमल राइट कॉर्नियल आर्टरी एंड द रेस्ट ऑफ द सेगमेंट इज मिडल राइट कॉर्नियल आर्टरी। आई होप इट इज वेरी क्लियर। फिर भी अगर आप कुछ रुकना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, इधर यू आर वेलकम। डॉक्टर, डू यू हैव एनी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रिगार्डिंग दिस? I think I will try to take the questions at the end. लेकिन मुझे अभी ऐसा फील हुआ कि थोड़ी सी डिस्टॉर्शन हुई है। वो जो बाइफर्केशन से आपने बात बतानी शुरू की थी, अगर आप वहाँ से दोबारा बता सकें।
ओके सो राइट कॉर्नियल आर्टरी के सेगमेंट्स की हम बात कर रहे थे. इसके सेगमेंट्स को याद रखने के लिए आप देखें कि राइट कॉर्नियल आर्टरी का सबसे निचला जो हॉरिजॉन्टल सेगमेंट है, दिस इज द डिस्टल सेगमेंट. सिंपल, इट स्टार्ट्स वेयर द हॉरिजॉन्टल सेगमेंट स्टार्ट्स एंड इट एंड्स वेयर द राइट कॉर्नियल आर्टरी फाइनली डिवाइड्स इनटू टू. द लोअर वन इज पोस्टीरियर डिसेंडिंग आर्टरी एंड द अपर वन इज पोस्टीरियर लेफ्ट वेंट्रिकुलर ब्रांच. उससे पीछे जो अपर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सेगमेंट है, इसको आप दो में डिवाइड कर दें. अपर वन इज प्रॉक्सिमल राइट कॉर्नियल आर्टरी एंड द मिडिल वन इज मिडिल राइट कॉर्नियल आर्टरी. इसमें दो इंपॉर्टेंट और ब्रांचेस हैं जो कि कंफ्यूज करती है कैंडिडेट्स को. ये शुरू में एक ब्रांच निकलती है जो कि ऊपर की तरफ मूव करती है, दिस कॉल्ड द कॉनस ब्रांच. यहाँ बाइफिकेशन या क्रक्स वाली जगह से एक छोटी ब्रांच निकला करती है जो ऊपर की तरफ जाती है, दिस इज कॉल्ड द एवी नोडल ब्रांच. ये अक्सर देखा है कि कुछ कहीं ऐसा पेशेंट जो आपको इस्केमिक आर्टरी जिसका इन्फेक्शन का मिला है, जिसमें ब्लॉक्स चल रहे हैं और डिस्कशन हो रही है कि कल्प्रिट आर्टरी कौन सी है, कल्प्रिट वेसल कौन सी है, तो एग्जामिनर्स कभी कभी पूछते हैं कि ये एवी नोड की सप्लाई कहाँ से जाती है. तो रिमेंबर, एवी नोड की वैसे भी एनाटॉमिकल पोजिशन इधर करके ही होती है, लोअर पोर्शन ऑफ इंटरएट्रिकल सेप्टम एंड दिस इज योर एवी नोडल ब्रांच. और कॉनस ब्रांच इधर ऊपर से निकलती है. This is the actually a question from Dr. Danish Kayum कि जो conus branch है और जो sinoatrial node branch उसको angiogram पे कैसे distinguish कर सकते हैं? देखें, अक्सर तो ये इतनी छोटी branches होती हैं कि बहुत clearly visible नहीं हो रही होती. At times ये एक single artery निकलती है जिसमें से आपकी asynodal branch भी निकल रही होती है, conus branch भी निकल रही होती है. तो बहुत clear cut तो मुझे भी नहीं कहीं मिला, लेकिन एटलीस्ट यू शुड नो कि ये कहाँ से निकलती है. ये ऊपर वाली को आप कॉनस कह दें और कह दें कि इसके अंदर से ऐसे नोडल निकल रही है, तो दिस इज एनफ. ये जो एवी नोडल और ऐसे नोडल ब्रांचेस हैं, ये एट टाइम्स काफी पतली पतली होती है, क्लियर कट विजिबल नहीं भी होती. तो जस्ट रिमेंबर कि ऑस्टियम जो बिल्कुल शुरू से निकल रही होगी, जो कॉनस होगी ऐसे. अब ब्रीफली हम लीजन डिस्क्रिप्शन की तरफ आ जाते हैं. सबसे कॉमन चीज़ ये है कि आपसे पूछा जाता है कि ये लीन कितने परसेंट आपको लग रहा है. तो थोड़ा सा आपको ये याद रखना चाहिए कि लीन की स्वेरिटी जो परसेंटेज में पूछी जाती है, आपको नज़र आ रहा होता है आर्टरी का डायमीटर. तो एक्चुअली जहाँ पे आपको लगे कि ये आधा डायमीटर कम हुआ, अगर 50% रिडक्शन, इट इज़ एक्चुअली 75% स्टीनोसिस. जहाँ पे 70% डायमीटर रिड्यूस हुआ, इट इज़ एक्चुअली 90% स्टीनोसिस. तो जहाँ 90% डायमीटर कम हो, इट इज़ 99% स्टीनोसिस. सो एक्चुअली दिस इज़ अ मैटर ऑफ एक्सपीरियंस. ये आपको बार बार प्रैक्टिस करना है और अपने सीनियर पीयर्स को, क्लीग को बताते रहना है कि लुक मेरे ख्याल में ये 50% है, 70%, 90%. ये थोड़ा सा प्रैक्टिस के साथ ही होगा. एटलीस्ट आपको इतना तो पता होना चाहिए कि आप बहुत जो स्वीयर स्टेनोसिस है 90%, उसको आप माइल्ड स्टेनोसिस ना बना दें, या जो माइल्ड स्टेनोसिस है उसको स्वीयर स्टेनोसिस ना बना दें. जो दरमियाने स्टेनोसिस आप उनको मॉडरेट कह देंगे तो कोई भी आपको फेल नहीं करेगा. यू कैन ऑलवेज से कि ये मुझे दरमियाना सा लग रहा है, मॉडरेट लग रहा है, 70-80% लग रहा है. Nobody is going to fail you. इतना स्वीयर कोई भी नहीं होता. लेकिन जो स्वीयर स्टेनोसिस है उसको माइल्ड कहना या माइल्ड स्टेनोसिस को स्वीयर कहना, ये ज़्यादा. तो ये थोड़ा सा प्रैक्टिस की बात है कि कहाँ आपको 90% लगता है 70, और ये ऑपरेटर टू ऑपरेटर वेरी भी करती है चीज़. बाकी आपको कॉमन टर्म्स का पता होना चाहिए, माइल्ड स्टेनोसिस क्या होता है, मॉडरेट क्या होता है. थोड़ा सा मैंने इसको लिखा है ब्रीफ में, बात कर लेते हैं. ये आप सबको पता है माइल्ड स्टेनोसिस के जब आपका एरिया स्टेनोसिस लेस देन 50% हो, एंड मॉडरेट इज 50-70%, स्वीयर इज 70%. नाउ रिमेंबर, स्वीयर इज समथिंग एल्स एंड टाइट इज समथिंग एल्स. अगर किसी को 70-75% स्टेनोसिस हो तो ये स्वीयर स्टेनोसिस है. लेकिन लॉजिकली बात करें तो टाइट मीन्स टाइट, तो इसको आप टाइट नहीं कहते. टाइट यूजली कहा जाता है जब कोई 90% से ज़्यादा हो, जहाँ पर कोई शक ही ना हो कि ये सिग्निफिकेंट है कि नहीं. स्वीयर स्टेनोसिस और सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस ऑल्टरनेटिवली यूज़ किए जा सकते हैं. आपकी गाइडलाइंस में भी सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस की बात की जाती है, कुछ जगहों पे इसको स्वीयर स्टेनोसिस बोला जाता है. तो मोर देन 70% इज योर स्वीयर स्टेनोसिस और सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस. उसके बाद जो बहुत ज़्यादा हो, 90% इज टाइट स्टेनोसिस, और बहुत ही बारीक सा धागा नज़र आ रहा हो, 95-99%, जहाँ पे उसको आप कह सकते हैं कि दिस इज क्रिटिकल. सब टोटल कहा जाता है कि जब इस तरह का क्रिटिकल स्टेनोसिस हो और इसके आगे एंटीग्रेट फ्लो भी हैम्पर हुआ, उसको आप बोल देते हैं कि सब टोटल है, यानी बिल्कुल टोटल होने वाली है. टोटल तो आप सबको पता है कि आर्टरी कट ऑफ होती है और अगला सेगमेंट आपको अलग से नज़र आ रहा होता है. तो देर इज़ अ गैप बिटवीन द स्टंप एंड द डिस्टल वेसल. ये गैप लंबा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, इसको टोटल ऑक्लूजन कहा जाता है. अब ये टोटल ऑक्लूजन एक्यूट भी हो सकती है, क्रॉनिक भी हो सकती है. तो सब टोटल इज़ वन स्टेप शॉर्ट ऑफ
टोटल, ये बिल्कुल आपको लगे कि बस टोटल होने ही वाली है तो आप उसको सब टोटल बोल सकते हैं। उसके बाद ये बड़ा अमेजिंगली बुक्स में इतना लिखा होता है कि फिर भी हम लोग एज एग्जामिनर जब असेस करते हैं एटलीस्ट 50% लोगों को ये भूल गया होता है कि डिस्क्रीट क्या है, ट्यूबुलर क्या है और डिफ्यूज लीगेंड क्या है। तो ये ज़रा आप बार बार याद कर लें, सिंपल सी बात है, लीगेंड लेंथ 10 से छोटी हो तो डिस्क्रीट है, 10 to 20 इज ट्यूबुलर एंड मोर देन 20 इज डिफ्यूज सेगमेंट। आई डोंट नो कि इस पर क्यों नहीं एम्फेसिस किया जाता बड़ा, और जब इस तरह की चीज़ कोई कैंडिडेट नहीं बताता बड़ा ही बुरा इंप्रेशन जाता है कि यार इतनी बात ही नहीं पता, ये तो ब्राउन वर्ल्ड में भी लिखा हुआ है, बड़ा कॉमनली डिस्कस होता है। तो और कंसेंट्रिक एक्सेंट्रिक की कभी बात हो जाती है तो एक्सेंट्रिक स्टेनोसिस ऐसा होता है जिसमें प्लाक एक साइड पे हो और कॉरनी, जब आप एंजियोग्राफी करेंगे तो आपको एक साइड पे प्लाक नजर आएगा और दोनों तरफ होमोजीनियस स्टेनोसिस नजर नहीं है। देन द फेमस टाइप ए बी सी लियन, इस पर हम जाएंगे भी डिटेल में या बुक से दोबारा रिवाइज कर लीजिएगा, टाइप ए लियन क्या होते हैं, बी क्या होते हैं, सी क्या होते हैं, आपके टेक्स्ट बुक में जगह जगह दिए हैं, दिस कॉल्ड एच क्लासिफिकेशन। देन कभी कभी अगर आप कोई कैंडिडेट अच्छा परफॉर्म कर रहा हो और वो बाइफर्केशन की बात कर दे और उसमें स्टेंटिंग की बात कर दे तो एट टाइम यहाँ तक बात आ जाती है कि मदीना क्लासिफिकेशन पूछ ली जाती है। तो ईजी सी क्लासिफिकेशन आप सबको पता होनी चाहिए, बाइफर्केशन स्ट्रेटेजी डिफाइन करते हैं कि मदीना क्लासिफिकेशन क्या होती है, ये भी हर जगह बड़ी अच्छी डिस्क्राइब है, आई होप आप सबको पता होगा, नहीं भी तो आप निकाल के देख लें, गूगल कर लें। इस पर हम थोड़ा टाइम नहीं रोकते हैं, हम आगे चलते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ों की तरफ। कैल्सिफाइड लियन कैसा नजर आता है, आई होप यू कैन सी कि यहाँ पे डाई नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा सा आउटलाइन वेसल की नजर आ रही है इस पिक्चर में। इसी पेशेंट की जब डाई इंजेक्ट की गई है तो आर्टरी आउटलाइन हो गई है। सो हाउ डू यू पिक अप द कैल्सिफिकेशन, व्हेन द डाई इज नॉट इनटू द ल्यूमन ऑफ द वेसल बट स्टिल द वेसल वॉल इज विजिबल, दिस इज मोस्ट लाइकली कैल्शियम। ये थ्रू आउट कैल्शियम भी हो सकती है, छोटी सी जगह पर कैल्शियम भी हो सकती है। अल्सरेटेड लियंस ऐसे होते हैं जहाँ जिनके मार्जिन बड़े इरेगुलर से हों, जैसे यहाँ पे जहाँ पे आपको एक अल्सरेटेड क्रेटर नजर आ रहा हो, जहाँ यहाँ पे आ रहा है, दिस इज ए टिपिकल ऑफ अल्सरेटेड प्लाक। इधर भी ये जो बाहर आपको नजर आ रहा है कि कुछ कैप्स ही बाहर निकल गई है, दिस इज अल्सरेटेड प्लाक जिसके अंदर आपके डाई जा रही है। हेजी थ्रोम्बोटिक लियन आई होप आप सबको पता है कि ये देखें आपके यहाँ पे थोड़ा सा इंट्राल्यूमिनर फिलिंग डिफेक्ट आ रहा है, धुआं धुआं से नजर आ रहा है, दिस इज ड्यू टू थ्रोम्बस, इंट्राल्यूमिनर थ्रोम्बस। लाइकवाइज यहाँ आप देख सकते हैं थोड़ी सी लाइन्स नजर आ रही हैं, तो दिस इज कॉल्ड इजीली, एंड ये भी रिकॉग्नाइज करने का थोड़ी प्रैक्टिस आपको होनी चाहिए। एट टाइम्स आपको सीटी शो कर दी जाती है प्राइमरी सॉरी इन्फेक्शन के पेशेंट की या एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम के पेशेंट की, जिसमें पूछा जाता है कि आपके ख्याल में कल्प्रिट लियन क्या है। तो जहाँ पे ऐसी हेजीनेस नजर आ रही हो तो आप कह सकते हैं कि दिस इज मोस्ट लाइकली द कल्प्रिट लियन, जहाँ पे इंट्राल्यूमिनल हेजीनेस है, मीनिंग बाय यहाँ पे थ्रोम्बस है। बाकी आपको जो पता होने चाहिए क्रॉनिक टोटल ओक्लूजन, जहाँ पे टोटल ओक्लूजन हो 3 months से ज़्यादा हो उसको क्रॉनिक कहेंगे। ये चीज़ें मैंने सिर्फ लिखी हैं, इनको पिक्चर्स वगैरह डाल के टाइम ज़्यादा लग जाना था, इसलिए मैंने इसको शॉर्ट रखा है कि आपको ज़रा याद करा दूँ कि ISR का ज़रा पढ़ के जाएँ, ISR क्या होता है, इन सेगमेंट डिस्टेनोसिस क्या होता है, स्टेंट थ्रोम्बोसिस एंजियोग्राफी कैसा नज़र आता है। राइट नाउ आई एम जस्ट गोइंग टू स्किप दिस थिंग। अच्छा, काम की बात की तरफ आते हैं, रीवैस्कुलराइजेशन अप्रोच का कैसे बताना है। अभी तक हमने बात कर ली कि जो आप सीडी दिखाई देगी तो आपने व्यूज कैसे रिकॉग्नाइज करने हैं, लियंस को कैसे रिकॉग्नाइज करना है, सेगमेंट्स को कैसे रिकॉग्नाइज करना है। अब काम की बात आ जाती है कि आपसे जब पूछा जाता है कि आप कैसे रिवैस्कुलराइज करोगे, पेशेंट को ट्रीट कैसे करोगे, इसको मैंने बेस किया है आप सब जो पढ़ते हैं गाइडलाइंस जो हमारे पास आखिरी थी 2011 की कॉम्प्रिहेंसिव जो डिटेल थी, बाद में फोकस अपडेट्स आते रहे 13 का और 15 का, लेकिन मेन यही वाली गाइडलाइंस फॉलो हो रही होती हैं। आई नो मोस्ट ऑफ यू नो देम बाय हार्ट। इसमें से मैंने जस्ट 3-4 स्लाइड्स इंपॉर्टेंट रखी हैं इन एन अटेम्प्ट कि आप तो हम सिर्फ इंपॉर्टेंट सी चीज़ दोबारा एक दफ़ा रिवाइज कर लें जो अभी सब्सिक्वेंट सीडीज में हम डिस्कस करें। सो जब भी आपको डिसीजन का पूछा जाए तो मेरी अप्रोच ये है, मैं एज एग्जामिनर मैं ये सुनना चाहता हूँ कि आप पूरा एंजियोग्राम देखें और देख के दो फैसले करें। एक फैसला सर ये मैं रिक्वेस्ट करूंगा, सर मैं रिक्वेस्ट करूंगा, ये बड़ी जबरदस्त बात है और बड़ी अहम बात आप बताने लगे हैं, थोड़ा सा इसको मजीद अपनी वॉइस को लाउड अगर आप कर सके ना कंफर्टेबली, तो क्योंकि मुझे कमेंट्स में आ रहे हैं कि सर थोड़ा सा लाउड अगर आप बोल लें और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात आप बताने जा रहे हैं। जी श्योर, मैंने पानी पी लिया, होपफुली आवाज अच्छी निकलेगी। हाँ जरूर, स्पेसिफिकली आवाज अच्छी नहीं आ रही थी वो बताइए उनको, ठीक आ रही है ताकि हम आगे मूव करें। बिल्कुल ठीक है, लेट मी चेक। अब आपको सही आवाज आ रही है जिनको पहले नहीं आ रही थी? चलिए हम आगे चलते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि मैं बोलता रहूं ऊंचा।
अच्छा, ये हम अभी बात करने लगे हैं कि हमने पहले अभी तक बात कर ली कि हाउ टू रिकॉग्नाइज डिफरेंट एंजियोग्राफिक व्यूज, वो हाउ टू डिफरेंट रिकॉग्नाइज डिफरेंट टाइप्स ऑफ लीजंस और उनको डिस्क्राइब कैसे करना है एंड हाउ डू वी डिवाइड कॉर्नियाज इनटू डिफरेंट सेगमेंट्स। अब ये मेन काम की बात आ जाती है जो कि एग्जामिनर इंटरेस्टेड होते हैं पूछने में कि ये तो ज़रूर बताए कैंडिडेट कि उसका मैनेजमेंट स्ट्रेटजी क्या है पेशेंट के बारे में, रिवैस्कुलराइजेशन करनी कैसे है। इसके बारे में इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि आप 2011 की गाइडलाइंस को ही दोबारा जाएं और उसमें से काइंडली आप हाईलाइट कर लें काम काम की जो गाइडलाइंस है। रेस्ट अश्योर्ड के शायद कोई 5% एग्जामिनर्स हो जिनको गाइडलाइंस याद हो। यूजली मुझे पता है, मैं तो दोबारा अभी पढ़ता भी नहीं हूँ, मुझे गाइडलाइंस बिल्कुल नहीं याद, मुझे दोबारा बैठ के रिवाइज करनी पड़ी थी आप लोगों के लेक्चर के लिए, याद होती भी नहीं है किसी को, इसके पास टाइम भी नहीं होता। तो जितना नॉलेज आपका होता है एग्जाम में, यूजली एग्जामिनर्स का उतना बुकिश नॉलेज नहीं होता, गाइडलाइंस भी उतनी याद नहीं होती। हाँ, प्रैक्टिकल नॉलेज ज़रूर उनका ज़्यादा होता है। तो आप गाइडलाइंस अगर याद करते जाएंगे कि मैं छोटी छोटी भी सारी इंडिकेशन याद करके जाऊँ, नो यूज़। अगर एग्जामिनर को याद होगा भी तो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट मोटी गाइडलाइन याद होंगी कि क्या करना है और क्या नहीं करना है, और आप भी हाईलाइट करके वही गाइडलाइन याद रखें कि यार करने की बात क्या है और ना करने की बात क्या है। इसमें मैंने अगली 3-4 स्लाइड सिर्फ रखी हैं जिसमें हमने कहा है, ये सिर्फ पॉइंट्स मैंने शॉर्ट किए हैं कि याद क्या रखना है। सो मेरी अप्रोच ये है कि जब भी आपको एंजियोग्राफी दिखाई जाए आप पूरा उसको तसल्ली से देखें, बिल्कुल जल्दी में ना आए, टेक योर टाइम, 2 मिनट लें, 3 मिनट लें, आराम से लंबा सांस लें, कोई पैनिक ना करें, अपना आराम से डिसीजन प्लान बनाएं। और जब आप पूरा देख लें तो आप दो चीज़ें सोचें। पहली बात आपने ये सोचनी है कि ये जो एंजियोग्राफिक लीन्स हैं इसको देखते हुए पेशेंट को सर्वाइवल बेनिफिट कोई दिया जा सकता है या नहीं दिया जा सकता। अगर दिया जा सकता है तो वो आपने बताना है कि कैबिज से हो सकता है, PCI से हो सकता है या दोनों से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने एग्जामिनर को ये बताएं कि सर इस एंजियोग्राफी को देखते हुए फॉर एग्जांपल मैं कैबिज करवाना चाहूँगा क्योंकि इसमें ये सर्वाइवल बेनिफिट, या मैं कैबिज और PCI दोनों करवा सकता हूँ, सर्वाइवल बेनिफिट दोनों में है। तो पहले आप बात करें सर्वाइवल बेनिफिट। इसी तरह अगर आपको लगे कि इस एंजियोग्राफी में लीन्स की जो लोकेशन ऐसी है कि आप कुछ भी कर लें, कैबिज कर लें या PCI कर लें, सर्वाइवल बेनिफिट नहीं दे सकते, तो आपको क्लियर होना चाहिए इस बारे में भी कि हम करेंगे ज़रूर या नहीं करेंगे लेकिन सर्वाइवल बेनिफिट कोई नहीं होने वाला। तो फर्स्ट थिंग इज़ यू शुड डिसाइड के वेयर वेदर यू कैन ऑफर एनी सर्वाइवल बेनिफिट टू द पेशेंट और नॉट। दूसरा सेगमेंट आ जाएगा सिम्टोमेटिक बेनिफिट। सिम्टोमेटिक बेनिफिट की सिंपल सी बात अभी हम आगे देख लेते हैं। अच्छा, कभी कभी एग्जामिनर इतनी लंबी चौड़ी बात सुनने में इंटरेस्टेड नहीं होता, झटके स्टाइल में वो कहते हैं यार बताओ करना क्या है, डिसीजन दे करना की है। उसमें आपको बड़ा क्लियर होना चाहिए कि आपको पूछा जाए कि बताओ करना क्या है, एक लफ्ज़ में बताओ कैबिज या PCI। तो आप माइंड में ये रखें अगर आपने सर्वाइवल बेनिफिट को डिटेक्ट कर लिया था उसको प्रेफरेंस दें। लाइक आपने फॉर एग्जांपल एंजियोग्राफी देखी और आपने कहा यार कैबिज इसको सर्वाइवल बेनिफिट दे सकता है, और एग्जामिनर आपको टाइम नहीं दे रहा लंबी बात करने का कि आप लंबी कहानी बताएं, और आपको कह रहा है यार बताओ करना क्या, आपने सर कैबिज करना बस, फिर वो आपसे पूछेगा अच्छा क्यों करना है, फिर आप उसको बता सकते हैं कि सर इस वजह से सर्वाइवल बेनिफिट है। लेकिन साथ ही अगर आपको लगता है कि PCI भी एक ऑप्शन है तो ज़रूर कहें कि सर मैंने आपके कहने पे बता दिया कि कैबिज करना है लेकिन PCI भी वाइबल ऑप्शन है, उसका सर्वाइवल बेनिफिट अगर हो सकता हो पेशेंट को तो वो भी बताएं, नहीं हो सकता तो बताएं कि सर सिम्प्टोमेटिक रिलीफ हो सकता है। तो यू शुड बी वेरी क्लियर, इसमें बिल्कुल पैनिक ना करें। अभी हम आगे आप इसी की तरफ जाने लगे हैं काम की बात पे। अच्छा, अगर आपको एग्जामिनर ज़रा थोड़ा सा ऐसा है कि जो आपको खुला टाइम दे रहा है कि बताओ बच्चे आप कैसे डिसाइड करोगे, और आपको एंजियोग्राफी ऐसी नज़र आ रही है जिसमें लेफ्ट मेन है या कम्प्लेक्स कॉर्निया डिजीज मल्टीपल ये नज़र आ रहे हैं, तो यू कैन ऑलवेज से कि आई वुड लाइक टू अडॉप्ट हार्ट टीम अप्रोच। अब हर एक में नहीं आपने हार्ट टीम अप्रोच घुसा देनी कि आपको एक डिस्क्रीटली ये नज़र आ रहा है राइट कॉर्निया आर्टरी का या फॉर एग्जांपल सर्कमफेरेंस कैलिडी का, एक डिस्क्रीट टाइप एलियन है और आप उसमें कहें कि सर मैं हार्ट टीम अप्रोच की तरफ जा रहा हूँ, तो ये बड़ा ना बैड इंप्रेशन जाएगा क्योंकि एवरीबॉडी नोज कि आप सिंपल सिंपल जो लियन है उसको स्टेंटिंग की तरफ ले जाएंगे, तो हार्ट टीम अप्रोच ना कोई करता है ना रिकमेंडेड है। तो हार्ट टीम अप्रोच ज़रूर आप बोल सकते हैं लेकिन उन केसेस में बोल सकते हैं जहाँ आपको कम्प्लेक्स डिजीज नज़र आ रही हो, लेफ्ट मेन साथ नज़र आ रही हो, वहाँ पर आप बोलें कि सर हार्ट टीम अप्रोच कर लिया जाए तो ये अच्छे रिकमेंडेड है, प्रोवाइडेड कि आपको एग्जामिनर इतना टाइम दे रहा है। दूसरा आप जिक्र कर सकते हैं कि आई वुड लाइक टू गो अहेड विद STS स्कोर एंड सिंटेक्स स्कोर। STS स्कोर गिव्स यू सर्जिकल मोर्टेलिटी कितनी हो सकती है, एक्सपेक्टेड सर्जिकल मोर्टेलिटी, एंड सिंटेक्स स्कोर गिव्स यू के आपकी एनाटॉमी कैसी है।
अब सिंटेक्स स्कोर की जहाँ आपने बात करनी है ना, वो आप याद रखें कि जहाँ आपने सिम्टोमेटिक की बात करनी है, जहाँ तो आप आपकी बात हो रही सर्वाइवल की, वहाँ पे सिंटेक्स स्कोर को घुसाने की खास जरूरत है। एक जगह पे जरूरत है, वो अभी हम बात करेंगे। ज़्यादातर सिंटेक्स स्कोर का जिक्र रहेगा सिम्टोमेटिक रिलीफ में, जहाँ आप डिफ्रेंशिएट कर रहे होंगे कि इस पेशेंट का कैबेज बेहतर है या पीसीए बेहतर है। सर्वाइवल में सिंटेक्स स्कोर पर ज़्यादा बात नहीं आ रही होगी। आगे हम चलते हैं, काम की बात करते हैं। सो लेट्स टॉक अबाउट सर्वाइवल। सर्वाइवल के बारे में देखा जाए तो कैबेज की गाइडलाइन क्या है, सिंपल। पहले हम बात करते हैं किसी को लेफ्ट मेन स्टेनोसिस सिग्निफिकेंट है कि नहीं। तो लेफ्ट मेन का पहली तो बात कि सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस होता क्या है, मोर देन 50%। बाकी कॉर्नीज में मोर देन 70% स्टेनोसिस हो तो इसको हम बोलते हैं सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस। बट इन केसेस ऑफ लेफ्ट मेन 50% डायमीटर स्टेनोसिस सिग्निफिकेंट। सो अगर लेफ्ट मेन स्टेनोसिस 50% आ जाए, कहीं भी आ जाए, लेफ्ट मेन ओसियम, लेफ्ट मेन ट्रंक, लेफ्ट मेन डिस्टल, 50% डायमीटर स्टेनोसिस हो, बस कैबेज आपको सर्वाइवल बेनिफिट देते हैं, फुल स्टॉप, लेफ्ट मेन। अब हम लेफ्ट में बात करते हैं कि पीसीआई कोई सर्वाइवल बेनिफिट दे सकता है, तो चार सिचुएशन याद रखें। पहली सिचुएशन ये है जहाँ पे एनाटॉमिकल कंडीशन फेवर करती हैं पीसीआई को, वो क्या कंडीशन है, सिंटेक्स स्कोर लेस देन 22, इसके अलावा ऑस्टियल या ट्रंक की लेफ्ट मेन डिजीज। रिमेंबर लेफ्ट मेन ऑस्टियम, लेफ्ट मेन ट्रंक, इनकी स्टेंटिंग रिलेटिवली स्ट्रेट फॉरवर्ड और ईजी होती है कंपेयर टू लेफ्ट मेन डिस्टल, जहाँ लेफ्ट मेन बाइफरकेट कर रही है। तो लेफ्ट मेन ऑस्टियम से लेफ्ट मेन ट्रंक जो जो लियन है लेफ्ट मेन के, ये बड़े सिंपल होते हैं इंटरवीन करने के लिए, आई एम टॉकिंग ऑफ पीसीआई। तो जहाँ पे बाइफरकेशन से पहले पहले की लेफ्ट मेन डिजीज हो, इसको सिंपल लेफ्ट मेन डिजीज बोला जाता है विद रिगार्ड्स टू पीसीआई। या सिंटेक्स स्कोर कैलकुलेट करें तो लेस देन 22 आ रहा हो, इस तरह की लेफ्ट मेन डिजीज एनाटॉमिकल सूटेबल कहा जाता है पीसीआई के लिए। एक तो ये इंडिकेशन है जहाँ पे सूटेबल एनाटॉमिकल डिजीज हो, यहाँ पे आप सर्वाइवल बेनिफिट पीसीआई से भी दे सकते हैं। दूसरा है सर्जिकल आउटकम ज़्यादा एक्सपेक्टेड हो, लाइक एसटीएस स्कोर, प्रेडिक्टेड एसटीएस स्कोर इज हाई एंड ऑपरेटिव मोर्टेलिटी इज कैलकुलेटेड टू बी मोर देन 5%, यहाँ पे पीसीआई अगेन आपकी हो जाती है क्लास 2 इंडिकेशन, जहाँ पे आप सर्वाइवल बेनिफिट दे। अगली इंडिकेशन है इन द सेटिंग ऑफ एनस्टेमी एंड देन इन द स्टेमी सिचुएशन ऑफ स्टेमी। एनस्टेमी में पीसीआई का सर्वाइवल बेनिफिट देता है जब कैबेज करना सूटेबल नहीं है पेशेंट के लिए, लाइक आपके पास इतना टाइम नहीं है, वेट नहीं कर सकते, रीनल डिसफंक्शन है, पल्मी फंक्शन अच्छे नहीं है, कैबेज का कैंडिडेट ना हो, तो एनस्टेमी के सिचुएशन में पीसीआई इन केसेस ऑफ लेफ्ट मिलियन आपको सर्वाइवल बेनिफिट देती है उस स्टेमी में, जहाँ पे पीसीआई जल्दी से की जा सकती हो। सो इसको जल्दी से रिकैप करें, सर्वाइवल बेनिफिट की बात हो रही हो तो आप पहले याद रखें लेफ्ट मेन में सर्वाइवल बेनिफिट में कैबेज का तो है ही है सर्वाइवल बेनिफिट। पीसीआई का सर्वाइवल बेनिफिट लेफ्ट मेन में 4 सिचुएशन में होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इज जहाँ सूटेबल एनाटॉमिकल कंडीशंस हो, नंबर 2 इज जहाँ एक्सपेक्टेड सर्जिकल मोर्टेलिटी ज़्यादा हो, थर्ड एनस्टेमी और स्टेमी में जहाँ पे आप रैपिडली पीसीआई कर सकते हैं, यहाँ इन 4 सिचुएशन में पीसीआई लेफ्ट मेन में सर्वाइवल बेनिफिट देती है। अब हम बात करते हैं अदर देन लेफ्ट मेन, अदर देन लेफ्ट मेन सर्वाइवल बेनिफिट कैबेज आपको कहाँ देता है, 3 मोटी मोटी सिचुएशन में देता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इज अगर आपके पास 3 मेजर कॉर्निया आर्टरीज में सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस हो, बाय 3 मेजर कॉर्निया आर्टरीज वी मीन एलईडी, सर्कमफ्लेक्स, राइट कॉर्निया आर्टरी एंड इफ अगर अच्छे साइज की रेमस इंटरमीडियस हो। अगर ट्रिपल वेसल सिग्निफिकेंट डिजीज हो तो कैबेज सर्वाइवल बेनिफिट देता है। या सिचुएशन नंबर 2, प्रॉक्सिमल एलईडी प्लस 1 अदर मेजर कॉर्निया, यहाँ पे भी कैबेज सर्वाइवल बेनिफिट देता है। थर्ड, कैबेज आपको सर्वाइवल बेनिफिट देता है डायबेटिक्स में, मल्टीवेलेंट सेल डिजीज एंड डायबेटिक्स। ये 3 सिचुएशन याद रखनी है लेफ्ट मेन के अलावा। अगर बात हो कि लेफ्ट मेन नॉर्मल हो पेशेंट की, ट्रिपल वेसल डिजीज सिग्निफिकेंट हो, तो आप कह सकते हैं कैबेज सर्वाइवल बेनिफिट देगा, या प्रॉक्सिमल एलईडी के साथ एक और आर्टरी इन्वॉल्व हो, या डायबेटिक के साथ मल्टी वेसल हो, इनमें कैबेज सर्वाइवल बेनिफिट देता है। अगर इससे कम कोई चीज़ हो तो कैबेज सिम्टोमेटिक बेनिफिट तो दे सकता है, सर्वाइवल बेनिफिट डॉक्यूमेंटेड नहीं। अच्छा, अब नॉन लेफ्ट मेन डिजीज में पीसीआई की बात करें तो किसी भी सिचुएशन में कहीं पे सर्वाइवल बेनिफिट नहीं है, अनसर्टन है। तो पीसीआई आपको सर्वाइवल बेनिफिट सिर्फ लेफ्ट मेन लियंस में देता है, जो लेफ्ट मेन में हमने 4 सिचुएशंस की बात की। लेफ्ट मेन के अलावा पीसीआई का सर्वाइवल बेनिफिट में कोई रोल नहीं। कैबेज का रोल लेफ्ट मेन में भी है, नॉन लेफ्ट मेन में भी है, नॉन लेफ्ट मेन में इन 3 सिचुएशंस में है, इसके अलावा कहीं नहीं है।
अब आप होपफुली डॉक्टर हसीब भी अपलोड भी कर देंगे, तो मैंने कोशिश की है कि उसको समराइज करने की, कि जस्ट इतनी सी गाइडलाइन याद रखें, कोई अगर एग्जामिनर बड़ा ही अच्छा पढ़ने वाला है ना, पढ़ के जाएगा भी, तो इससे ज़्यादा मेरा नहीं ख्याल किसी को कि एग्जामिनर को आती है। आपको भी इसी पे फोकस रखना चाहिए कि कन्फ्यूजन ना हो। इसके अलावा कि जो छोटी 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 इसमें इंडिकेशन दी हुई हैं वो ना भी करें तो काम चलता है। सिम्टोमेटिक की जहाँ बात हो, कि सिम्टोमेटिक रिलीफ कहाँ पर आ सकता है और कैबिज बेहतर है या PCI बेहतर है, इसमें हर कुछ ही आप घुसा सकते हैं। इंडिकेशन क्या होती है कैबिज या PCI की, जहाँ पे गाइडलाइन मेडिकल थेरेपी काम ना कर रही हो या गाइडलाइन मेडिकल थेरेपी टॉलरेट ना कर रहा हो पेशेंट, वहाँ पे आप कैबिज पे भी जा सकते हैं, PCI पे भी जा सकते हैं। फैसला कौन करेगा? सिंटैक्स को। तो जब भी आप CD को देखें, CD को देखते हुए सबसे पहले ये बनाएं कि कोई ऐसी सिचुएशन है कि यहाँ सर्वाइवल बेनिफिट आ सकता है, सर्वाइवल बेनिफिट बन सकता है, तो ज़रूर बोलें कि कैबिज देगा सर्वाइवल बेनिफिट या PCI देगी या दोनों देंगे। उसके बाद आप बात आ जाए कि सर्वाइवल बेनिफिट कोई नहीं है, सिम्टोमेटिक की बात है, तो आप बोलें सर आप पहले मैं गाइडलाइन डायरेक्टेड मेडिकल थेरेपी ट्राई करेंगे, अगर वो पेशेंट उसके स्टिल गाइडलाइन मेडिकल सॉरी GMDT के बाद भी सिम्टोमेटिक है या टॉलरेट नहीं कर रहा, वी वुड लाइक टू गो अहेड विद कैबिज और PCI, या पेशेंट अनस्टेबल सॉरी एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम के साथ आ गए, फिर भी ऑब्वियसली आपको इन्वेसिव स्ट्रेटेजी पे जाना होता है मोस्ट ऑफ द केसेस में। करेंगे क्या उसमें आपके ये सिंपल, हम एंजियोग्राफी करके सिंटैक्स स्कोर पे डिसाइड कर दें। अब माइंड इट के सिंटैक्स स्कोर अब आपकी बुक्स के अलावा दूसरा भी है सिंटैक्स 2, जो कि यहाँ पे मैंने स्लाइड नहीं डाली है, सिंटैक्स 2 जरा नेट पे देख लीजिएगा, वो बड़ा अच्छा खूबसूरत आपको सिंटैक्स 2 कैलकुलेट करें तो बता देता है कि अगर आप इस पेशेंट के PCI करें तो 4 ईयर सर्वाइवल क्या होगा और कैबिज करें तो 4 ईयर सर्वाइवल क्या होगा। आप ये अगर जिक्र कर दें उधर तो एडिशनल मार्क्स मिल सकते। अच्छा, इसको हम रैप अप कर रहे हैं बोरिंग बात को, हम इसके बाद सीडीज पे जाएंगे। आपने प्रैक्टिस क्या करनी है बार बार, अगर वीडियोस में भी हम जो आप सीडीज देखने लगे यही प्रैक्टिस करेंगे। यू शुड गेट एक्वेंटेड विद एंजियोग्राफिक व्यूज, जितना देख लें कम है, बार बार व्यूज को ना एंगल्स ना पड़ा करें, ना स्पाइन के पीछे पड़े, व्यूज को ऐसे पहचाने जैसे आप अपने दोस्तों को पहचानते हैं उनके फेशियल फीचर्स के साथ। इसी तरह कॉर्निया आर्टरीज को दूर से देख के आपको पहचान हो जानी चाहिए कि ये कौन सी कॉर्निया आर्टरी है और ये कौन सा व्यू है, इतना देखें कि आपको उनकी शक्लें याद हों। स्पाइन पे ना जाएं और किसी चीज़ों पे ना जाएं, डायफ्राम पे ना जाएं, वो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं टाइम्स। ट्राई टू रिमेंबर द लुक्स ऑफ कॉर्निया आर्टरीज। दूसरा लीजन की डिस्क्रिप्शन को प्रैक्टिस करें, उसके बाद लीजन्स को डिस्क्राइब करने की प्रैक्टिस करें, अपने कलीग्स को बार बार डिस्क्राइब करें, बोलें देखें, देख लेना और देख के समझ लेना बिल्कुल अलग बात है और उसको बोलना बिल्कुल डिफरेंट बात है। उसके बाद थेरेप्यूटिक डिसीजन आपने क्या लिया, डिसीजन देने की प्रैक्टिस करें, सीडीज देखें, फुट डिसीजन दें। कोशिश करें कि जब आप सीडी देख रहे हैं तो व्यूज़ पे जंप ना करें, आहिस्ता आहिस्ता व्यूज़ देखें, और आपको आदत ये होनी चाहिए कि बाय द टाइम आप पूरी सीडी एक दफ़ा देख चुके हैं, आपके जहन में एक थेरेप्यूटिक डिसीजन बन जाना चाहिए। नहीं बन रहा कोई बात नहीं, शुरू शुरू में क्विकली एक दफ़ा दोबारा देख सकते हैं, आप एग्जामिनर को भी कह सकते हैं सर आई वुड लाइक टू हैव अ क्विक व्यू अगेन, आपको कोई नहीं रुकेगा, आप जल्दी से एक दफ़ा दोबारा व्यू देखें, एंड बाय द टाइम एंड हो जाए तो उस वक्त ना सोचने बैठें, कन्फ्यूज ना हो, जो आपने देखे उसके मुताबिक अपना डिसीजन दें। उसके बाद प्रैक्टिस करें अपने डिसीजन को डिफेंड करने की, कि आपने किन बेसिस पे डिफेंड करना है। चलें जी, काफ़ी बात होगी, अब हम थोड़ा सा मूव कर रहे हैं सीडीज की तरफ। इसमें अब हम डॉक्टर सीब और मैं डिस्कस कर रहे थे कि हमें कैसे करना चाहिए। आई वुड लाइक कि हम 6-7 सीडीज बस डिस्कस करें, तसल्ली तसल्ली से कर लें, स्लो कर लें। अगर वैसे तो अब जब लाइव करते हैं तो हम किसी को भी खड़ा करके पूछ लेते हैं या कोई वॉलंटियर कर देता है कि मैं बताता हूँ, इसको डिस्क्राइब करता हूँ। इसमें जूम पर आई डोंट नो कि थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा जबकि पार्टिसिपेंट्स भी बहुत ज़्यादा हैं, तो मैं इसको थोड़ा सा पॉज करके, डॉक्टर सीब व्हाट डू यू थिंक, इसको पॉज करके थोड़ा सा हम ले सकते हैं किसी के व्यूज़। ऐसे करते हैं कि हम पहली सीडी जरा स्लो कर लेते हैं, काफी स्लो कर लेते हैं, इसमें हम थोड़ा सा इंटरेक्टिव करने की कोशिश करते हैं, एंड लेट्स सी कि हम कितनी देर में इसको रैप अप करते हैं, उसके मुताबिक हम अगली सीडीज का डिसाइड कर लेंगे। सो ये पहला एंजियोग्राफिक व्यू था जिसको मैंने पॉज कर दिया है। आई वुड लाइक आप इसको देखें और इसको पहचानें कि ये कौन सा व्यू है, इसमें कौन से कॉर्नी सेगमेंट्स नजर आ रहे हैं, इसमें क्या लिए नजर आ रहा है। सो टेक सम टाइम एंड ट्राई टू फिगर दिस आउट। आप लोग टेक्स्ट करें, हम थोड़ा सा स्लो चलेंगे इस पहले केस में। अस्सलाम
Assalamu alaikum, Dr. Hikmat Ali. Are you there? Alaikum salam ji, I'm here. Dr. Hikmat Ali, yes, we can hear you. I'm giving you 5 to 10 seconds. You can take a look at the angiogram or please come up with your findings. Okay. So let us see the response, because there is a little internet ka bhi issue. Hota hai. If we feel that in this interactive session, mein time zyada lagega, फिर हम नेक्स्ट जो हमारा ये पेशेंट है नेक्स्ट एंजियोग्राम है उसके अंदर फिर हम इंटरेक्टिव सेशन को अवॉइड करेंगे. अगर ये सही रहता है और नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं आता हर एंड से हमारी तरफ से भी और जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनके एंड से भी, तो फिर हम इसको कंटिन्यू करते हैं. सो आई विल रिक्वेस्ट डॉक्टर हिकमत इफ यू कुड जस्ट टेक अस थ्रू दी दिस एनजियो क्लिप जो कि इस वक्त स्टिल इमेज आप देख रहे हैं. व्हाट आर योर फाइंडिंग्स प्लीज? वेल दिस इज अ an angiogram with aryocaudal view. I can see this is selectively engaged with a good flashback. I can see that there is a severe lesion in the proximal LAD. I can also see that there is a severe lesion at the OM1, I think so, maybe a ramus, but OM1. And there's a seems to be a moderate lesion in the circumflex as well. Okay, Dr. Ibn Ali, thank you so much. जी डॉक्टर अरसलान प्लीज. जी बड़ा अच्छा इन्होंने डिस्क्राइब किया कि यू शुड राइटली सो ऐसे ही बोलना चाहिए कि दिस इज एन एंजियोग्राम ऑफ लेफ्ट कॉर्नियल सिस्टम प्रोबेबली डन विद जुटकिंस कैथेटर व्हिच इज वेल सीटेड एंड कोएक्सियल इन द लेफ्ट मेन एंड देयर इज अ गुड फ्लैशबैक. इसको फ्लैशबैक बोलते हैं एंड दिस इज मोस्ट लाइकली एपी कॉर्डल व्यू. आप आर्य कॉर्डल भी बोलते हैं बहुत गलत नहीं होगा, इस पर थोड़ी सी बहस हो सकती है. To me, it looks like AP caudal के circumflex बिल्कुल ही जरा दरमियान में है. RA caudal में थोड़ी सी इस तरफ आ जानी चाहिए थी. कोई बात नहीं, hard and fast नहीं है. उसके बाद इसमें और क्या नज़र आता है? Left anterior descending, right की सो इन्होंने पिक किया कि left anterior descending में एक बहुत tight stenosis पड़ा हुआ है. अब इसको sphere तो ये है ही, more than 70% है. आप इसको tight या critical बोल दे तो ज़रा ज़्यादा अच्छा लगता है कि ये significant से भी बहुत ज़्यादा है, कोई डाउट ही नहीं है. 70% वाली तो बात ही कोई नहीं है, 90-95% वाली बात. उसके बाद इन्होंने जिक्र किया, अच्छा अगली बात ये क्या करनी चाहिए, इस व्यू में आपको सर्कमफ्लेक्स नज़र आ रही है, यहीं पे आपको कमेंट करना चाहिए कि दिस लुक्स लाइक ए नॉन डोमिनेंट सर्कमफ्लेक्स. वाई सो? सर्कमफ्लेक्स यहाँ पे आके ख़त्म हो गई, इससे आगे नहीं जा रही. इस ए वी ग्रूव में इसको आगे चलना चाहिए था अगर इसने डोमिनेंट होना था और यहाँ कहीं जाके ये पी डी ए देती है. तो दिस सर्कमफ्लेक्स इज डेफिनेटली नॉन डोमिनेंट, लेकिन फिर भी बेस्ट व्यू इज एलियोक्रेनियल अगर डिसाइड करना. It is giving way of a smallish obtuse marginal branch here and the bigger obtuse marginal branch here. ये जो small वाली obtuse marginal branch है इसके ostium पे stenosis है, that looks significant. लेकिन ये artery खुद से इतनी significant नहीं लगती. अब significance कैसे बनाते हैं आप? ये catheter जो आपको नज़र आ रहा है most likely 6 mm catheter, diameter इसका 2 mm का है. And this vessel is also almost of the same diameter as this catheter. So this vessel is hardly 2 mm. अब 2 mm को आप देखें तो not at least 2 mm पे significance शुरू होती है artery. इस proximal circumflex की इन्होंने बात की कि इसमें clear नज़र है जो कि moderate लगता है. अब अगेन हम इसमें और क्या बात करना चाहेंगे कि segments कौन से हैं circumflex के. यहाँ से कोई यहाँ तक आप कह देंगे proximal segment है, यहाँ से अगला ये middle segment है, उसके आगे distal segment इसका circumflex है ही, और आपको 3-4 obtuse marginal branches नज़र आ रही हैं OM1, OM2, OM3 एंड OM4. अब अगले व्यू पे चलते हैं. माइंड इट कि अगली हम सीरीज़ में इतना ज़्यादा डिटेल शायद ना डिस्कस कर रहे हैं, हम ज़्यादा हमारी कोशिश होगी कि हम डिसीजन मेकिंग पे रहें, वरना तो काफ़ी लंबा हो जाएगा सेशन. लेट्स गो ऑन टू द नेक्स्ट व्यू. अब यहाँ आप देखें इफ़ यू कंपेयर इट विद द अर्लियर वन, इसमें सर्कमफ्लेक्स थोड़ी सी आपकी इस तरफ टिल्ट कर गई है. तो दिस इज़ एक्चुअली आर्योकॉडल, ये पहला वाला था ये देखें, उसके बाद ये अगला वाला, ये सर्कमफ्लेक्स थोड़ी सी राइट पे चली गई है. रिमेंबर जहाँ पे एंगुलेशन जाएगी वहीं पे सर्कमफ्लेक्स जाएगी. सो द कैमरा हैज़ मूव टुवर्ड्स अ लिटिल बिट टुवर्ड्स राइट आर्यो, इट सर्कमफ्लेक्स हैज आल्सो फॉलोड इट. सो दिस इज आर्यो कॉडल. नाउ फाइंडिंग वही हैं जो पहले थी. आगे हम चलते हैं इस पे. आई वुड लाइक कोई कमेंट करे, ये रनिंग व्यू हम चलने देते हैं, आप में से कोई कमेंट करेगा इस पे. Okay, जी. So let's see who wants to go for it. Okay, काफी सारे हाथ जो है ना वो बुलंद हुए हैं, तो let me take someone. I can. Okay.
is with us right now. I think there is some problem. I think there is some problem. Because I'm trying to unmute right now. Lekin ye I think sir there is some issue right now kyunki main unmute kar nahi pa raha hu jo hamare let me comment on this ji please ab aap dekhe aapne jaisa ki maine pehle kiya tha ki artist ki shakle hi aate hain ye jo darmiyan mein aapko badi si vessel nazar aa rahi hai ये इतना मैं एम्फसाइज इसलिए कर रहा हूँ कि मेरा ख्याल है कि हमारी ऑडियंस में इस तरह के लोग भी बैठे हुए हैं जिन्होंने अभी शायद एग्जाम की तैयारी उस तरह से ना की हो या जो अगली अटैम्प्ट देना चाहते हों या शायद जियोग्राफी में ज़्यादा एक्वेंटेड ना हो थोड़ा सा उनके लेवल पर भी आके बात कर ली जाए कि बिल्कुल जो बड़ी सी ऐसी सीधी आर्टरी नज़र आ रही होती है ये लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग हुआ करती है जो लेफ्ट इंटीरियर इंटरमेटिक रिव्यू में इस तरह की शक्ल की ना सर्कमफ्लेक्स होती है ना रेड कॉर्निया होती है सर्कमफ्लेक्स की शक्ल आपने पीछे देख ली थी और राइट कॉर्नियल आर्टरी तो वैसे ही राइट एंगेज होगी तो नजर आएगा और सी शेप ये स्ट्रेट वाली वेसल या एलईडी हुआ करती है या एट टाइम्स बहुत बड़ी सी इसके साथ पैरेलल डायगनल ब्रांच चल रही होती है जो कंफ्यूज करती है कभी कभी सो आइदर इट इज एलईडी और डायगनल इस केस में दिस इज लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग कमिंग डाउन अब यहाँ पे आप देखें सर्कमफ्लेक्स कहाँ पे सर्कमफ्लेक्स यहाँ ऊपर इकट्ठी हो गई सर्कमफ्लेक्स ऊपर इकट्ठे होने का मतलब है कि कैमरा ऊपर और कैमरा क्योंकि ऊपर है तो हम कहेंगे कि ये क्रेनियल व्यू है तो क्रेनियल एलईडी कहाँ नजर आ रही है आपको बिल्कुल मिडल में तो जैसे हमने पहले बात की थी कि एलईडी मिडल में नजर आ रही हो तो बिल्कुल फ्रंट पे है और अपवर्ड होता है कैमरा सो दिस इज एंटीरियर पोस्टीरियर क्रेनियल व्यू एपी क्रेनियल व्यू जिसमें एलईडी बिल्कुल स्ट्रेट आपको नजर आ रही है दिस इज अ वेरी गुड व्यू टू लुक एट मिडल एंड डिस्टल एलईडी यहाँ पे आप देखें मैं रनिंग में दिखाऊं तो जो प्रॉक्सिमल मोस्ट पोर्शन ऑफ एलईडी है वो छुप रहा है सर्कमफ्लेक्स के पीछे ये देखिएगा यहाँ कहीं प्रॉक्सिमल एलईडी है यू रिमेम्बर पिछले व्यू में हमने देखा था कि प्रॉक्सिमल एलईडी में एक क्रिटिकल स्टेनोसिस पड़ा था जो कि यहाँ पे अब बिल्कुल ही नजर ही नहीं आ रहा वो इसलिए नजर नहीं आ रहा कि वो प्रॉक्सिमल मोस्ट पोर्शन ऑफ एलईडी इज हिडन बिहाइंड द सर्कमफ्लेक्स दैट्स व्हाई इन सम केसेस These cranial views are not good to look at proximal LED. So proximal LED के अच्छे views caudal views होते हैं ये cranial views mid और distal LED के लिए अच्छे अब LED है कैसी If you compare the flow in LED with the circumflex, the flow is not that rapid. देखें तीन चार beats के बाद LED पूरी full होती है इसको क्या बोला जाता है TME2 flow. So this view is showing nice LED, but the flow is hampered, it is TME2 flow. और ये TME2 flow क्यों है? क्योंकि proximal LED में एक critical stenosis पड़ा। अब इस view में बड़ा अच्छा हम left main पे comment नहीं कर सकते। इस view में सिर्फ आप ये mid और distal LED पे comment करें, diagonal branches पे comment करें कि there is a good size diagonal branch coming which looks like free of any significant disease. Let's move on to the next view. अब ये देखिए, ये कौन सा view है? अच्छा इस ऑपरेटर ने थोड़ी सी सीक्वेंस ऐसी की है जो यूजुअल सीक्वेंस नहीं होती ये देखें क्या नजर आ रहा है इस व्यू की भी आपने शक्ल याद कर दी दिस इज कॉल्ड द वेब स्पाइडर व्यू स्पाइडर जिस तरह स्पाइडर की टांगे होती है स्पाइडर और स्पाइडर व्यू कौन सा होता है एलियो कॉडल या आप उसी फार्मूला के तहत देखना चाहें कि कैमरा कहाँ गया ये आपकी सर्कमफ्लेक्स आर्टरी है सर्कमफ्लेक्स जिस तरफ है कैमरा भी वहीं होगा कहाँ कैमरा होगा यहाँ पे एंड दिस रीजन इज कॉडल इन टूवर्ड्स द लेफ्ट This is eleocaudal or spider view. This spider view is good to look at left main bifurcation. ये left main बड़ी short सी है स्पेशन की ये देखो ये left main है यहाँ ऑस्टियन से यहाँ तक खत्म हो रही है इट इज बाइफरकेटिंग इन टू लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग एंड देन सर्कमफ्लेक्स आर्टरी और ये वही वाला एलईडी प्रॉक्सिमल का क्रिटिकल स्टेनोसिस नजर आ रहा है अब ऑपरेटर ने ये वाला व्यू क्यों किया है क्योंकि इससे पिछला वाला व्यू था ये क्रेनियल व्यू जिसमें शुरू वाला जो क्रिटिकल स्टेनोसिस एलईडी का छुप ही गया तो इसको ऑपरेटर को समझ आया कि ये जो क्रेनियल व्यूज हैं ये ज़्यादा हेल्प नहीं करने वाले जो कल्प्रेट लियन है वो छुपा हुआ है सर्कमफ्लेक्स के पीछे तो लेट्स गो बैक टू कॉडल व्यूज और कॉडल व्यूज ही और बना के देखते हैं तो शुरू में एपी कॉडल और आर्यो कॉडल वो पहले ही कर चुके थे ये देखिए ये एपी कॉडल कर चुके थे आर्यो कॉडल कर चुके थे एलियो कॉडल रहता था
तो इस क्रेनियल व्यू के बाद ऑपरेटर वापस गया और उसने एलियो कॉडल भी करके कॉडल व्यूज मुकम्मल किए ताकि ये प्रोक्सिमल लेडी का लियन क्लियर हो जी। उसके बाद सॉरी, नाउ दिस इज योर राइट कॉर्निया इंजेक्शन, इसको थोड़ा सा मैं रोक रहा हूँ एंड आई वुड लाइक इस पर कोई कमेंट करे इस राइट कॉर्निया आर्टरी के बारे में। ओके मैं चाहूँगा डॉक्टर अरसलान अगर आप अपनी साइड से जाएं पार्टिसिपेंट्स में और वहाँ पर जो आपको हैंड रेज होते हुए नज़र आ रहे हैं अटेंडीज सेक्शन के अंदर, किसी को भी आप उसके ऑप्शन में जाके अलाउ टू टॉक करेंगे। नज़र आ रहे हैं कि टू पार्टिसिपेंट्स रेज हैंड्स लेकिन उनको क्लिक करने से कुछ होता नहीं है। वहाँ पे आप उस पर अपना एरो लेके जाएंगे ना तो मोर लिखा आएगा या अलाउ टू टॉक लिखा आएगा। ओके आई थिंक आपकी साइड पे शो नहीं हो रहा। ओके ओके सो लेट मी ट्राई। आई एम अभी एबल टू सो आई वाज ट्राइंग टू पिक डॉक्टर फहद अली। डॉक्टर फहद अली इफ यू आर लिसनिंग मी, क्या आप अपनी साइड से अनम्यूट कर सकते हैं खुद को? Yes, sir. Okay, Dr. Fahad, welcome to the webinar. So please, I think आप एक बार देख चुके होंगे. So if you want to just tell us, what do you see here? Yes, sir. This is angiogram of the right system through Judkun right, and the view is LAO cranial view showing. जरा चलाएं इसको दोबारा थोड़ा सा. Ruslan, can we run again? Now you can see. Yes, sir. Yes. Showing moderate stenosis in the middle of the RCA and rest of the vessel is normal. Okay, Dr. Pal, thank you so much. Dr. Pal, would you like to tell us ke, is it a dominant right coronary artery or non-dominant right coronary artery? Or you are not sure? इसके डोमिनेंसी के बारे में कुछ बोलेंगे आप? यस सर। अच्छा पहले आप बताइए आपने इसको व्यू को रिकॉग्नाइज किया, सॉरी टू इंटरप्ट यू, आपने बोला कि ये एलियो क्रेनियल है। एलियो और एलियो क्रेनियल में थोड़ा सा आप अगर याद हो क्या फर्क होता है? एलियो क्रेनियल खासतौर पर किस चीज के लिए होता है? और आपको लेफ्ट सिस्टम के लिए भी अगर आपने देखना तो आपको प्रॉक्सिमल मिडल एंड डिस्टल पोर्शन जो है आप आरसीए का देख सकते हैं इसके अंदर। okay. जो प्रॉक्सिमल मिडल पोर्शंस जो हैं वो देख सकते हैं आराम से इसके अंदर। ओके सो लेट मी क्लेरिफाई दिस वंस अगेन, दिस इज प्लेन एलियो व्यू नॉट एलियो क्रेनियल व्यू, और वो इसलिए एलियो व्यू में आरसीए बिल्कुल अच्छे से सी की तरह नजर आती है जैसे कि इधर नजर आ रही है। ठीक है, आगे जो आरसीए की बाइफरकेशन है पीएलवी पीडीए ये वाइड अपार्ट नहीं नजर आती, खुली हुई नहीं नजर आती। इफ यू गिव मी अ मिनट मैं थोड़ा सा आपको इस तरह से ये नॉर्मल व्यू है आरसीए का, यूजुअल व्यू जिसको हम कहते हैं एलियो व्यू, एलियो जो पहला व्यू होता है एलियो व्यू, इसमें आरसीए आपको बड़ी अच्छी सी की तरह नजर आती है आगे बाइफरकेशन तक, ऊपर जाती हुई ब्रांच पी एल भी नजर आती है और ये पी डी ए नजर आती है। जब आप एलियो क्रेनियल जाते हो तो ये थोड़ी सी आरसीए चेंज हो जाएगी। अब मैं वो ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ। वेरी नाइस, सॉरी आई थिंक इट इज ऑलवेज अ गुड वे कि आपको ड्रॉ करें और आपकी ओरिएंटेशन बड़ी अच्छी क्लियर होती है उसके अंदर। ये पेंट पे ड्रॉ करना तो बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। मैं थोड़ा सा ना वो टच पैड टंग कर रहा है, मैं इससे ओके इसके पैड से कर रहा हूं।
कुछ इस तरह से समझ लीजिए। ये जो था आपका, ये प्लेन एलए व्यू था जिसमें आर सी ए सी की तरह नजर आती है, आगे बाइफर्केशन नजर आती है, लेकिन इसमें देखें ये बाइफर्केशन कितनी अच्छी खुल गई है। ये एलियोक्रेनियल है, एलियोक्रेनियल इस बाइफर्केटिंग ब्रांचेस को ज्यादा अच्छा दिखाता है और सी को थोड़ा सा छोटा बना देता है। सी उस तरह का खुला हुआ सी नहीं रहता, ठीक है। ये बड़ा अच्छा नाइस खुला हुआ सी था जो एलियो व्यू था। जब आप क्रेनियल जाते हो तो क्रेनियल इस क्रक्स को ऊपर की तरफ लिफ्ट करता है। ये क्रक्स लिफ्ट होने से क्रक्स के आगे का पोर्शन आरसीए का ज्यादा अच्छा क्लियर हो जाता है, जो पिछला पोर्शन था आरसीए का वो थोड़ा सा जम्बल्ड अप हो जाता है पार्शली। तो ये इसके लिए इतना अच्छा नहीं रहता एलियो क्रेनियल। अच्छा, नाउ गेटिंग बैक टू ज्योग्राफी, ये देखिए। सो इसमें आप देखें देयर इज अ वेरी नाइस सी। आगे जो पीएलवी और पीडीए हैं ये बहुत अच्छी सेपरेट नहीं हुई हुई, ये देखें। आई होप कि इसमें एलियो क्रेनियल लिया होगा इन्होंने। लेट मी सी अगला व्यू क्या है, हम किसी और सिटी में देख लेंगे अगर एलियो क्रेनियल हुआ। इसमें एलियो क्रेनियल लिया नहीं हुआ। अच्छा चलें, गेटिंग बैक, क्या इन्होंने इस लियन को डिस्क्राइब किया था कि ये मॉडरेट लियन। यहाँ पे देखें तो एक फ्रेम में आपको ये स्वीयर लियन लगेगा, यहाँ तो एक फ्रेम में आपको ये स्वीयर लग भी सकता है, लेकिन एक्चुअली आपने कमेंट करना होता है डायस्टोलिक फ्लेम पे। तो यू कैन गो बैक एंड फोर्थ, इसको रन करके देखें, अगर आपको क्लियर कट स्वीयर टाइटिंग लग रहा तो यू कैन ऑलवेज से मॉडरेट। मॉडरेट कहने पर आपको कोई फेल नहीं करने लगा। अगर आप इसको कहते हैं मॉडरेट है तो बस ठीक है, आपको बस फिर अगला ये पूछा जाएगा अगर ये मॉडरेट है तो इसका करना क्या है, वो आपको पता होना चाहिए कि मॉडरेट है तो क्या। इसको कुछ लोग ऑडियंस में स्वेयर भी कहेंगे, कुछ मॉडरेट भी कहेंगे, कोई बात नहीं, स्वेयर भी कहते हैं तो चलेगा, क्योंकि ये दरमियान सा, मुझे भी ये इंटरमीडिएट सा लिए नजर आ रहा है। ये वाला व्यू कौन सा है जी? ये है अब आर सी ए का अनयूजुअल वाला व्यू, ऑपोजिट व्यू, योर आर ओ व्यू। आर ओ व्यू में क्या होता है, आर सी ए को क्रक्स बिल्कुल छुप जाता है राइट साइड पे आके, और ये जो आर सी ए का वर्टिकल सेगमेंट था ये बड़ा अच्छा और क्लियर है। अब क्योंकि आर सी ए मिडल में एक लियन था तो उसको क्लियर करने के लिए ये आर सी ए का ये आर ओ व्यू लिया गया, जिसमें ये स्ट्रेट हो गई आर सी ए। नाउ यू कैन जस्ट कंसंट्रेट ऑन दिस वर्टिकल सेगमेंट ऑफ आर सी ए। शुरू वाला हॉरिजॉन्टल सेगमेंट भी अच्छा नहीं नजर आएगा, अगला वाला हॉरिजॉन्टल भी अच्छा नहीं नजर आएगा। ये जो स्ट्रेट सेगमेंट था आर सी ए का, इसको और क्लियर करने के लिए होता है ये आर ओ व्यू। अब हम आगे आते हैं, एक दफा क्विकली हम इस एंजियोग्राम को दोबारा देखेंगे और इसको डिस्क्राइब करेंगे और डिसीजन देंगे इसके बारे में। सो दिस वाज़ द फर्स्ट व्यू, ये सेकंड व्यू, थर्ड व्यू। ओके, सो आई एम गोइंग टू सेलेक्ट मोहम्मद अवैस। मोहम्मद अवैस, आर यू देयर? यस सर, आई कैन लिसन टू यू। Thank you, Mohammad Abbas. So you can take a look at the three running clips and you can give us your findings. So this is the same angiogram that was already discussed. So I need to comment on this only, or? जी, आपने इसका एक composite up diagnosis देना है कि इसको brief, आपसे पूछा जाता है कि briefly इसको report करें। आपने दो sentences में बताना है कि क्या है इस angiogram। Well, this angiogram is showing that there's a severe lesion at the proximal left anterior descending artery, and there's also some moderate stenosis at ramus or high obtuse margin, and some moderate stenosis at the mid right coronary artery. So, and there is also reduced flow in the left anterior descending artery, which is suggestive of an acute coronary syndrome setting. वेरी गुड, एक्सेलेंट। अच्छा, अब आप मुझे ये बताएंगे कि आप जब भी एंजियोग्राम देखेंगे ना, आपने इसको डिवाइड कर लेना है डिसीजन देते हुए दो में, कि वेदर इज इट ए लेफ्ट में डिजीज और नॉन लेफ्ट में डिजीज की बात है। तो ऑब्वियसली वी डिडंट फाइंड एनी सिग्निफिकेंट लेफ्ट में डिजीज इन दिस। तो हमारा सिनेरियो अभी लेफ्ट में डिजीज वाला नहीं चल रहा, हमारा होगा अदर देन लेफ्ट में वाला। सो आपने इसका, जब दोबारा मैं बता रहा हूँ कि जब डिसीजन देना है कि इसका करना क्या है, करना क्या है कि वक्त आपका सबसे पहले जेहन में क्या आना चाहिए, सर्वाइवल। सर्वाइवल के बारे में आपने सोचना है कि इस पेशेंट में सर्वाइवल की कोई इंडिकेशन बनती है। कैबिज के साथ सर्वाइवल की क्या इंडिकेशन थी?
Yes, sir. So in this patient, the survival indication with CABG is not there because there is no proximal LED with one more major coronary artery. So there is only major disease in a proximal LED. But in the setting of ACS, I would suggest there would be a survival benefit with PCI as well. Okay. So can you back up your decision? ये आप को जो कोट कर रहे हैं कि एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम में इस एलईडी को करने का सर्वाइवल बेनिफिट होगा, इसके पीछे रेशनल क्या है या साइंटिफिक एविडेंस? सो बेस्ड ऑन द 2011 एसीसी गाइडलाइंस, सो इन द सेटिंग ऑफ एसीएस प्रॉक्सिमल एलईडी व्हिच इज ग्रेटर देन 50% इफ यू गोइंग टू इंटरवीन इट इन द सेटिंग ऑफ एसीएस विल हैव अ सर्वाइवल बेनिफिट. वो तो लेफ्ट ब्रेन की बात थी, proximal LED की बात नहीं थी. Please correct me if I'm wrong. You guys are open to comment. I think, sir, more than 70% in the ACS setting proximal LED. This is what I remember, but I need to go through it again. So, मैं अपना वर्जन इस पे दूं तो मैं अगर इस एंजियोग्राम को देखूं तो मैं पहले सोचूंगा किसका सर्वाइवल बेनिफिट कैबिज की जो इंडिकेशन. अब लेफ्ट में वाली तो बात छोड़ दी, नॉन लेफ्ट में डिजीज में सर्वाइवल बेनिफिट कैबिज का कब आता है? जब सिग्निफिकेंट ट्रिपल वेसल डिजीज हो. तो ट्रिपल वेसल डिजीज सिग्निफिकेंट नहीं है. एलईडी का सिग्निफिकेंट लियन है, आरसीए का मॉडरेट है, सर्कमफ्लेक्स का मेजर वेसल में सिग्नल नहीं है, तो ट्रिपल वेसल डिजीज नहीं है. दूसरी इंडिकेशन थी प्रॉक्सिमल एलईडी विद वन मोर मेजर वेसल. सो प्रॉक्सिमल एलईडी तो है, वन मोर मेजर वेसल आरसीए, उसमें स्टेनोसिस है, लेकिन सिग्निफिकेंट हम कॉन्फिडेंट नहीं है, हम मॉडरेट बना रहे हैं उसको. अगर वो सिग्निफिकेंट होता तो अगेन हम कह सकते थे कि कैबिज सर्वाइवल बेनिफिट देगा. थर्ड आपका सर्वाइवल बेनिफिट आता है कि अगर आपको बताया हो कि ये डायबिटिक है और मल्टीवेसल डिजीज है. सो मल्टीवेसल डिजीज उस तरह की है नहीं, वो डायबिटीज का हमें पता नहीं. सो हमें सर्वाइवल बेनिफिट की, जहाँ सर्जरी की बात करें, कोई इंडिकेशन नहीं मिल रही. और हमने 2011 की अभी जो गाइडलाइन रिवाइज की थी, लेफ्ट मेन के अलावा पीसीआई का कहीं पर अनसर्टन था सर्वाइवल बेनिफिट. सर्वाइवल वाली तो बात खत्म हो गई. अब जब सर्वाइवल की बात खत्म हो जाती है तो बात आ जाती है सिम्प्टोमेटिक रिलीफ की या एसीएस को ठीक करने की. वहाँ पे आपका डिसीजन बेस करेगा सिंटेक्स स्कोर. अब इस एंजियोग्राम को देखते हुए सिंटेक्स स्कोरिंग आप करेंगे तो ये हाई सिंटेक्स स्कोर में तो बिल्कुल भी नहीं जाएगा. Yes, sir. ये जाएगा लो सिंटेक्स स्कोर कैटेगरी में या ज़्यादा से ज़्यादा मीडियम में. आई होप इसका कैलकुलेट किया जाए तो ये इसमें एलईडी का टाइप ए सा लियन है और आरसीए का एक मॉडरेट सा लियन है, तो दिस विल मोस्ट लाइकली फॉल इनटू द फर्स्ट कैटेगरी, माइल्ड कैटेगरी, सिंटेक्स स्कोर लेस देन 22. So, इस तरह के केसेस में, और ये लियन भी एलईडी का बड़ा स्पेटिस सा टाइप ए टू बी लियन है, तो पीसीआई वुड बी माय प्रेफर्ड अप्रोच टू ट्रीट दिस केस. और फिर पूछा जाएगा कि ये राइट कॉर्नियल आर्टरी का क्या करना है, तो आप सबको ही पता है कि जहाँ मॉडरेट लियन आ रहा हो तो डिसाइड करने के लिए क्या करते हैं, यू हैव टू गो फॉर एफएफआर और आईएफआर. आईएफआर. अच्छा, आगे कोई कमेंट करना चाहेगा इस पे या हम अगले केस पे चलें? Thank you, Abbas. Thank you so much. Okay, so I have comments और वो बिल्कुल आपकी बात को वो सेकंड कर रहे हैं. और एफ एफ आर का उन्होंने कहा है कि बिल्कुल एफ एफ आर और आई एफ आर की तरफ जाएंगे अगर मीडियम में स्टेनोसिस हमें मिलेगी मीडियम. सर वी शुडंट एक क्वेश्चन इस पर पूछा जाता है जो कि आप गाइडलाइंस पढ़ी होंगी बताएंगे कि लेट्स से दिस पेशेंट came with STEMI or LED, तो no doubt आपने fix कर दिया. Would you like to go ahead doing IFR or FFR of RC in the same setting or at some later stage? इसको stage करना चाहेंगे या उसी वक्त करना चाहेंगे RCA को assess? और अगर significant FFR आए तो angioplasty उसी वक्त करना चाहेंगे या बाद? Quick comments अगर हमें आ जाए, right coronary artery को साथ ही कर देना चाहिए या बाद में करना चाहिए? So we have Dr. Hikmat right now. Dr. Hikmat, can you unmute yourself? Dr. Hikmat, can you hear me? Can you hear me, Dr. Hikmat? Yes, Dr. Hikmat. Dr. Hikmat, aapne question sun liya tha Dr. Arslan ka? Sir, said that can we do the IFR, FFR in the same setting if we are fixing the LED in the SC setting? So I think it can be done at the same setting as well. But I think so from the guidelines that we can do and we can assess the moderate lesion as well with FFR at the same setting. And what is the scientific background
ओके आप रैशनल इसका क्या देंगे हाउ कैन यू जस्टिफाई दिस आई थिंक वी हैव सम गाइडलाइंस लाइक द डायनामी या फ्रामिल गाइडलाइंस ट्रायल्स आई थिंक दे सजेस्टेड दैट व्हाट आई रिमेंबर आई नीड टू गो थ्रू वंस अगेन राइट व्हाट आई रिमेंबर दैट दे कैन बी डन एट द सेम सेटिंग स्टैमी की गाइडलाइंस की जो 2015 की अपडेट थी उसमें एक दो ही मेजर बातें थी उसमें से एक ये भी थी ओके डॉक्टर स्कान आई एम जस्ट सर कटिंग यू आई हैव टेकन अनदर कैंडिडेट डॉक्टर सैयद वकार अहमद डॉक्टर वकार आर यू विद अस वुड यू लाइक टू कमेंट ऑन द क्वेश्चन अस्सलाम वालेकुम ओके सो आई थिंक देयर इज अ paper just now in May 2020 they've just recently given out a paper about non-culprit arteries in ACS and they've suggested that FFR in an ACS is can underestimate the non-IRA and that is probably because of the you cannot achieve proper hyperemia in the ACS setting so an IFR would be better in that particular setting in the same setting so I think it's not yet recommended but I think they've suggested that an FFR in a state setting would be better and the trials that have seen the Danami and the Prami I think only Prami was the one that had it on the same setting I think the Danami one or the other ones did not really have it on the same setting they had it staged I think acute compare and Prami were the only ones so I'm sure I think Dr. Aslan can guide us better over here thank you Dr. Vakar thank you so much जी आपने बड़ा अच्छा आंसर दिया और बड़ा अच्छा आपने वो आपका नॉलेज भी बड़ा अच्छा है मेरी अप्रोच कैंडिडेट्स के लिए ये होगी कि ट्रायल्स नए नए आते रहते हैं ज़रूर आपको पता होना चाहिए आपसे जनरल पूछ भी लेते हैं यू ट्राई टू स्टिक टू द गाइडलाइंस जो गाइडलाइन में चीज़ आ गई होती है बेस्ड ऑन मल्टीपल ट्रायल्स सो अगर तो ये राइट कॉर्नियल आर्टरी का सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस होता तो 2015 की गाइडलाइंस आपको ये कहती हैं कि आप करना चाहें तो कर सकते हैं इट डिपेंड्स ऑन मल्टीपल फैक्टर कोई मस्ट नहीं है कि करें करना चाहें तो कर भी सकते हैं अब क्योंकि इस तरह का मॉडरेट टीएन आ रहा है तो मॉडरेट टीएन अनलेस के कोई कल्प्रिट हो तो कोई एमरजेंसी नहीं होती आपको असेस करने के लिए आईएफआर या एफएफआर की मदद लेनी है बिल्कुल डेफिनेटली एफएफआर एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम की सेटिंग में कंट्रोवर्शियल है कि रिलायबल रहता है कि नहीं रहता तो लॉजिकल सा आंसर इसका ये हो सकता है कि अगर ये राइट कॉर्नियल आर्टरी को आप सिग्निफिकेंट कहते हैं तो आप साथ फिक्स कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं 2015 की गाइडलाइन आपको ये कहती है लेकिन अगर मॉडरेट लियन आ रहा है तो इट्स बेटर कि इसको बाद में असेस कर लिया जाए कोई एमरजेंसी नहीं जस्ट फिक्स द एलईडी लियन एंड कम अगेन एट अ लेटर स्टेज असेस राइट कॉर्नियल आर्टरी लियन एंड इफ इट इज सिग्निफिकेंट यू कैन गो अहेड विद स्टेंटिंग ऑफ राइट कॉर्नियल आर्टरी एज वेल अगर ये सिग्निफिकेंट आरसी होता तो इसी वक्त फिक्स हो सकता आई थिंक लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्टडी अगर और कोई इंपॉर्टेंट सवाल नहीं है अब मैं दो तीन रन दे के अगले व्यूज पे जाता जाऊंगा हम पूरी स्टडी देखेंगे और उसके बाद कोशिश करेंगे कि किसी सेगमेंट्स ले लें और उसके बाद हम इसका डिसीजन डिस्कस कर लें ग्रेट सो समटाइम्स दे शो यू वन सिंगल क्लिप एंड समटाइम्स दे गो थ्रू ऑल द क्लिप्स ऑफ द सेम पेशेंट एंड देन दे स्टार्ट टेकिंग द वाइवा रिगार्डिंग द सीडी एंड दे मूव विद द क्वेश्चंस और ये बिल्कुल भी ना घबराएं कि आप अगर आपको जल्दी में नजर नहीं आ रहा एग्जामिनर आगे जा रहा है तेज जा रहा है तो यू कैन ऑलवेज से के सर थोड़ा मैं दोबारा देखना चाहूँगा तो इसमें कोई हार्म नहीं है आपको कोई भी नहीं कहता आपको फेल करने के लिए कोई नहीं बैठा हुआ है हाँ जहाँ पे क्लियर कट नज़र आ रहा हो और आइडिया हो जाए कि यार इस कैंडिडेट को पता ही नहीं है तो फिर वो कहते हैं यार टाइम क्या ज़ाया करते हैं वरना तो इस चीज़ को अप्रिशिएट किया जाता है कि कैंडिडेट कहे कि मैं वो चीज़ देखना चाहता हूँ ये चीज़ देखना चाहता हूँ लेट मी हैव अनदर लुक तो इसको हमेशा अप्रिशिएट किया जाता है तो परेशान ना हो पैनिक ना करें कि जल्दी जल्दी देखना जल्दी जल्दी देखना बिल्कुल कोई जल्दी नहीं होती वहाँ पे टॉक्स में फिर कोई जल्दी हो सकती है लॉन्ग केसेस में एंजियोग्राफी देखते हुए बिल्कुल तसल्ली से इत्मीनान से देखें कोई जल्दी नहीं ओके सो डॉक्टर नाहिदा इज हियर डॉक्टर नाहिदा इफ यू कैन हियर मी कैन यू अनम्यूट योरसेल्फ फ्रॉम योर साइड इफ यू आर विलिंग टू टेक दिस केस यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ और आई विल टेक
the candidate. Okay, I think I will take Dr. Ajab Khan. And Dr. Ajab Khan, are you there? If you want to take this case, you can unmute yourself. जी डॉक्टर अजब, आई थिंक आप एक दफा देख चुके, वालेकुम अस्सलाम, आई थिंक आप एक दफा गो थ्रू कर चुके होंगे, सो यू कैन टेक, यू कैन स्टार्ट केस डिस्क्रिप्शन, और यू वांट डॉक्टर अरसलान टू आस्क योर क्वेश्चन एंड देन यू वुड लाइक टू आंसर देम हिम. आप इसके स्नेरियो में पेशेंट कम इन विद नॉन स्टेमी एंड ही इज डायबिटिक, बाकी और कोमोर्बिडिटीज नहीं, रेनल फंक्शंस आर फाइन एंड पल्मोनरी फंक्शंस आर फाइन. 50 years का middle age guy है, non ST elevation के साथ smoker आया है, और ये angiography है. अब आपने इसको एक हमें brief description भी देनी है और अपना decision भी देनी है. I hope कि आप सब देख चुके हैं, तो specific view देखना चाहें तो मुझे बता दें. Sir, I would like to start from the first angiogram. Angiogram of the left coronary system. And this is caudal view done with the Judkin, left Judkin, showing normal flesh block, and the cirque is non-dominant, and it's okay. Without any coronary artery lesion, and I cannot appreciate the LAD, so I would like to go for the cranial view. So are you sure that this circumflex is non-dominant? You said dominant. But did you say dominant or non-dominant? No, it's non-dominant, sir. I cannot localize the PD, sir. So, is it a very good view to look at PD or not? Sir, I can appreciate PDA, but I don't think there is any significant PDA in this, sir. Which is the best view to look at the PDA of left system, if it is coming from, sir, left circumflex? The best view is, sir, LAO cranial, in which we can clearly see the PDS. Okay, it's fine. So you should say, sir, I'm not very much sure. If you show me LAO cranial, apical view, I would definitely tell you that is it a circumflex, is the circumflex dominant or not. So rightly so, this circumflex doesn't seem like dominant, although this is not the correct view to comment on that. Aage chale, and rightly so, you said that let's go on to the cranial view where there are important findings. So would you like to comment on this view now? Sir, here it seems, sir, ye view jo hai, sir, most probably this is RAO cranial, sir. And why not AP cranial? Basically, sir, one thing is I can correlate it with the spine, and the second thing, sir, which you told us about this cirque is moving, it's slightly towards the right of the patient. Very good. Dekhen spine to isme nazar hi nahi aa rahi na aapko, sir. To aapko circumflex help kar rahi hai ki circumflex middle mein nahi hai, right pe drag hui hai, right pe drag hui hai, to camera right pe gaya, sir. Aur dusra saath saath aapko led ki shakal bhi yaad kar di hai ki RAO cranial mein bilkul aisi hi nazar aati hai, AP cranial mein darmiyan mein aa jati hai led, like this. Dr. Ajab, would you like to describe the angiogram? Bilkul, sir. There is a, I would like to, sir, comment on the positive findings. There is a critical discrete lesion in the mid LAD, and it looks like a bifurcating. But I would like to run it frame by frame to look for the ostium of the diagonal, sir. Can you see it now? I'm moving it frame by frame. Or yes, sir. If you are confused about the diagonal ostium, is there another good view to look at the diagonal? Yes, sir. We can look in LAO cranial, and we can also look in. So let's go on to LAO cranial. So this is LAO cranial. Can you have a better look at the diagonal here? Yes, sir. One frame. So, yeah, this is good. नजर आ रही है. This is your LAD going. This one is diagonal. आप मैं सर थोड़ा सा frame by frame दोबारा चलाता हूँ.
It looks like a bifurcating with the Medina class 111 and 111 triple one. Sir. Very good. So rightly so, you know, No, sir. There is nothing significant other than this critical lesion, sir. This bifurcating. LED ka segment kaun sa hai? Ye nahi bataya aapne. Sir, mid segment. As it is so this is a discrete sort of 20 10 se वैसे बस 10 का बन ही जाता है कोई बात नहीं bottleneck you can say discrete lesion of mid LED and it's a bifurcating lesion involving an important diagonal branch that looks of good size and length and its ostium is also involved and if you are asked about the Medina classification directly so this is Medina classification 111 जी और राइट कॉर्नियल आर्टरी के बारे में क्या ख्याल था आपका दोबारा देख लेते राइट कॉर्नरी एंजियोग्राम विद डोमिनेंट राइट सिस्टम सर एंड देयर इज सर डू यू फाइंड एनी सिग्निफिकेंट सिनोसिस नो सर देयर इज माइनर ट्यूबुलर टू डिफ्यूज लेजन इन द मिड proximal to mid course this one okay yes sir and what for this lesion sir I will like to ye vessel this is pda this is pda sir posterior descending and I would like to look in the sir ap cranial to clarify this helio cranial thoda sa cranial karna hai cranial ja ke crux ko upar ki taraf leke jana hai taki ye khul jaye unfortunately ye study mein hamare paas cranial view hai nahi rca ka so this looks like a moderate lesion at the ostium of PDA. जी अब आप इसको थोड़ा सा ब्रीफ कर दें कि ये कॉर्नियल आर्टरी डिजीज है किस तरह की है सिंगल वेसल डिजीज है डबल वेसल डिजीज है ट्रिपल वेसल सर बेसिकली वी विल लेबल इट एज एसेंशियली सिंगल वेसल कॉर्नियल आर्टरी डिजीज लेकिन बात आपने पूरी कर देनी है क्योंकि बड़ी सी डायग्नोसिस है ना इन्वॉल्विंग ए गुड साइज डायग्नल ब्रांच एज वेल यस सर मैनेजमेंट स्ट्रेटजी मैनेजमेंट स्ट्रेटजी में अगेन सबसे पहले हम देखेंगे कि इस पेशेंट को सर्वाइवल बेनिफिट दिया जा सकता है सर्वाइवल बेनिफिट देखते हुए सबसे पहले हमने लेफ्ट मेन का देख लिया कि लेफ्ट मेन में तो स्टीनोसिस ही नहीं सो दिस इज नॉन लेफ्ट मेन डिजीज सो नॉन लेफ्ट मेन वाली इंडिकेशन में अब आप बात करें कि सर्वाइवल बेनिफिट कुछ बनता है एंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट नॉन लेफ्ट मेन डिजीज वी आर टॉकिंग अबाउट सर्जिकल सर्वाइवल बेनिफिट ऑब्वियसली लेफ्ट मेन के आगे PCI कोई सर्वाइवल बेनिफिट नहीं देती है कैबेज का देखना है कि सर्जरी इस पेशेंट को सर्वाइवल बेनिफिट देती है या नहीं देती सो ये इंडिकेशन में फॉल करता है कि नहीं सर्वाइवल बेनिफिट सर ये आई डोंट अगर ये सर ACS के सिनेरियो में तो मतलब वैसे तो इसकी इसमें PCI हम सर प्रेफर करेंगे एंड क्योंकि एसेंशियली सिंगल वेसल है अगर PDA की लीजन सीवियर ना हो तो एंड ओ पी डी के अगर सीवियर हो भी जाए तो देखें वो जो इंडिकेशन है सर्जरी की दो वेसल से ली वो है प्रॉक्सिमल एलईडी विद अनदर मेजर वेसल सो दिस इज नाइदर प्रॉक्सिमल एलईडी दिस इज मिड एलईडी और उधर मेजर वेसल भी नहीं आरसीए की ब्रांच में जाके सो ये वो वाली इंडिकेशन में फॉल नहीं करता सो दिस इस पेशेंट को रिवर्स करके आप कोई गाइडलाइन वाइज सॉरी सर्वाइवल बेनिफिट नहीं दे रहे सिम्प्टोमेटिक रिलीफ की तरफ लौट जाएंगे अब सिम्प्टोमेटिक की बात करें तो अगेन यू हैव टू डिसाइड अकॉर्डिंग टू सिंटैक्स एंड सिंटैक्स टू उसमें आप करेंगे तो व्हाट डू यू थिंक सिंटैक्स स्कोर इसका कैसा निकलना चाहिए सिंटैक्स प्लीज का बिलो सर 22 ही होगा मोस्ट प्रोबब्ली सर लो सिंटैक्स वुड यू लाइक टू कमेंट ऑन दिस कि ये एलईडी का जो ये था इज इट टाइप ए लीनियर बी और सी लीनियर सो सेगमेंट वाइज जितनी नीचे आती है तो सिंटैक्स सेगमेंट स्कोर भी कम होती जाती है दूसरा ये कि बाकी जो इसके बड़े फैक्टर है कि ये ट्यूबुलर नहीं है डिफ्यूज नहीं है सर कोई कैल्शियम नजर नहीं आ रहा थ्रोम्बस नहीं है कोई बाइफर्केशन है बाइफर्केशन का बेशक कुछ स्कोर होगा सर कोई यूरोट्रोस्टियल लीजन नहीं है सर एंड इसके पैरामीटर नहीं सर सिंटैक्स एएचए क्लासिफिकेशन की बात करें तो ये टाइप ए बी सी में से कौन सी लिए लगती है आपको एलईडी टाइप ए लिए है या आपको अगर नहीं आता तो हम स्किप कर देते हैं देखें इस पे एक मेजर साइड ब्रांच निकल रही है उसकी वजह से ये एक ही कैटेगरी से निकल जाती है और ये इसकी लेंथ भी ऑलमोस्ट 10-12 बन रही है तो इट इज सॉर्ट ऑफ टाइप बी लीन
अच्छा आपने हमने मैनेजमेंट स्ट्रेटजी की तो बात कर ली कि इसका सिंटैक्स स्कोर कोई ज्यादा नहीं एक्सपेक्टेड तो मोस्ट लाइकली वी कैन कंटिन्यू उनकी साइड से कोई प्रॉब्लम आया तो वो इस वक्त हमारे साथ नहीं है डॉक्टर साहब ने बड़े अच्छे कमेंट्स दिए कि हमने एक बात तो क्लियर कर ली कि सर्वाइवल बेनिफिट की तो इधर बात ही नहीं है सिम्प्टोमेटिक बेनिफिट की बात हो रही है और सिम्प्टोमेटिक बेनिफिट में सिंटैक्स स्कोर इज लाइकली टू बी इन द लोअर कैटेगरी और एट मोस्ट इन द मिडिल कैटेगरी 24-25 का हो सकता है सो पी सी ए बेहतर रहेगी कैबिस से अच्छा पी सी ए की थोड़ी सी बात अब इधर हो सकती है कि ये क्योंकि बाइफर्केशन है तो आप क्या करना चाहेंगे तो आप सिंपल सी बात करें कि गाइडलाइन जो आपको कहती हैं आपकी एच ए की गाइडलाइन में इनी 2011 की गाइडलाइन में लिखा हुआ था शायद क्लास वन या टू इंडिकेशन था कि बाइफर्केशन लियन फर्स्ट स्ट्रेटजी शुड बी प्रोविजनल सिंगल स्ट्रैंड स्ट्रेटजी बस इतनी बात जरूर याद रखें आपके लेवल पे कि आप इसको सिंगल स्ट्रैंड से ही करना चाहेंगे प्रोविजनली दोनों आर्टरीज को वायर कर देंगे तो कोशिश करेंगे कि सिंगल स्ट्रैंड से ही हो जाए अगर सिंगल स्ट्रैंड से ना हुआ तो फिर आप डेडिकेटेड बाइफर्केशन स्ट्रेटजीज भी देंगे एंड आपको कुछ लोग इंटरेस्ट रखते हैं वो इसको जरा स्टडी भी कर लेते हैं लेकिन ना भी आता हो तो इस लेवल पे इतना एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप इतना बता दें कि बाइफर्केशन स्टेंटिंग करेंगे जिसमें दो तीन टेक्निक्स के आपको नाम पता होने चाहिए टैप क्या होता है क्यू लॉक क्या होता है क्रश डी के क्रश मिनी क्रश इतना मोटा मोटा तो आप तस्वीर देख के याद कर सकते हैं तो इस तरह के केस में थोड़ी डिस्कशन जनरेट हो सकती है बाइफर्केशन स्टेंटिंग के बारे में डॉक्टर मदिया फातिमा वांट्स टू जॉइन इन Dr. Madhya Fatma, if you have some question or you want to comment on the ECD, sorry, the angiogram, you can unmute yourself if you want to join in or we will move ahead. Okay, sir. I think we can continue. डॉक्टर सीब हमारा अब थोड़ा सा फीडबैक पार्टिसिपेंट्स का कैसा है और कितने पार्टिसिपेंट्स हैं मैं ये सोच रहा हूँ कि हमने कहाँ तक लेके जाना है इसको पार्टिसिपेंट्स तो मेरे साइड पे तो जो चैट बॉक्स है जो क्वेश्चन आंसर सेशन है वो फुल हुआ है क्वेश्चन आंसर मैं अभी देख रहा हूँ कि 50+ क्वेश्चंस मेरे पास ऑलरेडी हैं उनके जवाब भी मैंने अभी आपसे देने हैं तो हम इसको कंटिन्यू करते हैं कोई दो तीन सीरीज तो और देखते हैं थोड़ा सा पेस बढ़ा देते हैं आप प्लीज जी जी प्लीज कंटिन्यू कीजिए मेरे ख्याल आप उसको गो थ्रू कर दें हम जो है ना वो थोड़ा इंटरेक्टिव सेशन जरा कम कर लेते हैं क्योंकि उसमें अब आने वाले केसेस में मैं अपनी अप्रोच आपको बताता जाऊंगा इनको डिस्क्राइब भी खुद ही कर दूंगा अगर आप लोग कुछ पूछना चाहें कमेंट करना चाहें तो सॉरी सो ये देखें दिस इज एंजियोग्राफी ऑफ लेफ्ट कॉर्नी सिस्टम जिसमें आपको नजर आ रहा है लेफ्ट में इस बाइफर्केटेड The left main is bifurcating to left anterior descending a circumflex artery. This is obviously AP caudal view. Next view is aryocaudal. Ab aryocaudal, jab aap gaye aryocaudal to thoda sa circumflex aur obtuse margin aur achhi aapko nazar aane lagi. And now here you can see ki badi si obtuse margin branch ja rahi hai jisme you can see obtuse marginal hai ya ye ramus intermedius bhi ho sakti hai. Ye hum spider view jo aryocaudal view hai usme clear kar lenge ki is it ramus intermedius or is it high obtuse margin jo bhi ho ye acche size ki vessel hai jisme proximally ye critical stenosis pada let's go on to the next view so now this is a cranial view looks like epicranial jisme yahan se led aapko niche jati nazar aa rahi hai aur usme flow thoda sa hampered hai this looks like timidal flow and this timidal flow is due to this severe stenosis here right there this stenosis right after the origin of this stagnant branch this stenosis so the aur ye segment kaun sa hai running mein dekhe to bada septal perforator ye aa raha hai aapka ye wala niche hai so this is your proximal stenosis ab diagonal ke baad bhi ho to aapka proximal stenosis still ho sakta hai ye diagonal high nahi kar rahi hai septal perforator major septal perforator late nahi kar raha hai so this is severe stenosis of proximal led और स्कोर कैसे क्लासिफाई करेंगे इट लुक्स लाइक डिस्क्रीट लीजन नॉन कैल्सिफाइड अ बिट हेजी आगे चलते हैं हम अब ये एलियोक्रेनियल आ गया है जिसमें एलईडी थोड़ी सी इस तरफ आ गई सर्कमफ्लेक्स लेफ्ट पे चलेगी एलियोक्रेनियल इसमें भी टीमी टू फ्लो आप देख सकते हैं थोड़ा सा हैम्पर्ड दिस इज योर स्पाइडर व्यू जो कि हमें क्लियर करेगा कि वो जो वेसल थी जिसमें स्टेनोसिस था वो ऑब्ट्यूज मार्जिनल थी या रेमस थी सो क्लियरली left main is dividing into two vessels not three vessels and this second vessel is given into this branch
So this was actually obtuse Bartzell branch. है अच्छे साइज की और इसमें sphere stenosis पड़ा हुआ है. So we may consider it one of the major lesions. So up till now in the left system we have got sphere stenosis in proximal LED with some haziness and a sphere stenosis of proximal obtuse Bartzell branch, right? Then we go on to the right system. This is RCA. मैं इसको थोड़ा सा प्ले करता हूँ. अगेन दिस इज द बेसिक व्यू ऑफ सॉरी आर सी ए जिसको हम क्या बोलते हैं एलए व्यू. एलए व्यू में नाइस सी सी शेप आर सी ए नजर आ रही है और आगे वो बाइफ्रिकेट होती नजर आ रही है. इसमें आप देख लोग देख सकते हैं कि जो आई कैचिंग व्यू स्टेनोसिस है वो यहाँ पे है ये वाला. तो अगेन ये माइल्ड है मॉडरेट है या सीवियर है. देखें ये आई कैचिंग हो गया कुछ ना कुछ तो है एटलीस्ट ये माइल्ड नहीं और ये स्वीयर स्वीयर हो सकता है नहीं हो सकता. इसको ज़्यादा सेफ कहना है कि ये मॉडरेट आप इसको कहते हैं तो ज़्यादा सेफ रहेगा इसे कि मॉडरेट सा लियन लग रहा है. तो दिस इज अ डोमिनेंट राइट कॉर्नियल आर्टरी विद मॉडरेट डिस्क्रीट लियन इन इट्स मिड सेगमेंट प्रॉक्सिमल टू मिड. ऑलमोस्ट यहीं पर प्रॉक्सिमल मिड का जंक्शन होता है. यू कैन ऑल्सो से एट द जंक्शन ऑफ प्रॉक्सिमल मिड सेगमेंट मिड भी कहते हैं तो गलत नहीं होगा. तो दिस इज अ मॉडरेट लियन इन द मिड सेगमेंट ऑफ राइट कॉर्नियल आर्टरी विच इज द डोमिनेंट पर्सन. सो इसको आप ब्रीफली देखें तो इस पेशेंट में था क्या लेफ्ट मेन वॉज नॉर्मल. There was sphere stenosis of proximal LED, sphere stenosis of OM, and moderate lien in right coronary artery. अब DCN क्या देंगे? DCN देते हुए अगेन सोचें कि left main disease है या नहीं है. Left main निकल गई. अब ये non left main disease है. Non left main disease में अब आप उस तरफ चले जाएं कि survival benefit. Survival benefit की पहली indication कि आपकी three major vessels में stenosis हो वो वाली बात तो है नहीं इधर. दूसरी बात प्रॉक्सिमल एलईडी के साथ वन मेजर वेसल में हो. प्रॉक्सिमल एलईडी तो है लेकिन मेजर वेसल का सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस नहीं है. सो ये कैबेज के सर्वाइवल बेनिफिट की दूसरी बात भी निकल गई. थर्ड था कि मल्टी वेसल डिजीज विद डायबिटीज वो भी हमारे पास डाटा नहीं. सो कैबेज इस पेशेंट में भी कोई सर्वाइवल बेनिफिट नहीं दे रहा. तो पीसीए का तो वैसे ही कोई सर्वाइवल बेनिफिट इस तरह नहीं होना. तो लेट्स टॉक कि इसका होगा क्या. यू कैन से कि कोई भी रिवेस्टेशन स्ट्रेटजी ले लें तो सर्वाइवल बेनिफिट के लिए नहीं हम कर रहे सिम्टोमेटिक बेनिफिट के लिए कर रहे हैं. एंड वी विल डिसाइड अपॉन द सिंटेक्स स्कोर एंड मोस्ट लाइकली दिस पेशेंट विल आल्सो फॉल इन लो एट मोस्ट मीडियम कैटेगरी. मोस्ट लाइकली दिस विल फॉल इनटू लो सिंटेक्स स्कोर कैटेगरी. अगेन ये बिल्कुल पिछले वाले पेशेंट जैसा लग रहा है जैसा पहला किया था हमने. इसमें भी आपका डिसीजन क्या होगा पीसीए टू एलईडी. अगेन ये डायगनल अंदर इन्वॉल्व हो सकती है. तो आप कहेंगे प्रोविजनल सिंगल स्ट्रैंड स्ट्रेटजी one stent to LED and that's it. Right coronary artery की बात हो तो आप कह सकते हैं कि right coronary artery अगर तो ये stable coronary artery disease है तो इसी वक्त इसका IFR करके देख लें IFFR करके देख लें. अगर ये acute coronary syndrome setting है तो थोड़ा सा controversial हो जाता है. तो I would like कि इसको मैं बाद में अलग setting पे stage कर दूँ. बाद में इसको आप like nuclear study से भी इसको assess कर सकते हैं stress echo से भी कर सकते हैं IFR FFR करके भी invasively भी इसको check कर सकते हैं सिग्निफिकेंट है कि नहीं. अगर सिग्निफिकेंट हो तो बाद में फिक्स कर दें ना हो तो इसको मेडिकली छोड़. तो दिस वाज माय डिसीजन अबाउट दिस केस. डॉक्टर सीब डू यू थिंक हमें इस पे कुछ डिस्कस करने की जरूरत है कोई कमेंट्स आ रहे हैं या हम अगले केस पे चलें. सर आई थिंक वी शुड मूव टू द नेक्स्ट केस. मेरा वॉल्यूम के बारे में जरा फीडबैक देते रहिएगा ठीक है. जी मैं आपको बिल्कुल आपको बताऊंगा. आई थिंक वी शुड मूव टू द नेक्स्ट केस. सो दिस इज द नेक्स्ट केस कॉर्नियल एंजियोग्राम ऑफ लेफ्ट सिस्टम. Jutkin is nicely placed in left main and there is a nice flashback and left main can be seen bifurcating into two vessels. Agle view pe jate hain. This is AP caudal view mind. Now this is RO caudal view. Ab thoda sa aapko unusual yahan pe lag jana chahiye. LED to jahan jati hai wo wahi ja rahi hai. Circumflex yahan aaya karti hai AP caudal mein jo ke nahi aa rahi. Agle view pe hum chale jate hain. अच्छा सर्कमफ्लेक्स नहीं आ रही इसकी हम बाद में बात करेंगे कि सर्कमफ्लेक्स क्यों नहीं आ रही. सर्कमफ्लेक्स ना आने की वजूहत क्या क्या हो सकती हैं अभी बात कर लेते हैं. सर्कमफ्लेक्स मे बी ऑक्लूडेड एट ओस्टियम बंद हो. सर्कमफ्लेक्स एट टाइम्स अराइजेज सेपरेटली फ्रॉम लेफ्ट मेन हो सकता है लेफ्ट मेन से डायरेक्ट एओर्टा से निकल रही हो. एंड एट टाइम्स ऐसा भी होता है कि राइट कॉर्नियल आर्टरी इज मेगा डोमिनेंट एंड इट प्लेज द रोल ऑफ होल ऑफ द सर्कमफ्लेक्स एज वेल. इसमें हम देखते हैं वो क्या पॉसिबिलिटी निकलती है. आगे अगले व्यूज पे चलते हैं. Now this is a cranial view जिसमें LED बिल्कुल आपको दरमियान में नजर आ रही है. Most likely this is epicranial view जिसमें यहाँ पे आपको stenosis नजर आ रहा है.
अगेन दिस इज मेजर सेप्टल परफोरेटर और उससे पीछे स्टेनोसिस नजर आ रहा है. दिस इज अ डिस्क्रीट स्टेनोसिस, दिस इज अ टाइट स्टेनोसिस एंड दिस इज प्रॉक्सिमल एलिडी. दिस इज नॉट ऑब्वियसली हेजी, दिस इज नॉट कैल्सिफाइड. सो आई वुड लाइक टू डिस्क्राइब इट एज ए टाइट डिस्क्रीट स्टेनोसिस इन प्रॉक्सिमल एलिडी. आगे फ्लो कैसा है देख लेते हैं. टीमी फ्लो एलिडी का लुक्स लाइक ओके, टीमी थ्री फ्लो ही लग रहा है. टीमी टू भी शायद कुछ कहना चाहें इसको, गौर से देखें शायद टीमी टू भी लगता है. अच्छा अगेन ये अब आर्यो क्रेनियल व्यू है. एलईडी वही आपको नजर आ रही है, वही टाइट स्टेनोसिस नजर आ रहा है. आगे चलते हैं. अब ऑपरेटर को थोड़ा सा शक मिला कि सर्कमफ्लेक्स क्लियर नहीं हुई, तो सर्कमफ्लेक्स को ढूंढने के लिए ये वही एलईओ या स्पाइडर व्यू किया जा रहा है. स्पाइडर व्यू आपको बता रहा है कि ये वही एलईडी है जिसका ऑस्टियो प्रॉक्सिमल क्रिटिकल स्टेनोसिस है. ये दरमियान में एक वेसल आ रही है और सर्कमफ्लेक्स इस व्यू में इस तरह आया करती है, स्पाइडर पूरा बना करता है इस तरह करके. इस एरिया में कोई वेसल नजर नहीं आ रही, तो अगेन सर्कमफ्लेक्स इज एब्सेंट. दिस कुड बी ड्यू टू एनी रीजन. और ये जो वेसल नजर आ रही है ये रेमस इंटरमीडियस है. ये तस्वीर से याद करें कि स्पाइडर व्यू में सर्कमफ्लेक्स ऐसे आया करती है, पीछे जाया करती है, ये दरमियान में आ रही है. आगे चलते हैं. ये देखें अगेन थोड़ी सी एंगुलेशन चेंज की गई है कि शायद अब सर्कमफ्लेक्स नजर आए. तो वेरी क्लियरली सर्कमफ्लेक्स अगर होती है तो यहाँ से इधर पीछे को आ रही होती. सर्कमफ्लेक्स इसमें है ही. नेक्स्ट लेट्स मूव ऑन टू राइट कॉर्निया. सो ये राइट कॉर्निया आर्टरी का यूजुअल आर्यो व्यू है जिसमें बड़ी नाइस सी शेप आरसीए नजर आ रही है. आगे जाके ये बाइसेकेट कर रही है हेयर पीडीए और पीएलवी में. और अब इस पीएलवी को फॉलो कीजिए. आगे ये अनयूजुअली ऊपर जाती जा रही है, जाती जा रही है. और ये लेफ्ट एवी ग्रूव में पूरी रन कर गई है. वो जो सर्कमफ्लेक्स नहीं नजर आ रही थी, कंजेनिटली ही या आरसीए ही इसकी इतनी बड़ी है कि पूरी सर्कमफ्लेक्स का काम कर रही है. मजीद व्यूज में देखते हैं. अब ये देखें ये व्यू है एलियो क्रेनियल. ये एलियो क्रेनियल क्यों है इसको आप शुरू से देखें. ये आरसीए का उतना अच्छा सी नहीं रहा, ये सी थोड़ा सा दब गया है, छोटा हो गया. और आपको डिस्टल आरसीए की जो ब्रांचेस हैं वो ज़्यादा अच्छी नजर आ रही है, पीडीए एंड पीएलवी. नो यू कैन सी के पीएलवी जो है ये जाती ही जा रही है, बहुत ही लंबी है. और इसमें कोई सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस आपको नहीं नजर आ रहा. तो राइट कॉर्निया आर्टरी इज मेगाडोमिनेंट एंड इट इज फ्री ऑफ एनी सिग्निफिकेंट डिजीज. अच्छा इसमें पॉजिटिव फाइंडिंग क्या है, अगेन मैं इसको रिकैप करूँ. देयर इज अ क्रिटिकल और सीवियर प्रॉक्सिमल एलईडी स्टेनोसिस. और ये दूसरी थी रेमस, उसमें कुछ खास ट्यूस नहीं था. तो प्रैक्टिकली दिस इज सिंगल वेसल कॉर्नियटी डिजीज इन्वॉल्विंग प्रॉक्सिमल एलईडी. अच्छा अब इसमें क्या बात आएगी कि डिसीजन आपका क्या होगा. नाइदर दिस इज लेफ्ट में, नाइदर दिस इज मल्टी वेसल डिजीज, ना ही ये एलईडी के साथ कोई और वेसल इन्वॉल्व है मेजर. तो सर्वाइवल बेनिफिट वाली बात खत्म. आपकी बात आएगी सिम्प्टोमेटिक बेनिफिट की और उसमें कैबेज वर्सेज पीसीए. अगेन ये सिंटेक्स स्कोर इसका बड़ा लो होगा, एक सिंपल सा क्लियर सा लियन है और इसकी मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी होनी चाहिए पीसीए टू एलईडी. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पेज. जी सॉरी दिस इज द फर्स्ट व्यू. एक दफा आप लोग देख लें इस पूरी एनजीओ को, मैं कमेंट नहीं करता. जब पूरी हो जाएगी तो मैं इस पर कमेंट करता. Dr. Ayaz, if you want to participate in the discussion, you can unmute yourself. Okay, I think it's not there. Sometimes accidentally we jo hai na wo click karte hain to hand raise ho jata. Yes, sir. So this is a angiogram. It is showing that there is a the. So I'm going to give final comments on this angiogram. Okay, sure. So this is showing that there is a significant disease in the proximal LED just before the major septal perforator. There's also disease in the high obtuse marginal or ramus intermedius. That is also a major vessel.
I would like to see the right coronary artery again. Sure. So the cranial view would help. Cranial angulation. Sorry. So the right coronary artery looks non-obstructive. It only has some luminal irregularities, mild plaquing. Otherwise, it is non-obstructive. So, in this angiogram, it is showing that the flow is normal. There is a significant disease in the proximal LED, and there is also disease in ramus intermedius or a high OM. Would you like to comment on the two branches of RCA? So this is, there is some high bifurcation that looks like high bifurcation, so that the PDA comes right from the mid RCA, and then the PL further divides into two branches. I think slightly confusing though. Okay, so Dr. West, जो बात कर रहे हैं वो ये बात कर रहे हैं कि there are two possibilities. Either this is your true RCA going, and here it is dividing into PLV and PDA. Or there could be another possibility is that this RCA has bifurcated very early high, and this is now the PDA going right from here. ये बहुत पहले ही PDA अलग हो गई है और ये पूरी की पूरी PLV branch. अब इसको कैसे clear कर सकते हैं? देखते हैं कि let's hope इसमें आ रही view हो. This is plain LAO. Plain RAO नहीं है इसमें. Don't find any RAO. अच्छा, इसमें मेरा अपना idea ये है, देखें. Let's suppose this was PDA. ये पहले निकला PDA. अगर ये PDA हो तो ये नीचे आए, और इसको PDA को ultimately कहाँ जाना होता है? PDA का anatomically place क्या है? PDA lies in the posterior interventricular groove. Yes, sir. और पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव एटलीस्ट क्रेनियल जो व्यूज होते हैं उसमें इस तरह की नजर आएगी. ये एंगल बनेगा, ठीक है, पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव का. तो क्रेनियल एंगल्स में पीडीए जहां से भी आ रही हो वो इस तरह से ओब्लीक या नीचे की तरफ का रुख करेगी, नीचे वाला, जो कि जैसे ये वेसल का रुख. ओके सर, ठीक है. ये जो है आगे जाके ना कहीं भी ये पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव में वाली डायरेक्शन नहीं ली. सेकेंडली, अगर ये जरा बड़ी होती तो हम देखते कि इसमें से सेप्टल परफोरेटर निकल रहे हैं कि नहीं निकल रहे. पीडीए की दूसरी पहचान होती है जिस तरह एलईडी सेप्टल परफोरेटर्स देती है, इसी तरह पीडीए भी सेप्टल परफोरेटर देती है. अब इसमें ये इतनी छोटी सी है वेसल के इसमें हम कमेंट नहीं कर सकते कि सेप्टल परफोरेटर हैं या नहीं. छोटे छोटे से ये नजर आ रहे हैं. वैसे ये वाली वेसल तो वैसे ही देखे ना, ये इसने आखिर में आके अगर कोई ऐसा डायरेक्शन लेती ना कि वर्टिकली ऐसे नीचे या ओब्लिक जा रही होती, हम कहते हैं कि ये पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव की डायरेक्शन है, फिर हम इसको हाई बाइफर्केशन कहते हैं. Okay, अगर हमारे पास आरियो व्यू होता तो वो बड़ा हेल्पफुल होता. आरियो व्यू हमें क्या बताता कि ये जो ब्रांच हमें कंफ्यूज कर रही है आरियो व्यू में, अगर ये राइट की तरफ जाती इस तरफ, लेट मी ड्रॉ इट फॉर यू वंस अगेन. देखिए आरियो व्यू में आरसीए इस तरह नजर आती है, इसका सूर्य का पोर्शन ऐसी बस ऐसी नजर आ रही होती है. आ रही है वर्टिकल सेगमेंट अच्छा नजर आता है आ रही है इसका आरसीए का. ये जब आप आरसीए का वर्टिकल सेगमेंट को देख रहे हैं, यू आर एक्चुअली लुकिंग एट राइट एट्रियो वेंट्रिकुलर ग्रूव. इस राइट एवी ग्रूव के इस तरफ राइट एट्रियम है आरए, और इस आरसीए के इस तरफ आरवी पड़ा हुआ सारा. वैसे लाइन ऊपर निकल के इसको इग्नोर कीजिएगा. दिस इज योर आरवी. ये आरए और आरवी के दरमियान में इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव में आरसीए चल रही है, जो कि आरए व्यू में अच्छी क्लियर नजर आती है. अब इस आरसीए में से जो भी ब्रांच निकल के इस तरफ को जाएगी राइट साइड पे, वो राइट वेंट्रिकुलर ब्रांच होगी या मार्जिनल ब्रांच बोलेंगे, ठीक है. अगर पीडीए हाई निकलेगी तो वो इधर से कहीं निकल के ना इस तरह से जाएगी, और इसके बाद कुछ ऐसे गाइड सी हो गई.
क्योंकि ये आरसीए के पैरेलल चलेगी इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव में, और पीछे इसकी मंजिल क्या है, इसने पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव में घुसना। तो अगर ये पीडीए ने पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव में जाना है तो देर इज नो वे कि ये आरवी को क्रॉस करके कहीं से उधर घुसे। सो आपको कन्फ्यूजन हो कि ये जो हाई ऊंची सी ब्रांच निकल रही है ये कोई आरवी ब्रांच है या पीडीए है, तो दिस आरए व्यू इज वेरी हेल्पफुल। थोड़ा साफ कर दूं इसको दोबारा। इस आरए व्यू में जो आरसीए आपको ऐसे वर्टिकल नजर आती है, इसमें से जो राइट साइड पे इस तरह ब्रांचेस जा रही होती हैं, ये राइट वेंट्रिकल को सप्लाई करने के लिए जा रही है। और अगर इधर से कोई पीछे से कोई वेसल जा रही होगी तो वो पीडीए हो सकती है। तो कमिंग बैक इन दोनों पॉइंट्स को देखते हुए, अगर आरए व्यू होता तो हम इसको क्लियर सर्टेनिटी से कह देते, लेकिन यहाँ पे क्योंकि डिस्टल कोर्स इसका पोस्टीरियर इंटरवेंट्रिकल ग्रूव का नहीं है, तो आई वुड से कि दिस इज नॉट पीडीए। ये जो आरसीए सही वाली आरसीए यही थी जो कि इधर आप पिछले व्यू में ज़्यादा अच्छी नज़र आती है, ये जो डिस्टली जाके डिवाइड हो गई पीएलवी में पीडीए में। लेकिन ये पीएलवी और पीडीए दोनों बड़ी डिफ्यूज डिजीज ब्रांचेस हैं, ये इतना पतला डायमीटर है कि इनकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, ना ये इंटरवेंशन वाइज सिग्निफिकेंट वेसल्स हैं, ना ये सर्जरी वाइज सिग्निफिकेंट वेसल्स हैं। सो हम इनको बिल्कुल डिफ्ट नहीं कराएंगे अपनी डिसीजन मेकिंग में। सो डिसीजन मेकिंग हमारी सारी लेफ्ट सिस्टम पे हो रही है, जो कि लेफ्ट सिस्टम में हमने बात की थी कि एक एलईडी का स्टेनोसिस है और एक ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांच का स्टेनोसिस है। अब डॉक्टर वैस, डू यू फाइंड एनी इंडिकेशन फॉर कैबेज? कोई कैबेज हमें, वैसे तो सिंपल सा लिए ना एंजियोप्लास्टी वाला, ऐसा तो नहीं कि कैबेज हमें कोई सर्वाइवल बेनिफिट दे दे इस पेशेंट? नो सर, देयर इज इंडिकेशन होती है। This is a non left main lesions and it does not have any triple vessel disease, so there is no survival benefit in this case. Okay, and LAD lesion looks like straightforward one and expected syntax score is low, so yes, the decision would be to go ahead with PCA to LAD. Yeah, for system, can you show Dr. Aslam, can you show the angiograms? Paint wala software show rahe hai, angiograms show nahi ho rahe sir. Oh, sorry. जी प्लीज कंटिन्यू। जी आ गया जी। जी जी बिल्कुल ठीक है। सो वी विल ओनली एलईडी का लिए जो है इसको हम फिक्स करेंगे। यस सर, वी विल ओनली डू पीसीआई टू एलईडी इफ द पेशेंट इज ईदर नॉट रिस्पोंडिंग टू मेडिकेशन ऑन गाइडलाइन डायरेक्टेड मेडिकेशन और पेशेंट इज नॉट टॉलरेटिंग मेडिकेशन। और थर्ड वन, इफ द पेशेंट हैज कम विद एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम एंड यू हैव अडॉप्टेड एन इनवेसिव स्ट्रेटजी। ओके सर, एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम में जब आप इनवेसिव स्ट्रेटजी ले लेते हो और सिग्निफिकेंट लीजन नजर आ जाता है तब आप फिर उसको छोड़ते नहीं, फिर जीडीएम की बात नहीं करनी। जीडीएम इज जस्ट फॉर स्टेबल एंजाइना पेशेंट या वो पेशेंट जिनको आप एसीएस में आप नॉन इन्वेसिव स्ट्रेटजी पे गए और जीडीएम पे डाल। जब आपने इन्वेसिव स्ट्रेटजी ले ली है और एंजियोग्राफी कर दी है, फिर बस सिग्निफिकेंट लीजन को आपने फिक्स ही। ओके सर, थैंक यू। Thank you. Let's move on to the next angiogram. इसमें मैं खुद ही बताता चलूं कि एंजियोग्राम शोज नाइस लेफ्ट मेन बाइफर्केटिंग इनटू एलईडी एंड सर्कमफ्लेक्स, एंड दिस प्रॉक्सिमल सर्कमफ्लेक्स शोज ए टाइट स्टेनोसिस। उसके बाद सर्कमफ्लेक्स आल्सो लुक्स लाइक नॉन डोमिनेंट वेसल क्योंकि ये इससे आगे ट्रैवलिंग कर रही है, सो दिस इज अ नॉन डोमिनेंट सर्कमफ्लेक्स विद अ टाइट स्टेनोसिस प्रॉक्सिमली एंड अ मॉडरेट लुकिंग स्टेनोसिस इन द मिडिल सेगमेंट, मॉडरेट टू टाइट यू कैन से। कुछ फ्रेंज में टाइट लगता है, कुछ में मॉडरेट लगता है, इसको ज्यादा मैं टाइट कहना चाहूँगा। लेकिन इससे आगे आप देखें तो सर्कमफ्लेक्स इतनी बड़ी वेसल नहीं रही है, वैसे एनाटॉमिकली आगे वेसल इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये स्टेनोसिस जो भी है दिस लिए नहीं सिग्निफिकेंट क्योंकि ये प्रॉक्सिमल सेगमेंट ऑफ सर्कमफ्लेक्स में आ रहा है। सो लेट्स मूव ऑन टू द क्रेनियल व्यूज जहाँ पे हम एलईडी की बात करेंगे। कॉर्डल में हम प्रॉक्सिमल एलईडी को देखें तो यहाँ से शक पड़ा है कि प्रॉक्सिमल एलईडी में लियन होगा, जो हम आगे जाके क्लियर कर लेते हैं। दिस इज अ नाइस क्रेनियल व्यू जो कि आरियो क्रेनियल है, सर्कमफ्लेक्स आपकी राइट साइड पे आ गई है, एलईडी इस तरफ जा रही है। दिस इज आरियो क्रेनियल व्यू जो इधर स्टेनोसिस शो कर रहा है एलईडी में, फ्रेम बाय फ्रेम देखते हैं कि कितना स्टेनोसिस है। यहाँ देखें तो लुक्स लाइक ए सीवियर स्टेनोसिस ऑफ एलईडी, और स्वीय स्टेनोसिस के बाद इट इज द लियन इज गोइंग राइट अप टू हियर, तो मॉडरेट सा लियन चलता जा रहा है। सो हियर देयर इज टाइट स्टेनोसिस एंड इट इज फॉलोड बाय मॉडरेट ट्यूबुलर स्टेनोसिस अप टू मिड एलईडी। राइट, आगे चलते हैं, लेट्स मूव ऑन टू राइट कॉर्नियल सिस्टम। अगेन ये स्पाइडर व्यू है आलियो कॉर्डल, जिसमें अगेन वही नजर आ रहा है सर्कमफ्लेक्स प्रॉक्सिमल
cup of sphere stenosis or LVD cup sphere stenosis. LV angiogram पे अक्सर comment कर पूछ लिया जाता है, ये जो आपको usually LV angiogram नजर आता है, this is your RAO projection, उल्टा आके RAO में लेते हैं, ज्यादातर आप engage LAO में कर रहे होते हो, तो ये RAO में लिया जाता है उल्टा, और आपने ये सारा बताना ही होता है कि this is not the ideal way to have an LV angiogram, ideally it should be done with pectoral catheter, जो कि non-traumatic होता है, this LV angiogram is done with Judkin Reis catheter and it shows a nicely functioning left ventricle. So LV function looks normal. Here is your right coronary artery. इसको थोड़ा सा देखें, ये और भी व्यूज चलाता हूँ, इसको थोड़ी सी बात करेंगे. So frame by frame. पहले तो हम बात करें कि ये RCA राइट कॉर्नियल आर्टरी डोमिनेट है कि नहीं. सर्कमफ्लेक्स हमने उधर से देखा था, हमें नॉन डोमिनेट लग रही थी, और यहाँ आप देखें आपको डिस्टल जाके हल्की हल्की नजर आती है इसकी बाइफर्केशन RCA की. पोस्टीरियर लेफ्ट वेंट्रिकुलर ब्रांच PLV एंड PDA. अब ये हल्की हल्की क्यों नजर आ रही है कि इसके पीछे इधर बहुत क्रिटिकल स्टेनोसिस है जिसने अगला फ्लो हैम्पर किया. आप देखें तो इस RCA को हम क्या रिपोर्ट करेंगे, इट इज अ डोमिनेट RCA. This shows diffuse disease. Proximally, this is moderately disease. Then there is a segment of critical stenosis in the mid, leading to TME1 to TME2 distal flow. And there is also mild to moderate diffuse disease throughout its course. Patli si RCA, sorry. So this right coronary artery is throughout disease with a segment of critical stenosis or sphere stenosis in the mid with TME2 distal flow. And definitely this is a dominant vessel जो आपको आगे नजर आ जाती है कि ये bifurcate कर. So इसको दोबारा से हम describe करें तो क्या कहेंगे कि मोटे मोटे lesions कहाँ पे हैं? This is obviously a triple vessel disease in which left main is free of any significant disease, but there are significant stenosis in proximal LAD, proximal circumflex, and middle of right cornea. So अब इसका decision making क्या होगा? सबसे पहले हम बात कर लें लेफ्ट में तो ये है नहीं, अगली बात कर लें ट्रिपल वेसल डिजीज है, कैबेज की कोई इंडिकेशन बनती है सर्वाइवल वाइज? यस बनती है. सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस इन थ्री मेजर कॉर्नी वेसल, सो कैबेज इज गोइंग टू ऑफर इज एक सर्वाइवल बेनिफिट फॉर दिस पेशेंट. पीसीआई हो सकती है नहीं हो सकती है? पीसीआई की हम बात करें तो सर्वाइवल बेनिफिट नहीं देगी. अगली बात करें कि पीसीआई तो ये कैसा कैंडिडेट है, अगेन यू आर गोइंग टू डिसाइड इट ऑन द बेसिस ऑफ सिंटैक्स स्कोर. अब ये जो है इसका आप सिंटैक्स स्कोर करें तो ये मीडियम टू हाई निकलेगा, हो सकता है हाई सिंटैक्स स्कोर निकले. तो आप इसका ये कहें कि सर लुक्स लाइक कि RCA बहुत ज़्यादा डिफ्यूज है, अगर आप इसको इंटरवीन करने जाएँ तो RCA इज गोइंग टू नीड 4 to 5 स्टेंट्स जिसको पूरा रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा. LAD इज गुड फॉर एंजियोप्लास्टी, LAD की एंजियोप्लास्टी हो सकती है. सर्कमफ्लेक्स का डिस्क्रीट लीजन है उसकी एंजियोप्लास्टी हो सकती है. RCA की इंटरवेंशन थोड़ी सी ट्रिकी है, डिफ्यूज डिजीज है, आगे पतली वेसल है, मल्टीपल स्टेंट्स लगेंगे, और आप इसका सिंटैक्स स्कोर भी करें तो हाई सिंटैक्स स्कोर में जाएगा. सो कैबेज वुड बी प्रेफर्ड ऑप्शन, बस सिंपल. अब ये थोड़ा सा पहले वाले केसेस से डिफरेंट था, इस पर आप लोग कुछ डिस्कस करना चाहें तो वेलकम, हम थोड़ा सा रुक सकते हैं इस केस पे, ये कॉम्प्लेक्स डिजीज वाला केस था. So if anyone wants to give a comment or if anyone wants to ask any question, you can ask right now. We will move forward. Just I want to save some time for the questions. So I think sir, we should move forward. चलें. मेरा plan है कि हम बस एक NG और देखें और हम इसको finish करेंगे, उसके बाद question answer करेंगे, काफी देर होगी. जी बिल्कुल. So this will be the last case that we will be discussing. Last case for today. So this is angiography of left system showing almost normal left main bifurcating into LAD and circumflex arteries. Circumflex looks like a dominant vessel because it is going and going. Ab isko confirm nahi hum keh sakte, it is proceeding into the towards the posterior interventricular groove, lekin again pucha jayega ki bhai ye dominant hai ki nahi hai, to aap kahoge ki sir iliocranial view mein main dekh lunga ya RCA zara dekh lete hain ki wo dominant hai ki nahi. लेकिन इट इज़ अ बिग वेसल और इसमें आपको स्टेनोसिस कहाँ नजर आ रहा है? यहाँ. सो दिस इज द ट्यूबुलर
स्वीयर स्टेनोसिस इन मिड सर्कमफ्लेक्स, जहां तक मिड सर्कमफ्लेक्स है यहां से यहां तक. एंड ऑल्सो देयर इज अ गुड ब्रांच ऑफ गुड ओएम ब्रांच कमिंग फ्रॉम मिड ऑफ सर्कमफ्लेक्स एंड इट ऑल्सो शोज ए ट्यूबुलर टू डिफ्यूज सेगमेंट ऑफ स्वीयर डिजीज. हम देखते हैं कि शायद आर यू व्यू हुआ तो और अच्छी आवाज नजर आ जाए. नहीं, आर यू व्यू नहीं. तो सर्कमफ्लेक्स के बारे में हमने बात कर ली कि इस मेन सर्कमफ्लेक्स में स्वीयर स्टेनोसिस है और इसके ओएम ब्रांच में भी लॉन्ग सेगमेंट ऑफ सीवियर डिजीज और ये अच्छी साइजेबल वेसल है ओएम. नेक्स्ट व्यू क्रेनियल. वेयर इज द एलईडी? क्रेनियल व्यू में वी आर सपोज्ड टू है टू गेट एलईडी समवेयर हियर. इसको मैं थोड़ा पॉज करके आपको दिखाना चाहूंगा. राइट हियर देखें, सर्कमफ्लेक्स जंबल्ड अप हुई हुई है और स्क्रीन के राइट साइड पे हुई है. कैमरा भी यहीं पे होगा, स्क्रीन पेशेंट के राइट पे और ऊपर. सो दिस इज आर्यो क्रेनियल व्यू. आर्यो क्रेनियल व्यू में आर एलईडी आप कहाँ एक्सपेक्ट करते हैं? ऐसे आ रही है यहाँ पे. सो दिस इज अ टेरिटरी जहाँ पे एलईडी आनी चाहिए ऐसे, जो आप देखें आपको हल्की सी नजर आएगी भी. देखिए इधर लेट हल्की सी वैसे लिखने जरा. अगले व्यू उस पर देखते हैं. ये देखें स्पाइडर व्यू आ गया. एलियोकॉर्डल, एलियोकॉर्डल में क्या नजर आ रहा है? मैं इसको पॉज करता हूँ जी. जी तो लेफ्ट मेन इज डिवाइडिंग इनटू लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग एंड सर्कमफ्लेक्स. सर्कमफ्लेक्स के लिए हम पहले देख चुके हैं. लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग का प्रॉक्सिमल सेगमेंट इज फाइन, माइल्ड इररेगुलरिटीज. उसके बाद एलईडी इज इंक्लूडेड हियर. सो एलईडी इज इंक्लूडेड एट द जंक्शन ऑफ प्रॉक्सिमल एंड मिड सेगमेंट. अगली वेसल नजर आती है कि नहीं, हम इसको प्ले करके देखते हैं. कोई अच्छी नजर नहीं आई डिस्प्ले वेसल एलईडी. सो अगला व्यू ऑपरेटर ने लिया है राइट कॉर्निया आर्टरी का. राइट कॉर्निया आर्टरी आपको नजर आ रही है कि सारी की सारी डिजीज थ्रू आउट डिजीज. दिस आरसीए इज डिफ्यूजली डिजीज विद रीजंस, मल्टीपल रीजंस ऑफ स्वीयर स्टेनोसिस, यहां यहां यहां. सो ये एक सारी ही सारी जिसको हम कहते हैं खाई हुई वेसल. अच्छा, अब ये लिया गया है आरयू व्यू. आरयू व्यू क्यों लिया गया है? एक तो मिड आरसीए जो वर्टिकल सेगमेंट ऑफ आरसीए इसको अच्छा दिखाता है आरयू व्यू. दूसरा, आरयू व्यू इज ए वेरी गुड व्यू जहाँ पे आप ये देखते हैं कि एलईडी जब इंक्लूडेड है तो कोलैटरलाइज तो नहीं आरसीए से, रेट्रोग्रेडली तो नहीं भर रही. अगर रेट्रोग्रेडली भर रही हो तो एलईडी आपको यहाँ पे ऐसे नजर. अब हम इसको प्ले करके देखते हैं कि यहाँ पे कोई एलईडी नजर आ रही है या नहीं. एलईडी इज एक्सपेक्टेड टू बी समवेयर हियर. ओके, तो अच्छी कोई भी नजर नहीं आई एलईडी. अगले व्यू पे देखते हैं. एनजियोग्राम हैज फिनिश्ड. अच्छा जी, अब इसको मैं डिस्क्राइब करूँ तो मैं ऐसे कहूंगा कि इसकी ट्रिपल वेसल डिजीज है जिसमें सर्कमफ्लेक्स में स्वीयर स्टेनोसिस है, उसके ओपियोमा ब्रांच पे भी एलईडी इज टोटली इंक्लूडेड एंड इट इज नॉट, सॉरी, इस व्यू में आप देखें तो एलईडी आपको नजर आ गई. ये देखें, मैं इसको पॉज करूंगा. एलईडी ये धागा सा पतली सी एलईडी नजर आ रही है ना. हम दोनों सिनेरियो ले लेते हैं कि अगर आपसे ये पिक नहीं होती तो क्या करना है, और पिक हो जाती है ऐसी खाई हुई एलईडी तो फिर क्या करना है. लेट सपोज कि एलईडी हमें नजर नहीं आ रही, मजीद क्या है, राइट कॉर्निया आर्टरी में भी काफी सारी डिजीज है. अब इस पेशेंट का होगा क्या? अब ये लेफ्ट में डिजीज नहीं है, नॉन लेफ्ट में डिजीज है. नॉन लेफ्ट में डिजीज में दिस इज ट्रिपल वेसल डिजीज, सिग्निफिकेंट ट्रिपल वेसल डिजीज. आप इसमें क्या कहेंगे कि कैबेज वुड कैरी सर्वाइवल बेनिफिट, लेकिन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये आ जाता है कैबेज जब भी आप करने जा रहे हो तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग को आप ग्राफ्ट कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे. क्योंकि अगर लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग ऐसी वेसल हो कि जो जिस पे ग्राफ्ट ही ना लग सकता हो, क्योंकि ये जो कैबेज का आपका मेन सर्वाइवल बेनिफिट होता है ये रिमेंबर लेफ्ट इंटीरियर डिसेंडिंग की वजह से. कैबेज जो आपको सर्वाइवल बेनिफिट देता है ये सर्कमफ्लेक्स या आरसीए की वजह से कभी भी नहीं देता. अगर एलईडी को आप एडिक्वेटली सर्जिकली रिवेस्टराइज नहीं कर सकते तो फिर कैबेज की सर्वाइवल बेनिफिशरी क्वेश्चनेबल हो जाती है. इन दिस वेरी केस आप क्या कहना चाहोगे? वैसे तो यूजली हम लोगों की अप्रोच तो लाहौर सेंटर में तो एक ही है कि इतने कॉम्प्लेक्स केसेस हम नहीं रखते, लेकिन स्केल अगर कॉम्प्लेक्स केसेस भी हो तो आपको तैयार उसके लिए भी रहना चाहिए. मेरी अप्रोच इसके बारे में ये होगी कि आई वुड लाइक टू आंसर लाइक दिस
कि LAD को मैं मज़ीद अच्छा देखना चाहूँगा किसी और मोडेलिटी से, लाइक CT NGO इज़ अ वेरी गुड मोडेलिटी. जब ल्यूमिन आपको अच्छा नज़र ना आ रहा हो LAD का, तो आप एक्स ल्यूमिनल देख सकते हैं CT NGO से. एंड इफ CT NGO टेल्स यू कि दिस इज अ ग्राफ्टेबल वेसल, पेशेंट शुड बी सब्जेक्टेड टू कैबेज जहाँ पे सर्वाइवल बेनिफिट हो. अगर ये ग्राफ्टेबल वेसल नहीं है तो फिर सर्वाइवल बेनिफिट थोड़ा सा क्वेश्चनेबल हो जाएगा. स्टिल आप सिम्टोमेटिक रिलीफ के लिए अगर सर्जन एग्री करे तो इसको कैबेज पे ले जा सकते हैं. एंजियोप्लास्टी वाइज अगर डिस्कशन हो ऐसे केस में, तो एंजियोप्लास्टी कोई बहुत अच्छी ऑप्शन है. राइट कॉर्नियल आर्टरी को आप एंजियोप्लास्टी कहाँ पे करेंगे? सारी ही डिफ्यूजली डिजीज वेसल है. LAD की एंजियोप्लास्टी आप कहाँ पे करेंगे? सारी डिफ्यूजली डिजीज वेसल है. एक रह जाके सर्कम्फ्लेक्स का लियन रहता है, जिसको अगर रिफ्रैक्टरी एंजाइना हो, कोई VT चलते जा रहे हो, तो एक इंडिकेशन बन सकती है कि अगर सर्जरी रिफ्यूज हो गई है तो आप सर्कम्फ्लेक्स को पार्शियल रिजेक्शन के लिए जा सकते हैं. अब थोड़ी सी ये एडवांस लेवल की इस केस में डिस्कशन होगी, जो कि हम एक्सपेक्ट नहीं करते कि उधर एग्जाम नहीं, लेकिन आपको थोड़ी सी आदत, मैंने डेलिबरेटली इस तरह का ये लास्ट केसेस रखे थे कि थोड़ा सा आपकी ब्रेनस्टॉर्मिंग हो और इजी इजी केसेस से आप निकल के थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल भी सोच सकें, कि और अनऑर्थोडॉक्स केसेस भी आ सकते हैं जिसमें आपको थोड़ा सा क्लेवरली सोचना है. एंड रिमेंबर, इस तरह के केसेस में हमेशा कैंडिडेट को मार्जिन भी दिया जाता है कि यार थोड़ी सा ये टफ केस है, तो थोड़ा सा शायद हमें ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए इनके लेवल से. तो घबराना नहीं है, देखिए इमरान खान वाली बात, टेक योर टाइम, डोंट रश थ्रू द थिंग्स, मेक अ कंपोजिट डायग्नोसिस. प्रैक्टिस भी ये करें कि आपने कैसे सर्वाइवल सिम्टोमेटिक बेनिफिट देना है, फिजिशियन कैसे देना है और उसको डिफेंड कैसे करना है. इसके साथ ही केसेस तो और भी थे, लेकिन ऑलरेडी हम काफ़ी कोई 2 घंटे कर चुके हैं, मेरा भी गला सूख चुका है. बिल्कुल. मैं इसको बस जस्ट क्विकली रैप अप करूंगा. जो क्वेश्चंस मुझे लगता है कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, उनको मैं स्किप करूंगा और कुछ क्वेश्चन हैं जिनको मैं लेने की कोशिश करूंगा. सो हम कोशिश करेंगे डॉक्टर हसन रैपिड फायर आंसर क्वेश्चंस करें, ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे. टू द पॉइंट क्वेश्चन, टू द पॉइंट आंसर. सो पहला सवाल जो बहुत बार पूछा गया है, प्लीज़ क्लैरिफाई द डिवीजन ऑफ सर्कम्फ्लेक्स. बाज़ बुक्स में लिखा हुआ है मिड और डिस्टल, बाद में लिखा हुआ है प्रॉक्सिमल मिड डिस्टल, 3 में डिवाइड किया हुआ है, बाज़ का 2 में डिवाइड किया हुआ है, तो हम एग्जाम के लिए किसको फॉलो करें? देखें, मुझे ये जो पिक्चर मिली थी बड़ी अच्छी से, वो यही है, आप इसको फॉलो कर सकते हैं. ये देखें, दोबारा मैं इस पर जा रहा हूँ, ये देखें, ये सर्कम्फ्लेक्स है. जो आपके कॉर्डल व्यूज हैं जो है सर्कम्फ्लेक्स के लिए, यूजली आपको कॉर्डल व्यूज दिखाए जाते हैं. कॉर्डल व्यूज में डिस्टल सर्कम्फ्लेक्स नजर ही नहीं आती है. तो कॉर्डल व्यूज में जो आपको सर्कम्फ्लेक्स नजर आ रही होती है वो आधी प्रॉक्सिमल होती है और आधी मिड होती है. डिस्टल सर्कम्फ्लेक्स टेक्निकली उसको बोलते हैं जो इस वाले सेगमेंट से आगे जा रही होती है, जो कि आपको क्रेनियल एंगुलेशंस पे नजर आती है. डिस्टल सर्कम्फ्लेक्स से कमेंट करने के लिए आप उनको कहेंगे कि मुझे क्रेनियल प्रोजेक्शन दिखाएं, एलियोक्रेनियल या एपिक्रेनियल. होते 3 सेगमेंट्स ही हैं सर्कम्फ्लेक्स के, प्रॉक्सिमल, मिड एंड डिस्टल. डेफिनेटली ऐसा तो नहीं कह सकते कि डिस्टल सर्कम्फ्लेक्स होती ही नहीं. अगर डिस्टल सर्कम्फ्लेक्स नहीं होती तो फिर डोमिनेंट सर्कम्फ्लेक्स कौन सी होती है? आखिर डोमिनेंट सर्कम्फ्लेक्स में सर्कम्फ्लेक्स बाइफर्केट करती है 2 में, वो डिस्टल सर्कम्फ्लेक्स ही करती है बाइफर्केट. मिड सर्कम्फ्लेक्स तो नहीं बाइफर्केट कर रही होती पीडीए में. तो देर इज डेफिनेट एंटिटी विच इज कॉल्ड डिस्टल सर्कम्फ्लेक्स, बट फॉर दैट यू हैव टू लुक इन टू क्रेनियल व्यूज. जो आपके रूटीन कॉर्डल व्यूज हैं उसमें डिस्टल नहीं, उसमें प्रॉक्सिमल और मिड के सर्कम्फ्लेक्स. ओके, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज शॉर्ट लेफ्ट मेन को कैसे डिफाइन करें? देखें, हार्ट एंड फास्ट उसमें कुछ भी नहीं है कि कितने मिलीमीटर हो. एटलीस्ट मुझे नहीं पता, मैंने कभी आज तक सुना नहीं कि कितने मिलीमीटर से शॉर्ट हो. मे बी डॉक्टर हसीब या किसी को पता हो तो प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं, एनलाइटन करें. शॉर्ट लेफ्ट मेन का कोई ऐसी डेफिनेशन है नहीं. ओके, सो व्हाट आर द मेथड्स टू मेजर लियन लेंथ एंड डायमीटर? ओके, सो देखें, इसके डिफरेंट तरीके होते हैं. जो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज दो तरीके हैं लियन लेंथ को करने के लिए. ड्यूरिंग इंटरवेंशन तो आप वायर के रेडियो पे एक सेगमेंट को यूज़ कर सकते हैं, जो कि ज़्यादातर वायर्स में 30 mm का होता है. तो उसको आप आर्टरी लियन पे रख के मेजर कर सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा लंबा है या कितना छोटा है. इसके अलावा आप डिफरेंट साइज़ के बलून्स यूज़ कर सकते हैं. आपको पता हो कि 12 mm का बलून है, 10x15 है, उससे लियन लेंथ का अंदाज़ा लगाया जा सकता है. और भी एडवांस तरीके होते हैं, जैसे क्वान्टिटेटिव एंजियोग्राफी. ज़्यादातर एंजियोग्राफी मशीन में सॉफ्टवेयर होता है क्वान्टिटेटिव एंजियोग्राफी का. उस सॉफ्टवेयर पे जाके आप लियन लेंथ बिल्कुल मेजर कर सकते हैं. अगला तरीका होता है इंटरवेस्कुलर अल्ट्रासाउंड विद ऑटोमेटिक पुल बैक, वो एक एडवांस तरीका है. OCT IVUS पे भी आप लियन लेंथ मेजर कर सकते हैं. ये 2-3 तरीके हैं. मोस्ट कॉमन वन इज टू मेजर इट विद क्वांटिटेटिव एंजियोग्राफी सॉफ्टवेयर और विद द हेल्प ऑफ एनी वायर और एनी अदर टूल.
Okay, Dr. Vashu, I am also Dr. Vashu from NICVD. He's saying excellent discussion, Dr. Arsalan. Thank you so much. And he also has a question for you. If there are two liens in the single vessel, which will be fixed first? Ek hi vessel mein do liens hain, pehle kisko fix karna hai? देखिए इसमें ना काफ़ी सारे फैक्टर आ जाते हैं. अगर आप सिंपल सी बात करें तो आप मेरा ख्याल है बात ये करना चाह रहे हैं कि दोनों स्वेयर लियन, अगर दो लियन है स्वेयर लियन है फिर अगला डिपेंड करता है कि उनका फासला कितना है. अगर तो वो इतने कम फासले पे हैं कि एक ही स्टेंट से कवर हो सकते हैं तो एक ही स्टेंट से कवर कर दें, दोनों को इकट्ठा कर दें. अगर वो ऐसे है कि लाइक फॉर एग्जाम्पल राइट कॉर्नियल आर्टरी की हम बात कर रहे हैं, एक प्रॉक्सिमल राइट कॉर्नियल आर्टरी में है और एक डिस्टल राइट कॉर्नियल आर्टरी में है, तो ये सारी ऑपरेटर पर डिपेंड करता है. लेकिन ऑब्वियसली अगर देखें इसमें प्रोज एंड कॉन्स है. फॉर एग्जाम्पल इफ यू टॉक हम राइट कॉर्नियल आर्टरी का प्रॉक्सिमल लियन पहले स्टेंट कर दें, उसका फायदा एक ये है कि आप प्रॉक्सिमल आरसीए में अच्छा रास्ता खोल लेते हैं. डिस्टल लियन में जब आपने बलून और स्टेंट लेके जाना है वो बड़ा इजीली जाएगा, और जब आप टेस्ट इंजेक्शन दे रहे होंगे वो भी बड़े अच्छे डिस्टल पे नजर आएंगे. लेकिन डाउन साइड ये है कि अगर आपने प्रॉक्सिमल में स्टेंट डाला और वो लंबा सा स्टेंट है और उसका डायमीटर भी कम है तो वो हिंड्रेंस भी क्रिएट कर सकता है डिस्टल स्टेंट की डिलीवरी के लिए. तो इट ऑल डिपेंड्स केस टू केस कि आपकी टॉर्चिसिटी कैसी है. अगर तो आपको प्रॉक्सिमल टॉर्चिसिटी नज़र आ रही है, आपको लग रहा है कि स्टेंट डाल दिया तो काम ख़राब ना हो जाए, यूजली ये भी अप्रोच होती है कि आप दोनों लियंस को अच्छा सा डायलेट कर लें पहले. सबसे ज़्यादा अच्छा मेरा ख्याल है कि सिंपल आंसर ये होना चाहिए कि आप दोनों लियंस को डायलेट कर लें, उसके बाद आराम से डिस्टल लियन को पहले आप जाकर स्टेंट करें और उसके बाद प्रॉक्सिमल लियन को करें. लेकिन ऑपरेटर बहुत वेरी करता है. ओके, और लियन टू लियन. ओके, डॉक्टर बदर मंसूर कह रहे हैं जी एक्सीलेंट टॉक डॉक्टर अरसलान, गॉड ब्लेस बोथ ऑफ यू, थैंक यू जी. और हमारे साथ हैं डॉक्टर गुलजमान फ्रॉम मुल्तान से. ही सेइंग अ वेरी ब्यूटीफुल सेशन एंड ही इज आल्सो कमेंटिंग दैट लेस देन 5 मिलीमीटर इज शॉर्ट लेफ्ट पेन स्टेम. ओके जी, डॉक्टर बिलाल अहमद है हमारे साथ, आई थिंक ही इज फ्रॉम NICVD. ही इज सेइंग नॉर्मल इज 5 to 15 मिलीमीटर, शॉर्ट इज लेस देन 5 एंड लॉन्ग इज मोर देन 15 मिलीमीटर. ओके जी, ठीक. I would request Dr. Gulzaman ko bhi, aur dusre doctor sab, sorry maine naam miss kiya, Dr. Bilal ke liye aap kisi forum pe agar koi iska reference zarur post kar do taki ye log kisi examiner ke samne bola aur unhone keh diya ki yaar ye tumne kahan se padha. So I'm not criticizing you guys, Gulzaman aur hum ikatthe kaam karte rahe hain, to mujhe yaad hai ki jab bhi koi definitions puchni hoti thi to usi se hum poochte the yaar criteria ya definition bata do, ye master hai is cheez ka. And I hope ki ye koi bata bhi dega koi na koi reference, to for the sake of candidates गुलजमान प्लीज यार कोई इसमें ना कोई रेफरेंस दे देना ताकि इनको कोई हेल्प हो जाए. बिल्कुल ग्रेट. डॉक्टर दानिश हमारे साथ हैं, वेरी नाइसली डिस्क्राइब्ड, वंडरफुल सेशन. डॉक्टर हसन रजा हैं जी, एक्सीलेंट टॉक डॉक्टर अरसलान. डॉक्टर जुनेद थैंक यू. डॉक्टर बिलाल कह रहे हैं जी मैं MIC फॉर्म के ऊपर रेफरेंस अपलोड कर दूंगा. ठीक है डॉक्टर बिलाल, थैंक यू. एंड जुनेद रहमान, स्पेशल थैंक्स डॉक्टर अरसलान फॉर सच ए नाइस session, thank you ji. Question is, the stenosis is described comparing it with its proximal normal or distal normal diameter. Dekhiye agar proximal segment aur distal segment ek hi diameter ke ho tab to koi confusion nahi hai, lekin agar wo different diameter ke ho to it's better ki aap proximal segment ko kare, kyunki distal ka aapko ye let me explain. थोड़ा सा मैं आपको ये बता दूं, इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन एक्चुअली, और बड़ा क्लिनिकली ओरिएंटेड क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल. इट शोस पीपल आर स्टिल देयर विद यू डॉक्टर सलमान. मैं तो कंटिन्यू कर सकता हूं. Okay, meanwhile, I will take some comments from Dr. Imrana. Excellent presentation and Jazakallah sir to both of you. Thank you, Dr. Imrana. Dr. Zuhaib, excellent talk, Dr. Salan. Thank you, Dr. Haseeb, a lot. Thank you, ji. Aapko bhi bahut bahut shukriya. Remember in your prayers, please.
and Dr. Hikmat Ali Singh, excellent learning session in a very simple and friendly way from Dr. Hikmat, NICVD Karachi. Thank you, Hikmat. Dr. Sabha hamare saath hai, she's saying, great session, Dr. Arslan, I must say. Ji, Dr. Arslan. Thank you. अच्छा ये देखें, मैंने दो वेसल्स ड्रॉ किए हैं जो कि मैंने एलईडी सोच के बनाई हैं. इन दोनों में मैंने टाइप स्टोन ड्रॉ किए हैं, इसमें भी और इसमें भी. आई होप कि ये पिक्चर सबको नजर आ रही है. जी वी कैन सी. जी इसमें आप देखें टाइट स्टेनोसिस से पिछला डायमीटर और अगला डायमीटर ऑलमोस्ट एक जैसे. तो द सेगमेंट बिफोर द स्टेनोसिस एंड आफ्टर द स्टेनोसिस आर ऑलमोस्ट द सेम ऑफ द सेम ल्यूमिनल डायमीटर. यहाँ पे स्टेनोसिस के बाद वाली वेसल टेपर कर रही है. अब जब ये वेसल टेपर कर रही है, इसकी मल्टीपल पॉसिबिलिटीज हो सकती है. एक ये हो सकती है कि नेचुरली इसकी आर्टरी ही ऐसी थी जो टेपर करती है, एनाटॉमिकली थी ऐसी. दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि आप क्योंकि ल्यूमिनोग्राम कर रहे हैं और इंट्रावेस्कुलर अल्ट्रासाउंड नहीं कर रहे, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि ये जो आपको नैरो होता ल्यूमन नजर आ रहा है, ये सारी डिजीज लिंगर ऑन कर रही है, विच यू डोंट नो अनलेस यू डू इंट्रावेस्कुलर अल्ट्रासाउंड. थर्ड ये भी होता है कि ये पिछला वाला स्टेनोसिस क्रिटिकल है, उसकी वजह से आगे फ्लो अच्छा नहीं है और and the distal segment has gone into a spasm. So if you find a discrepancy in the proximal and distal segment, jahan pe distal segment chota ho, to isme multiple possibilities ho sakti hain. Isliye is stenosis ko grade karne ke liye proximal reference diameter liye. Aur jab hum isko intervene karte hain tab bhi ye karte hain ki we always wire such a lien, balloon such a lien and give some vasodilators like nitroglycerin, verapamil, jisse hum try karte hain. Agar spasm hai to at least spasm relief ho jaye. उसके बाद अगर शक हो कि ये आगे तक डिजीज तो नहीं चल रही, तो एट टाइम्स वी डू इंट्रावेस्कुलर अल्ट्रासाउंड फिर डिसीड मेकिंग करते हैं. सो जस्ट टू सिंप्लीफाई द आंसर, एक चीज देखनी हो तो प्रॉक्सिमल डायमीटर इज मोर रिलायबल. ओके जी, डॉक्टर अवैस पूछ रहे हैं हाउ टू डिफरेंशिएट बिटवीन अ स्टेंट एंड कैल्सिफिकेशन ऑन एनजीओ. देखें सिंपल सी बात है, अगर तो आपको स्टेंट का कोई डिजाइन नजर आ जाए, सेल्स नजर आ जाए, तो फिर उसको स्टेंट बोल दें. अगर ना नजर आए, बिल्कुल ही कोई आइडिया ना हो रहा हो कि ये तो स्टेंट हो ही नहीं सकता, डैम कॉन्फिडेंट है तो कैल्शियम बोल दें. अगर कंफ्यूज है तो बोलते हैं यार दोनों ही हो सकते हैं, कोई कुछ नहीं कहेगा. ओके ग्रेट. डॉक्टर आमिर राशिद पूछ रहे हैं सर काइंडली एक्सप्लेन व्हाट इज मेंट बाय अनप्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन. डॉक्टर फहद अली का भी यही सवाल है, अनप्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन एक तो सवाल, और डॉक्टर की तरफ से भी कॉमन क्वेश्चन है अनप्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन का कॉन्सेप्ट थोड़ा बता दें. जी देखें अनप्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन की वैसे तो एक स्पेसिफिक डेफिनेशन भी है जो कि एक्जैक्टली मुझे वर्ड बाय वर्ड याद नहीं है, लेकिन वो आपके एक क्लीग्स आपको बता देंगे जिन्होंने भी रिसेंट एग्जाम दिया और मुझे भूल चुकी है. लेकिन कंसेप्चुअली इसका मतलब ये होता है, इसको याद रखने के लिए आप ये करें कि प्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन का ये टर्म वहाँ से कॉइन हुई थी. लेफ्ट मेन की इंटरवेंशन पहले बड़ी कॉमन नहीं होती थी, बल्कि शुरू में तो शायद इसी वक्त में इसको बिल्कुल ही कॉन्ट्रा इंडिकेशन सोचा जाता था कि लेफ्ट मेन का स्टेनोसिस है तो बस कैबेज ही होगा, इंटरवेंशन की नहीं जाएगी. फिर शुरू में जब लेफ्ट मेन को हाथ लगाया गया तो एक कंसेप्ट आया कि आप उस लेफ्ट मेन को हाथ लगा लें जो प्रोटेक्टेड हो. अब लेफ्ट मेन का इतना फियर फोबिया क्यों था कि लेफ्ट मेन जो है ऑलमोस्ट आपकी 70% ऑफ मायोकार्डियल प्रोफ्यूजन को कंट्रोल कर रही होती है, एंड ड्यूरिंग इंटरवेंशन इफ समथिंग गोज रॉन्ग इन द लेफ्ट मेन यू आर लूजिंग 70% ऑफ योर मायोकार्डियम एंड पेशेंट इज लाइकली गोइंग टू शॉक एंड उसको कलेप्स कर सकता है. सो एलईडी इसकी लेफ्ट मेन की बाइफरकेशन आपको पता है दो मेजर डिवीजंस हैं, एलईडी और सर्कमफ्लेक्स. फिर एक ये टर्म कॉइन हुई कि अगर एलईडी और सर्कमफ्लेक्स में किसी में से कोई अल्टरनेट फ्लो का जरिया है तो हम इसको कहेंगे कि ये लेफ्ट मेन प्रोटेक्टेड है. लाइक फॉर एग्जांपल पेशेंट का पहले बाईपास ऑपरेशन हुआ है एंड विद एन आर्टेरियल ग्राफ टू एलईडी और सर्कमफ्लेक्स. अब उसको एंजाइनल सिम्टम्स हो रहे थे, आपने उसका एंजियोग्राम किया और उसके लेफ्ट मेन में आपको स्टेनोसिस मिला लाइक दिस. दिस इज योर लेफ्ट मेन, लेफ्ट मेन में आपको स्टेनोसिस मिल गया और इसकी इंटरवेंशन का सोच नहीं. साथ ही साथ आपने देखा कि इसका जो बाईपास हुआ हुआ था वहां से इसको लीमा ग्राफ्ट लगा हुआ था जो कि बड़ा अच्छा चल रहा है. तो ड्राइंग मेरी खराब हो गई इधर, इस तरह से हम बना लेते हैं कि लीमा ग्राफ्ट एलईडी को लगा हुआ था और एलईडी को चला रहे. सो एलईडी इज गेटिंग परफ्यूज थ्रू दिस लीमा ग्राफ्ट. अब ये जो क्रिटिकल स्टेनोसिस लेफ्ट मेन का है ये प्रॉब्लम इधर कर रहा है सर्कमफ्लेक्स की तरफ. इसको लेफ्ट मेन को आप करते हुए इंटरवीन करते हुए कोई प्रॉब्लम भी होगा तो सर्कमफ्लेक्स की टेरिटरी में होगा, एलईडी इज प्रोटेक्टेड. तो जब एलईडी इज प्रोटेक्टेड तो लेफ्ट मेन की बात वो लेफ्ट मेन के डर वाली नहीं रहती. तो प्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन वो होती है जहाँ लेफ्ट मेन की कोई भी डिवीजन किसी अल्टरनेट जरिए से भर रही हो.
This could be arterial graft, venous graft, or even good collaterals as well. At times, आपके left कोई cabbage नहीं हुआ होता है, लेकिन left anterior descending में भी आगे critical stenosis होता है, और वो collaterals ले रही होती है right coronary artery से, और right coronary artery के collaterals इतने अच्छे होते हैं कि LAD में PME 2 to 3 flow दे रहे होते हैं इस तरह RCA के collaterals आके. इस तरह की left main को भी protected left main कहते हैं कि LAD में कोई alternate route आ रहा है flow का. इसके opposite unprotected क्या होगी जिसमें कोई protection नहीं. लेफ्ट मेन की जो दो मेजर डिवीजन हैं उनमें किसी में भी कोई अल्टरनेट सोर्स ऑफ ब्लड फ्लो ना हो उसको अनप्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ टू एस्टीमेट सिंटैक्स इन अ लुक एनी शॉर्टकट, यानी कि बस देखिए और फॉर्म पता लग जाएगा सिंटैक्स इसका लो है हाई है या मीडियम. देखिए मोटी मोटी चीजें ये देखें कि कितनी वेसल्स इन्वॉल्व हैं, ज्यादा प्रॉक्सिमल करके हैं या डिस्टल करके हैं, लीन की लेंथ छोटे छोटी हैं या बड़ी बड़ी हैं, कैल्शियम है या नहीं है, एंगुलेशंस कितनी नज़र आ रही हैं, ब्रांचेस कितनी नज़र आ रही हैं. अगर आपको ज़्यादा चीज़ें नहीं मिल रही कि एक दो लियंस हैं और कोई बहुत गंदे से लिए नहीं है, स्वेयर कैल्सिफिकेशन नहीं है, लेफ्ट मेन पे इतने नहीं है, तो कहते हैं कि सिंपल सा है, ज़्यादा सिंटेक्स स्कोर नहीं एक्सपेक्टेड होगा. देख के कोई भी नहीं आज तक कर सका, एक अंदाजा ही लगाया जा सकता है. अगर आपको लग रहा हो कि ये तो बहुत ही कैल्शियम है और जगह जगह स्टेनोसिस हैं, डिफ्यूज डिजीज़ हैं, कॉन्फिडेंटली आप कह दें कि ये ज़्यादा हाई सिंटेक्स स्कोर है. जहाँ पे भी आप अनसर्टेन हो तो कह दें कि बस ये मीडियम है बस. जहाँ पे शदीद डिजीज होगी वो भी आपको पता लग जाएगी, जहाँ हल्की डिजीज होगी वो भी आपको पता चल जाएगी, जहाँ दरमियानी से डिजीज हो तो कह दें कि मीडियम कैटेगरी होगा. नोबडी इज गोइंग टू माइंड इट. ओके, डॉक्टर हसन सुहेल पूछ रहे हैं, पहले उनको कमेंट है जी के एक्सीलेंट सेशन सर, और क्वेश्चन उनका है व्हाट अबाउट ESC 2018 रीवैस्कुलर रीवैस्क गाइडलाइंस, देयर इज सम डिफरेंस बिटवीन AHA एंड ESC गाइडलाइंस, व्हिच वन लेकिन उसके बाद ESC में ये नई चीज आई है तो इसको कोई बुराई बात नहीं. आई रिमेम्बर के रिटन एग्जाम में ऐसे कुछ क्वेश्चंस थे मेरी दफ़ा भी जिसमें कुछ ESC में अपडेटेड आ गया हुआ था, तो उसमें बड़ा बड़ा करके साथ रेफरेंस आप दे दें, जैसे रिटन में होता है कि AHA ये कहता है, AHA की तो आपको ज़रूर पता होनी चाहिए. अगर आपको एडिशनल कोई ESC में कोई चेंज आ गया है तो यू कैन ऑलवेज कोट दैट कि रिसेंटली ये चेंज ESC में आया, लेकिन अगर एक फॉलो करनी हो तो एक AHA फॉलो करें, नो डाउट. ओके, द क्वेश्चन इज difference between tandem and sequential lesions. Sequential देखें अगर इसका कोई specific criteria हो तो मेरे इल्म में नहीं है, जो कि मेरी understanding है वो ये है कि sequential वही होती है कि एक lesion है उसके बाद एक थोड़ा सा normal segment आया और फिर एक और segment आ गया. मुझे थोड़ा सा याद पड़ा है कि इसका शायद criteria है कि within 10 mm शायद दो lesions हो तो इसको कहते हैं segmental sequential या कुछ ऐसा कुछ था जरूर. अलग अलग जगहों पे हो उनका गैप 10 mm से ज्यादा है, इफ आई एम नॉट श्योर 10 mm या 15 का कुछ है सही कट ऑफ. ओके ओके, डॉक्टर सिद्दीक पूछ रहे हैं जी काइंडली कैन यू थ्रो सम लाइट ऑन FFR एंड IFR. ये तो बिल्कुल एक डिफरेंट टॉक हो जाएगी, हाँ ये बड़ा लंबा कहीं और चले जाएंगे, सो इसको अभी वक्ती तौर पे छोड़ते हैं. आई विल सर्च फॉर एनी गुड टेबल जिसमें कंपेयर और कंट्रास्ट किया गया हो, वो मैं पोस्ट कर दूंगा फॉरम के ऊपर. अच्छा जी, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ टू क्लासिफाई अ वेसल एज गुड फेयर एंड स्मॉल साइज, प्रैक्टिकल सवाल जी. देखें स्मॉल साइज वेसल तो आपको कहते हैं डायमीटर के हिसाब से 1.5 या उससे छोटी की वेसल, जो आपको कैथेटर के हिसाब से लग रही हो तो 1.5 या उससे छोटी वेसल है उसको स्मॉल वेसल कहते हैं या इनसिग्निफिकेंट वेसल कहते हैं. जो बहुत मोटी सी वेसल है वो ऑब्वियसली आप कहेंगे कि बिग वेसल, और लंबी सी हो दरमियान वाली हो दरमियान वाली कहते हैं. ओके, डॉक्टर मोहम्मद अबैरुल हक सर, इफ वी हैव सिग्निफिकेंट स्टेनोसिस इन LAD एंड डायगोनल, will we label it as single vessel or double vessel? जैसे एक तो बड़ी अच्छी टर्म यूज हुई थी, essentially single vessel बोलेंगे with involvement of major side branch कह देंगे इसको.
मतलब निकला, वर्ड निकला है एवी ग्रोव से, सर्कम्फ्लेक्स का वो पोर्शन जो एवी ग्रोव में जा रहा होता है उसको एवी सर्क कहा जाता है। असल में देखा जाए तो असल जो पूरी की पूरी सर्कम्फ्लेक्स है वो एवी ग्रोव में ही जाती है। तो ये टर्म यूज की जाती है जहाँ पे इस तरह का हो के कुछ ये आपको नजर आ रहा है, ये सपोज के ये एपिकॉर्डल व्यू है और कुछ इस तरह से आपको नजर आ रहा है, कुछ एनाटॉमी इस तरह की होती है जिसमें सर्कम्फ्लेक्स शुरू हुई इस तरह और ये इधर से पीछे को जा रही है। अब आप देखें तो आप इस वाली को क्या बोलेंगे, इसको आपको बोलना चाहिए कि दिस इज अ लार्ज ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांच दैट इज इटसेल्फ बाइफर्केटिंग इनटू टू डिवीजंस। ये जो पीछे को चल रही है दिस इज एवी सर्कम्फ्लेक्स, इसको सर्कम्फ्लेक्स कहना ठीक नहीं। या कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपको, चलो दोबारा ड्रॉ करता हूँ, इस तरह की नेट भी नजर आती है, ठीक है जी, ये ऑस्टियम था सर्कम्फ्लेक्स का, सर्कम्फ्लेक्स नीचे आई और उसके बाद ऐसे ही बस इतनी आपको सर्कम्फ्लेक्स नजर आ रही है, इतने एलईडी नजर आ रही है। और इसमें कोई सपोज कर लें इधर कोई लीयर, इधर स्टेनोसिस, तो आप इसको कैसे डिस्क्राइब करते हो? आप ये कहते हो कि एवी सर्कम्फ्लेक्स इज फ्री ऑफ सिग्निफिकेंट डिजीज, एवी सर्कम्फ्लेक्स वो है जो ये पीछे को जा रही है, ये सर्कम्फ्लेक्स नहीं है, जो भी वेसल आगे को आ रही होगी वो ऑब्ट्यूज मार्जिनल ब्रांच है। सो इन शॉर्ट एवी सर्क is a term that is used to differentiate it from the obtuse margin branch. AV circ वो होती है जो असल circ होती है, जो AV groove होती है, दूसरी OM branches होती है। Okay, Dr. Jameel है Sheikh Zayed Hospital Rahim Yar Khan से, he is saying there is actually a comment that he is saying a very nice talk. And Dr. Gulzaman has a comment regarding the unprotected left vein. He is saying no patent graft to left system in post CABG or disease of left main stem without CABG is equal to unprotected left main. ये उन्होंने इसको define करने की कोशिश की है। और डॉक्टर हसन रजा है वो कह रहे जी एल ए डी और सर्क आर प्रोटेक्टेड बाई कोलेट्रल्स और बाई पास ग्राफ्ट, इट इज प्रोटेक्टेड लेफ्ट मेन। तो मैंने पहले अनप्रोटेक्टेड का बताया, फिर उसको मैंने प्रोटेक्ट करके बता दिया, तो आपको थोड़ा आइडिया इससे मिल जाएगा। डॉक्टर सनाउला है वो जी कह रहे हैं जी अमेजिंग वर्क बाय डॉक्टर अरसलान एंड डॉक्टर हसीब, थैंक यू जी। डॉक्टर नायला सेइंग वेरी नाइस सेशन, ओके ठीक है। मैं इसमें एक प्लीज मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, मैं कमेंट करना चाहूँगा, इस तरह के जो सेशन हैं जाहिर है इतना लेट नाइट हो रहे हैं, इतने सारे पार्टिसिपेंट्स भी बैठे होते हैं, तो मेरी एक हम्पल रिक्वेस्ट ये है सबसे कि पता नहीं, मेरा अपना ये ख्याल है कि ये थैंक्स और वेल डन वाले मैसेजेस ना किया करें, इसकी वजह से ना टोटल नंबर ऑफ कमेंट्स बढ़ जाते हैं और थोड़ा सा टाइम वेस्ट होता है। लेट्स बी प्रोफेशनल, तो प्रोफेशनल वे से इसको थोड़ा सा चलाए तो ज़्यादा बेहतर है। ये तारीफ वगैरह करना और वेल डन कहने से ना मेरा ख्याल है थोड़ा सा टाइम वेस्ट होता है। यस एग्जैक्टली, और जब वो सामने मेरे कमेंट्स आएंगे तो मुझे बड़ा बुरा लगता है कि एक बंदे ने अगर लिखा है तो मैं उसको मिस करके आगे चला, उनको मिस करना भी अच्छा नहीं लगता कि यार किसी ने इतनी मोहब्बत से कहा है, आपकी मोहब्बत सारा आंखों पे सकी, लेकिन वो थोड़ा सा इसमें टाइम निकल जाता है। ओके, टेंडम लिए डॉक्टर जुनैद जी, टेंडम लियंस टू लियंस क्लोज टू ईच अदर लेस देन 3 मिलीमीटर डिस्टेंस विद अ नॉर्मल सेगमेंट इन बिटवीन, और सीक्वेंशियल लियन को डिफाइन, सीक्वेंशियल लियन को उन्होंने डिफाइन किया है कि सेवरल लियंस सेपरेटेड बाय 10 टू 20 मिलीमीटर ऑफ इररेगुलर बट नियरली नॉर्मल अपीयरिंग सेगमेंट्स। डॉक्टर जुनैद मैं चाहूंगा कि आप इसको बिल्कुल शेयर करें, लेकिन साथ रेफरेंस जरूर दे दीजिए ताकि सबके लिए आसानी हो जाए। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज सर कैथेटर बताना जरूरी है, जेएल जेआर सर बता दें, आप आदत डालने के बता दें, क्योंकि ज्यादातर एग्जामिनर्स माइंड नहीं करते, लेकिन कुछ बड़े पर्टिकुलर होते हैं जो कहते हैं यार कैथेटर भी क्यों मिस किया, तो आप एटलीस्ट ये जो पूरा है ना तोते वाला जुमला ये याद करके दें, एक सीक्वेंस में सारा कुछ होता है, बिकॉज दिस इज एन एग्जाम, बाद में कल को आपने कभी भी नहीं बताना है, तो यू शुड बी टेलिंग, आदत बनाए के बताना है आप। ओके, डॉक्टर गुलजमान का क्वेश्चन है जी हाउ टू डिफरेंशिएट कल्प्रेट वेसल इन इनफीरियर वॉल एमआई इफ को डोमिनेंट सिस्टम एग्जिस्ट्स।
प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो है. अब इसमें एक तो ये चीज़ ये है कि आपके पास बाकी क्लिनिकल डाटा क्या है. ईसीजी हेल्प कर सकती है और कोई आपके पास नॉन इन्वेसिव स्कैन है कि नहीं. ब्लड सपोज कि आपके पास कुछ भी नहीं है, ईसीजी गाइडेंस भी नहीं है कि ईसीजी एवरीबडी नोज के सर्कमफ्लेक्स और आरसीए के इंफार्क्ट में डिफरेंशिएट कर देती है जो कि अभी भी हम यूज़ करते हैं. इवन आफ्टर एंजियोग्राफी भी जब कन्फ्यूजन है कि दोनों में लिया ना रहा हो तो मेरी तो हैबिट है कि मैं आई गेट बैक टू हैव अ लुक ऑन द ईसीजी. ईसीजी बहुत हेल्प कर देती है तो वो तो बात ही सिंपल हो जाती है. ईसीजी हेल्प ना करे तो बाकी चीज़ें देखनी चाहिए जो कि जहाँ तक मेरी समझ आती है कि अब देखें कि हेजी लीजन कौन सा है, सिग्निफिकेंट लीजन कौन सा है और कोई पर्टिकुलर कुछ हो तो गुलजमान जरूर ऐड करें इसमें. ओके ओके. और आई विल टेक एक्सीलेंट सर, वेरी हेल्पफुल डिस्कशन. आई एम लिसनिंग फ्रॉम आयरलैंड. ये सर आपकी बात है ना, वो आयरलैंड वाले भी सुन रहे हैं. सर व्हेन वी से को डोमिनेंट सिस्टम, सम पीपल से पीडीएफ फ्रॉम आरसीए एंड पीएलवी फ्रॉम लेफ्ट एंड सम से पीडीएफ फ्रॉम बोथ राइट एंड लेफ्ट. ये सर थोड़ा सा बता दें. ये हमेशा सवाल आपसे पूछा जाता होगा और आज भी पूछा जाएगा, इसके बारे में तो बताएं. हाउ टू डिफरेंशिएट एवियन एनुरिज्म. देखें एक तो सिंपल वर्ड्स में अगर बात करें तो एक्टेजिया होता है कि जरा ज्यादा लंबी लेंथ पे, एनुरिज्म होता है छोटी लेंथ पे. जस्ट लाइक के इस तरह के सेगमेंट को आप एक्टेटिक सेगमेंट बोल देंगे. इस तरह की चीज़ को आप एनुरिज्मल बोल देंगे. लेकिन इसका डेफिनेट क्राइटेरिया है जो कि मुझे, मैं बता देता हूँ लेकिन आई एम नॉट 100% श्योर कि मैं सही बता रहा हूँ, इसको थोड़ा सा ना करेक्ट कर लीजिएगा. इस तरह करके कुछ था कि एनुरिज्म को डिफाइन करने के लिए यूज़ होता था कि इसका अगर आप लेंथ और इसके डायमीटर का कंपेरिजन करें. एनुरिज्म में आप क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं कि इसका डायमीटर और लेंथ का कंपेरिजन ही कोई नहीं. लेंथ इज लेंथ बहुत ज़्यादा डायमीटर से, इधर लेंथ जो है डायमीटर के किसी मुकाबले में आ रही है. तो जहाँ तक मुझे याद पड़ता है वो ये था कि इस पूरे की जो लेंथ है विथ शुड बी 1.5% 1.5 टाइम्स ऑफ दिस लेंथ. जो स्वोलन या डायलेटेड सेगमेंट है उसकी विथ या डायमीटर उसकी लेंथ से 1.5 टाइम्स हो तो उसको एन्यूरिज्म बोलेंगे. यानी कि उसकी विथ ज़्यादा हो लेंथ कम. फॉर एग्जाम्पल इसकी लेंथ हम कहते हैं इधर से इधर तक, दिस इज वन एंड दिस ब्रेथ इज 1.5. दूसरे लफ्जों में क्या याद रख रहे हैं आप कि ये इतने छोटे पोर्शन पे होता है कि इसकी मोटाई ज्यादा होती है लंबाई से. एन्यूरिज्मल पोर्शन वो होता है जो जिसकी लंबाई ज्यादा होती है. अब प्रैक्टिकली वैसे देखा जाए तो ये फजूल सी बात है, इसका लेना देना कुछ भी नहीं है, लेकिन एग्जाम में काम करने के लिए पूछा जा सकता है. जहाँ तक मुझे याद था वो यही था. आई मे बी रॉन्ग. इसको जरूर इसको कोट ना करें जब तक इसको वेरीफाई ना करें. कोट करने से पहले जरूर वेरीफाई करें. ओके सर, जस्ट कमेंट फॉर यू. थैंक यू डॉक्टर सीम, डॉक्टर सलान एंड प्रोफेसर जुबैर साहब. और एग्जाम का पूछ रहे हैं यार, एग्जाम का मुझे भी नहीं पता. आई डोंट नो डॉक्टर सलान कुछ पता एग्जाम के बारे में, कब हो रहा है, कैसे हो रहा है. सुना है कि 24th or 25th को जुलाई को होगा और मोस्ट लाइकली सुनने में ये आ रहा है कि ज्यादा से ज्यादा ऑनलाइन करने का प्लान, ऑनलाइन किया जाएगा कुछ. ओके We will look into that. At least ऐसा है कि पेशेंट के साथ इंटरेक्शन ना रखी जाए उसमें, क्योंकि कोविड के चक्कर में शॉर्ट केसेस लॉन्ग केसेस की जगह कुछ ये सोच रहे हैं कि शॉर्ट केसेस में कुछ एक आइडिया फ्लोट हो रहा है कि सिमुलेटर रख लिए जाएं, कुछ और तरह की कुछ प्रैक्टिकल स्किल्स देख ली जाएं. लॉन्ग केस में जो है एक रिटन सिनेरियो दे दिया जाए, सीडी दे के एग्जामिनर और कैंडिडेट आपस में सामने बैठ जाएं, पेशेंट सुनाए बुलाया जाए. तो मोस्ट लाइकली इस तरह का कुछ हाइब्रिड सा एग्जाम होगा, कुछ ऑनलाइन होगा, कुछ कंप्यूटर बेस्ड होगा. ओके ओके. सो आई एम टेकिंग द लास्ट कमेंट. अब देखिए वो लोग जो है ना वो कॉमेंट्स करने से बाज नहीं आते, और मैं जिसका कमेंट बोलने लगा हूँ ना आप भी मुस्कुराएंगे और मैं ऑलरेडी दिल में मुस्कुरा रहा हूँ. डॉक्टर फाहर अदनान का जी कमेंट है आपके लिए, और वो ये कह रहे हैं जी लव यू बॉस. अब मैं सेंसर करूँ तो कैसे करूँ.
फहर को कहने का परसों मेरे ख्वाब में आया था फहर ओके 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 सो डॉक्टर फहर अदना के कमेंट है जी लव यू बॉस और साथ क्वेश्चन भी है उनके दो तीन पहला क्वेश्चन है व्हाट इज हाई रिस्क पीसीआर रिस्क पीसीआर इसको टाइम देखें क्या एक बज गया इस वक्त टाइम बड़ा हाई रिस्क है हाई रिस्क पीसीआर की डेफिनेशन तो पता नहीं मैंने कभी नहीं पढ़ी लेकिन हाई रिस्क पीसीआर वही होती है जैसे फॉर एग्जांपल प्राइमरी पीसीआर शॉक हैवीली कैल्सिफाइड या ये जो आप एक टर्म यूज की जाती है ना आजकल चिप प्रोसीजर्स चिप से बनता क्या है कॉर्नरी पता नहीं क्या बनता था भूल गया हाई रिस्क प्रोसीजर इसमें ये होते हैं कि हाई रिस्क आप कहते हो कि हैवी कैल्शियम वाले ग्रॉस रीनल फेलियर वाले शॉक वाले पेशेंट वीकनेस एरिथमियाज वाले सीवियर एलवी डिसफंक्शन वाले शॉक सीवियर एलवी डिसफंक्शन या ऐसा हाँ जी वो जो होता है लास्ट सर्वाइविंग वेसल एक ही वेसल और आप उसकी करने जा रहे हो इंटरवेंशन वो हाई रिस्क आ जाती है इस तरह की हाई रिस्क ओके ओके ग्रेट ग्रेट what is the right technique to LV angiogram? Maybe Dr. Far पूछ रहे हैं what is the right technique to do LV angiogram? और उनका आखिरी सवाल ये है कि how will you decide? ये आपसे साइड टिप्स एंड ट्रिक्स की बातें पूछ रहे हैं सर एग्जाम पे चक्कर में ना आपने सवाल आप भी निकाल रहे हैं डॉक्टर फार how will you decide length and diameter of stents while doing PCI? Last question. देखिए दरमियान वाला जो क्वेश्चन है फार का कि how to do LV angiogram? वो तो मुझे लगता है मुल्तान जाके ना फहर भूल गया कुछ दिनों के लिए वेलकम करते हैं वापस हमारे पास आया और ये पीजीस को तो आते हैं पीजीस के लेवल का सवाल नहीं है फहर को भूल गया आई डोंट नो वो क्या पूछना चाह रहे हैं वो शायद मेंशन नहीं कर पाए मे बी कि शायद ये ऑन द सीरियस नोट कैंडिडेट्स के लिए पूछना चाह रहे हैं कि शायद वो हां कभी कैंडिडेट से पूछा गया हो तो कैंडिडेट से ये बताना चाहिए कि एलवी एंजियोग्राम करने का प्रॉपर तरीका ये है कि आप उसको क्रॉस करें पेक्टोरल कैथेटर के साथ नेगेटिव सेक्शन करें कैथेटर में से एयर निकालें उसके बाद इंजेक्टर के साथ एलियो सॉरी आरियो प्रोजेक्शन में प्रेफरेबली ऑपोजिट एलियो प्रोजेक्शन में भी एंजियोग्राम करें और एंजियोग्राम ऐसा करें कि उसको 2-3 गुड फ्रेम्स आने चाहिए और बाद में प्रेफरेबली उसको क्वांटिटेटिव एंजियोग्राफी के साथ एलवी एनालिसिस किया जाए ओके और लेंथ ऑफ लेंथ एंड डायमीटर ऑफ स्टेंट्स कैसे आप उसको पकड़ते हैं कि मैंने किस लेंथ का स्टेंट डालना है और कितना उसको इन्फ्लेट करना है उसका डायमीटर कितना रखना है ड्यूरिंग पीसीआई तो ये जो हमारे कैंडिडेट्स हैं इनके लिए बताऊं कि डायमीटर जो चूज किया जाता है एक तो दोबारा जैसे मैंने डायग्राम ड्रॉ की थी कि जहां तो स्टेनोसिस का प्री स्टेनोटिक एंड पोस्ट स्टेनोटिक सेगमेंट्स आर ऑफ सेम साइज वहां तो कंफ्यूजन नहीं रहती यू कैन डिसाइड जहां पे डिस्क्रिपेंसी आ जाती है कि डिस्टल सेगमेंट इज स्मॉलर देन द प्रोक्सिमल सेगमेंट इट इज ऑलवेज बेटर टू सेलेक्ट द स्टेंट्स एज अकॉर्डिंग टू द लैंडिंग जोन द डिस्टल सेगमेंट For example, if we have got a critical lean in LLD or critical lean से पहले LLD का diameter 3.5 का है, like this मैं एक से diagram बना दूँ, और इधर आप बनाने के stenosis है, proximal segment 3.54 का है और अगला कोई 3 का है, for example, let's say कि this is 3 and this is 4ish, so it is always safer and preferable कि आप 3 का stent इस पे choose करें, 3 का stent, sorry. ये निकल गया 3 का स्टेंट इसमें डाल के यार ये इस वक्त आप डिस्टल के हिसाब से जब स्टेंट चूज करते हो तो आप डिस्टल को तो स्टेंट मैच कर जाता है प्रॉक्सिमल में जरा छोटा पड़ जाता है इस तरह करके तो व्हाट यू डू इज के ये करने के बाद आप एक बलून लें जो कि इस डायमीटर के बराबर का 4 का बलून लें और इसको इसको इन्फ्लेट करके स्टेंट को प्रॉक्सिमल सेगमेंट की वॉल के साथ लगा दें जिसको के पॉट कहा जाता है proximal optimization. So it is always preferable to choose the stent according to distal length. अब ये कि distal का पता कैसे लगे diameter कितना है? उसके सबसे reliable तरीका तो ये है कि OCT या FFR पे measure किया. अगर OCT FFR available नहीं है या cost constraints हैं या time short करना चाहते हैं, फिर तो सबसे common तरीका है operator experience, operators को देखते क्या आदत होगी उसकी. उसके अलावा तरीका ये यूज़ किया जा सकता है कि आप दोबारा अगेन कैथेटर के साथ देखें कि कैथेटर 6 फ्रेंड पे यूज़ हो रहा है तो वो 2 मिलीमीटर होगा उसका डायमीटर उससे अंदाज़ा लगा लें थर्डली ये क्या होता है कि स्टेंट करने से पहले एट टाइम यू यूज़ बलून्स तो वो बलून 2.5 का अगर इन्फ्लेट किया तो उससे आपको आइडिया हो सकता है कि 2.5 का बलून इतना नज़र आ रहा है और ये आर्टरी इतनी नज़र आ रही है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं द डेफिनेटिव रिलायबल मेथड इज़ आईवस और ओसीटी या पहले से आपने सीटी एंजियो किया
वरना तो अंदाजे से ऑपरेटर डिपेंडेंट। एक तो डायमीटर का था, लेंथ का भी इसी तरह जो रिलायबल तरीका है लेंथ का मेजर करने का, एक तो ये है कि आप लीजन के अंदर वायर रखें, फॉर एग्जांपल ये जो लोग कैथ में ज़रा काम के हैं, लेट्स कंसीडर कि ये एलईडी है और इसमें इधर ऐसे लीजन आ रहा है और उसके बाद ये ठीक है। तो लीजन इज स्टार्टिंग फ्रॉम हेयर अप टू हेयर एंड यू आर अ बिट कन्फ्यूज कि ये लीजन की लेंथ क्या है, स्टेंट का साइज क्या, लेंथ वाइज क्या है। तो आपका वायर जो आप लेते हो उसमें ज़्यादातर वायर्स में आगे एक रेडियो पे एक सेगमेंट होता है जो डार्किश होता है, इसको डबल लाइन में ड्रॉ करके दिखाते हैं। फॉर एग्जाम्पल और वायर के जो पैकेट्स हैं उस पर लेबल हुआ होता है कि इसका रेडियो पे एक डार्क सेगमेंट कितने मिलीमीटर है, यूजली इट इज़ 30 मिलीमीटर। तो आप इस डार्कर सेगमेंट को इस स्टेनोसिस के अंदर रख देते हो और उससे अंदाज़ा लगा लेते हो कि ये स्टेनोसिस से कितनी बाहर जा रही है, कितनी शॉर्ट पड़ रही है, उससे एक अंदाज़ा। इस तरह कुछ और 20 mm वाली भी वायर्स होती हैं रेडियो बैक सेगमेंट्स वाली, कुछ वायर में एडिशनली ये 30 mm के पीछे इधर एक और मार्कर भी होता है 15 का, उससे भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। यू कैन ऑलवेज मेजर द लीजंस विद क्वांटिटेटिव एंजियोग्राफी एज वेल विद द हेल्प ऑफ लूम्स और अगेन विद आईवर्स ऑफ यूजिंग ऑटोमेटिक पुल बैक और ओसीपी with automatic pullbacks, multiple treatments. Agreed. What a comprehensive, excellent and wonderful presentation, Dr. Aslan. I must admire you. And lucky hain wo log jo aaj ke session jo unhone attend kiya, kyunki itna sab kuch ek hi net, ek hi sitting mein mil jana, ye bada bada mushkil kaam hota hai. Aur thanks to you ki aapne himmat ki, itni zabardast presentation banayi aur cases select kiye, jo bilkul exam related cases the. इससे बाहर कुछ आ नहीं सकता, मतलब मैं इस बात की गारंटी देने को तैयार हूँ जो आज डिसीजन हो गई है, अगर आप इतना प्रोड्यूस कर जाते ना कोई भी एग्जामिनर आपको फेल नहीं कर सकता, मार्क माय वर्ड्स। लास्ट 2 मिनट्स फॉर यू डॉक्टर सलान, इन बातों के अलावा जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं, कोई भी एडिशनल थिंग जो आप करना चाहें किसी भी हवाले से, वेबिनार के लिए, एग्जाम के लिए, न्यू पार्टिसिपेंट्स यानी कि न्यू कमर इनकी फर्स्ट अटैम्प्ट है उनके लिए, या वो जो बार बार फेल हो रहे हैं उनके लिए, एनीथिंग। देखिए मोटी मोटी एक दो चीज़ें हैं कि हमारी शुरू से ये अप्रोच ये रही, हमारे सेंटर भी अप्रोच ये होती थी, हम आपके कैंडिडेट्स को ये कहते हैं कंसिडर योर फर्स्ट अटैम्प्ट एज योर लास्ट अटैम्प्ट। ये मैं किसी का दिल दुखाने के लिए नहीं कह रहा कि जो मल्टीपल अटैम्प्ट ले चुके हैं, लेकिन एटलीस्ट जिनके फर्स्ट अटैम्प्ट है दे शुड कंसिडर इट एज देयर लास्ट अटैम्प्ट। ये बेहतरीन तरीका होता है एग्जाम पास करने का, लाइक कुछ भी कहते हैं, मुझे तो घर से इतने थ्रेट थे कि अगर फेल हो गए तो घर ही ना आना, इस तरह के कोई थ्रेट हो आपके ऊपर, आपको पता हो कि ये एक ही अटैम्प्ट है और इसी में पास करना, फिर जब यू गॉट टू डू वट यू गॉट टू डू आप करते ही हो जिस तरह से भी हो जाए, तो आप फूल आपके पढ़ा भी ताज़ा ताज़ा होता है। दूसरों का अगर कुछ मल्टीपल अटैम्प्ट्स कर रहे हैं, वो भी दो तरह के लोग होते हैं मल्टीपल अटैम्प्टर्स, एक होते हैं जो दिल से अटैम्प्ट्स कर रहे होते हैं और अनफॉर्चुनेटली नहीं कर पा रहे होते हैं, एक तो वो होते हैं जो अभी सिर्फ टेस्ट ले रहे होते हैं एग्जाम, जो टेस्ट ले रहे होते हैं वो तो उनकी टेंशन ही है तो ठीक है लेते रहें जब तक उनका मूड नहीं बनता, जो सीरियस लोग हैं जो किसी वजह से रहते जा रहे हैं उनका तो एक ही चीज़ है कि कामली बैठ के सोचें, अपने साथ वालों से पूछें कि व्हाट आर योर वीकनेसेस, टेक अ पेपर एंड पेन, राइट डाउन योर वीकनेसेस एंड ट्राई टू मेक योर वीकनेसेस योर स्ट्रेंथ्स, ये गोल्डन रूल है लाइफ का, अगर आप अपनी वीकनेसेस को स्ट्रेंथ्स बना लो तो आसान हो जाता है। ग्रेट, बाकी आप लोगों को जहाँ भी हेल्प चाहिए, डॉक्टर सी तो पहले बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, इतना टाइम निकाल रहे हैं हम लोग तो निकल रहे हैं, पता नहीं कैसे निकालते हैं इतने बड़े इंस्टीट्यूट में काम करके इतना टाइम निकालना, अमेजिंग, इट्स रियली अमेजिंग एंड प्लॉजिबल। बाकी आपको कोई हेल्प चाहिए हो किसी पे तो आपके सेंटर्स में भी इसमें लोग हैं, हम लोग भी मौजूद हैं, कभी भी आप हेल्प करें, किसी को ये प्रेजेंटेशन चाहिए हो तो मैं इनको डॉक्टर हसीब को भेज दूंगा, तो आप लोग इनको रिक्वेस्ट करके ले लें व्हाट्सएप पे या ईमेल पे इसी तरह से, बाद में भी क्वेश्चंस करना चाहते हैं तो जरूर। हाँ एक मैं आखिरी में दोबारा से एक बात मैं बार बार करता रहा, काफ़ी दफ़ा मैंने की दोबारा करना चाहूँगा कि जो हमारा आज का टॉपिक था लॉन्ग सीडी, जब भी आपको एग्जाम में दिखाई देती है प्लीज़ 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 ये ना सोचें कि आप कोई खड़ा हुआ है घड़ी देख रहा है और छंटा पकड़ के खड़ा हुआ कि उत्तर फटाफट वेग की दास्ती करना, कभी भी ऐसा। हाँ मेरे साथ ज़रूर हुआ था, मेरा टाइम ओवर हो गया था, बेल बज गई थी, उसके बाद चंद सेकंड ही मिले थे, जल्दी से देख के बताओ क्या करना, यूजली ऐसा नहीं होता, एग्जाम में आपको पूरा टाइम देते हैं कि देखो तसल्ली से देखें, तसल्ली से अपना माइंड मेकअप करें, बार बार देखें, कोई नहीं आपको मानेगा, और एक अच्छा सा अपना कंप्रिहेंसिव प्लान दें, इसमें पैनिक ना करें, इसको टोक्स ना बनाएं, दैट्स इट। थैंक यू डॉक्टर असलान फॉर दी नाइस वर्ड्स, वो अल्लाह ताला हिम्मत देता है तो अल्लाह ताला ने बास बंदों के जिम्मे बास काम लगाए हुए हैं, तो मुझे लगता है मेरे जिम्मे ये काम लगाया हुआ है, तो मैं किसी ना किसी तरह से मैनेज कर लेता हूँ।
और डेफिनेटली आपकी प्रेजेंटेशन चाहिए होगी, मैं शेयर करूंगा व्हाट्सएप के ऊपर और जो हमारा फेसबुक पेज है उसके ऊपर, ताकि सब इससे फायदा उठाएं। थैंक यू सो मच, आप खुद बड़े बिजी होते हैं मुझे पता है, आपने इतना टाइम निकाला और रात के इस पहर में अभी तक हमारे साथ हैं, सो थैंक यू सो मच। आई वुड लाइक टू थैंक हाइनून फार्मा एज वेल, और स्पेशल स्पेशल थैंक्स टू प्रोफेसर जुबैर अकरम साहब, ही इज ऑलवेज देयर, चाहे आप जिना के हैं या नहीं है, दैट इज नॉट एन इशू, ही इज ऑलवेज देयर, सो थैंक यू सो मच सर फॉर दैट। और जितने भी पार्टिसिपेंट्स हमारे साथ हैं उनका भी बहुत शुक्रिया। सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वेबिनार विद अ न्यू स्पीकर, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, डॉक्टर अरसलान एंड अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।